نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما الحمد لله الولي الحميد العليم المجيد يهدي من يشاء الى صراط مستقيم نحمده على وافر نعمه ونشكره على سابغ عطائه فله الحمد لا نحصي ثناء عليه كما اثنى هو على نفسه تمام قسم کی حمد اللہ کے لیے ہے جو کارساز تعریف کیا ہوا صاحب علم اور بزرگی والا ہے وہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتا ہے ہم اللہ کی بے پناہ نعمتوں پر اس کی حمد کرتے ہیں اور اس کے کامل عطیات پر اس کا شکر ادا کرتے ہیں بس اسی کے لیے ہے ہر قسم کی حمد ہم اس کی تعریف کرنے کی طاقت نہیں رکھتے اس کی شان وہی ہے جو اس نے خود اپنی تعریف کی ہے گویا کہ یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی کا کرم ہے کہ ہمیں تو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ کس کا مقام کیا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کا حمد کیسے بیان کی جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے یہ سب کچھ ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی نے بتایا اور صرف نہ بتایا بلکہ ہم پر اس کا اجر بھی لکھا کہ جب ہم اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں تو گویا ہم اس میں اجر و ثواب پاتے ہیں اور نعمتیں پاتے ہیں لیکن یہ اس وقت ہے جب ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی معرفت رکھتے ہوں ہمیں یہ اندازہ ہو جائے کہ جس کلمہ توحید پر ہم ایمان لے کر آئے ہیں اس کا درجہ کیا ہے کلمہ توحید کا اقرار ایمان کا اعلیٰ ترین درجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کی 70 یا 60 سے کچھ اور اوپر شاخیں ہیں ان میں سب سے افضل کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار ہے اور سب سے کم تر راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹانا ہے اور حیا بھی ایمان کی ایک شاخ ہے اسی لیے آپ دیکھیں کہ جو شخص ایمان والا جتنا زیادہ نظر آتا ہے اس کے اندر سب سے پہلے کلمہ توحید ہوتا ہے سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پہچان ہوتی ہے پھر اس سے خشیت ہوتی ہے اس سے محبت ہوتی ہے جو کہ اعلیٰ ترین درجہ ہے اس کے بعد اس کے جتنے بھی اعمال ہیں وہ ایمان کے درجے میں آتے چلے جاتے ہیں اور حتیٰ کہ اس کے اندر جو حیا پائی جاتی ہے جیسے اللہ سے حیا ہے بندوں سے حیا ہے برائیوں کرنے سے حیا ہے یعنی حیا انسان کو روک دیتی ہے تو وہ سب بھی آپ دیکھیں تو اس کے اندر بہت زیادہ پایا جاتا ہے حتیٰ کہ اس کا لباس دیکھیں اس کی گفتگو دیکھیں تو یہ سب چیزیں کیونکہ ایمان کا حصہ ہیں لہٰذا جس میں جتنا زیادہ ایمان پایا جاتا ہے اتنا ہی اس کے اندر حیا اور باقی چیزیں بھی ملیں گی گویا ایمان کسی زبانی کلمے کا نام نہیں ہے کہ ہم نے کلمہ پڑھا اور اس کے بعد ہم ایک اعلیٰ درجے میں داخل ہو گئے بلکہ اس ایمان کے جب تقاضا کوئی پورا کرتا ہے تو اس کے عمل سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ایمان کے کس درجے میں داخل ہے کلمہ توحید اسلام کا اولین رکن بھی ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر رکھی گئی ہے یہ شہادت دینا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں نماز قائم کرنا زکوٰۃ ادا کرنا حج کرنا اور ماہ رمضان کے روزے رکھنا گویا کہ یہ وہ بنیاد ہے کہ جو توحید کو ثابت کرتی ہے ایک شخص ہے جو کہتا ہے کہ میں توحید کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوں تو دیکھا جائے گا کہ اس کیا وہ بنیادی طور پر جتنے فرائض اس کے اوپر ہیں کیا وہ ادا کرنے والا ہے ہم سب دیکھیں کہ کیا ہمارا اللہ کے اوپر جو ایمان ہے کیا وہ اس درجے کا ہے جس درجے کا ایمان قرآن کہتا ہے ہونا چاہیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اس درجے کی ہے جس درجے کی ہم پہ فرض ہے یا اسی طرح نماز ہے کیا ہم تمام نمازیں اس کے وقت پر صحیح طور پر ادا کرتے ہیں زکوٰۃ کیا ہم واقعی شوق سے اور حساب لگا کر اور اپنے اوپر بغیر کسی تاوان سمجھے پہ ادا کرتے ہیں اسی طرح ہم نے کیا حج ادا کر لیا ہے جب پہ ہم پہ حج فرض ہو گیا ہے یا ابھی تک انتظار کر رہے ہیں کہ بچے بڑے ہو جائیں پھر ان کی شادیاں کریں پھر ایک گھر بنائیں پھر جا کے کہیں کس قابل ہوں گے کہ ہم حج کر سکیں یا اسی طرح سے روزے رکھنے کے حوالے سے بھی کہ کیا ہم روزے رکھنے کے ساتھ ساتھ باقی نیکیاں بھی کرتے ہیں کیا کچھ لوگ روزے رکھتے ہیں نماز نہیں پڑھتے اس کے ساتھ ہے تو یہ وہ بات ہے کہ کلمہ توحید جو ہے وہ ارکان میں سے ہے اور باقی پھر اس کی شرائط اس کے ساتھ آ جاتی ہیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ کون توحید پر ہے اور کون نہیں ہے کلمہ توحید ہی اسلام کی اولین دعوت بھی ہے حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو یمن کی جانب روانہ کیا اور فرمایا
लोगों को पहले कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह और ये कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ इसकी दावत देना। अब एक नए इलाके में जा रहे थे, वहाँ पर आप अपना नुमाइंदा भेज रहे हैं जहाँ पर जाके लोगों को वो कलमा सिखाएगा, जहाँ जाके लोगों को इस्लाम की दावत देगा। अब देखना ये है कि उसकी तरतीब क्या होगी। तो आपने फरमाया सबसे पहले अल्लाह की बात करना, यानी अल्लाह का तारुफ देना, फिर रसूल की बात बताना कि अल्लाह कौन है, रसूल कौन है, उस पर ईमान लाना क्या है। अगर वो उसे मान लें तो फिर उन्हें बताना कि अल्लाह ताला ने उन पर हर दिन रात में 5 नमाजें फ़र्ज़ की हैं। गोया कि जब तक कि अल्लाह और उसके रसूल की पहचान नहीं होती इंसान बाकी फ़राइज़ अदा कर नहीं पाता, लिहाजा आपने कहा तरतीब ये है। फिर इसी तरह अगर वो उसे मान लें यानी 5 नमाजों को, तो फिर उन्हें बताना कि अल्लाह ताला ने उनके मालों पर ज़कात फ़र्ज़ की है और जो उनके मालदारों से वसूल की जाएगी और उनके फ़ुक़रा में तकसीम की जाएगी। क्या इंसाफ का दीन है कि फ़ुक़रा में तकसीम की जाएगी और जो उमरा हैं जो अपनी ज़रूरत से ज़ायद पर जी रहे हैं और उसको भी जमा करके रखा हुआ है, उनकी तकसीम जो है माल की वो फ़ुक़रा के साथ होगी। तो ये वो बात है कि जब आप अपने साथियों को भी कहीं भेजते थे तो सबसे पहले आप ये बताते थे कि फ़राइज़ भी इंसान उस वक्त अदा करेगा जब उसे अल्लाह और उसके रसूल की बात का यकीन होगा, उस पर ईमान होगा, उसका तारुफ होगा, मारफत होगी। इसीलिए आप देखें कि बाज़ दफ़ा कुछ लोग कहते हैं कि बच्चे नमाज नहीं पढ़ते या कुछ और लोग भी नमाज नहीं पढ़ते, तो इसका मतलब है उन्हें अल्लाह सुब्हान व तआला की कोई मारफत नहीं है। उनके सामने अल्लाह ताला का जिक्र करना, फिर उस जिस तरह कुरान ने बताया है कि उसकी जो खुशखबरियाँ हैं वो भी बताना, इसी तरह डरावा है वो भी बताना, फिर अल्लाह ताला से मुतारिफ़ करवाना, फिर इसकी ज़रूरत है हमें कि हम उनको दीन की तरफ लाने के लिए, फ़राइज़ की तरफ लाने के लिए अल्लाह ताला का तारुफ ज़रूर उनसे करवाएँ। फिर अकीदा तौहीद के मुनकर के ख़िलाफ़ हुकूमत वक्त को जंग का हुक्म भी दिया गया है। यानी यही बात नहीं है कि हम कहें हम तो मुसलमान हैं, हम जैसी चाहे ज़िंदगी गुजारें। नहीं, अगर एक काफिर भी होगा तो उसे कुछ रूल रेगुलेशंस हैं, जैसे अगर वो किसी इस्लामी मुल्क में रहेगा तो जिज़िया देकर रहेगा, उसके हकूक कम हो जाएंगे। लेकिन अगर एक मुसलमान है और वो लेकिन इस्लाम ही के खिलाफ कोई बात करता है या दीन को नुकसान पहुंचाता है या अपने मुसलमान होने का वो हक अदा नहीं कर रहा जैसे कि होना चाहिए, तो ये भी काबिल पूछ है। यही तो वजह है कि जब कहा गया कि बच्चा जब 7 साल का हो तो उसको नमाज का हुक्म दो और जब 10 साल का हो जाए तो उसे मारो। अब ये मारने की बात कहाँ से आ रही है? इसलिए कि उसको तौहीद का बताएं और फिर उस पर अमल करवाएं, इसी में उसकी निजात है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे लोगों से जंग करने का हुक्म दिया गया है हत्ता कि वो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह की शहादत दे दें, मुझ पर और मेरी लाई हुई तालीमात पर ईमान लाएं। जब वो ऐसा करें तो उन्होंने अपनी जानें और अपने माल मुझसे बचा लिए मगर हक के बदले, और उनके आमाल का हिसाब अल्लाह के ज़िम्मे है। गोया कि आपने क्या फरमाया कि सारी जंग जो है वो किस काम के लिए थी? इस कलमे ही को बुलंद करने के लिए तो जंग थी, और जो इसके ख़िलाफ़ थे, जो इस दीन के ख़िलाफ़ थे, उन्हीं के ख़िलाफ़ तो लड़ा गया था। जो आज आप देखते हैं कि फतह मक्का हमने देखी, या और जंग जो बदर का मैदान है या उहद का मैदान है, वहाँ सब क्या हो रहा है? क्योंकि कोई ज़मीन तो हथियानी नहीं थी, किसी मुल्क पर कब्ज़ा तो करना नहीं था उनको। तो ये वाली बात बताई गई है कि आज अगर कोई शख्स ऐसा करेगा तो फिर उसके लिए भी हुकूमत वक्त को चाहिए कि वो इस्लाम के कवानीन लागू करवाए। अकीदा तौहीद के मुनकर को रोज़े क़यामत कोई अमल नफ़ा नहीं देगा। हज़रत आयशा तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने अर्ज़ किया कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्ने जुदान दौरे जाहिलियत में सिला रहमी करता था और मिस्कीन को खाना खिलाता था, तो क्या ये काम उसे फ़ायदा देंगे? आपने फरमाया उसे कोई अमल फ़ायदा नहीं देगा, क्योंकि उसने कभी ये नहीं कहा था कि ऐ मेरे रब रोज़े जज़ा मेरे गुनाह माफ़ कर दीजिएगा। तो जब कोई शख्स बख्शिश ही नहीं मांगता, कोई शख्स कबूलियत ही नहीं मांगता, कोई जो अमल करता है उसका अजर अल्लाह से नहीं चाहता, तो फिर अल्लाह के ज़िम्मे कुछ है भी नहीं। तो इसलिए जब बड़े बड़े नेकी के काम करें या छोटे छोटे करें, वो सब जब नियत अल्लाह की खालिस होगी तब उसका अजर होगा। अदरवाइज़ हम जितने मर्जी काम करते हैं उसका अजर नहीं होगा जब तक कि हमारा नियत और इरादा ना हो कि हम ये काम क्यों कर रहे हैं। इसे जब भी कोई काम करें, जब भी कोई अपने घर में काम करें, किसी और की खिदमत का काम करें, कुछ भी करें, नमाज पढ़ें, तो ज़रूर अपने आप से बार बार पूछते रहें क्यों कर रहे हैं, ये क्यों कर रहे हैं, इससे क्या होगा, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो इसके क्या होता है कि बार बार इंसान का शऊर बेदार होता है, मैं क्यों कर रही हूँ, इफ्तारी क्यों बना रही हूँ, सहरी क्यों बना रही हूँ, कोई बुज़ुर्ग घर में क्यों खिदमत कर रही हूँ, क्यों इतनी मुशक्क़त उठा रही हूँ, क्यों किसी के काम आ रही हूँ, लोगों की बुरी बातें सुनने के बाद भी अखलाक दिखा रही हूँ, मुस्कुरा रही हूँ, क्यों कर रही हूँ ये सब कुछ। तो जब इंसान का अल्लाह से कनेक्शन खालिस हो जाता है तो उसे अल्लाह सुबहान तआला की वो सारी बातें
बहुत अच्छी तरह समझ में आती हैं कि जब ये कहा जाता है कि बुराई के जवाब में अच्छाई करो, अगर लोग तुम्हारा हक ना दें तो तुम्हारा काम है तुम उनका हक अदा करो और अपने हक के लिए अल्लाह से सवाल करो। गोया उसका रिश्ता अल्लाह से ऐसे जुड़ जाता है कि उसे लोगों से तवक्को नहीं रहती कि वो मेरी तारीफ़ करें, वो मुझे मानें, वो मुझे इसका रिटर्न दे दें। तो यहाँ से फिर तौहीद जो है वो खालिस होना शुरू हो जाती है, जिसको इंसान फिर इंजॉय करता है या अपने ईमान की हलावत महसूस करता है या ईमान पर जमने के लिए तैयार हो जाता है। और यही सीखना जो है इस तमाम दीन की बुनियाद है, इंसान को ये बात समझ में आ जाए कि वो ज़िंदा किसके लिए है और ये आमाल किसके लिए खालिस हैं। आगाज़ करते हैं जुज़ नंबर 13 है सूरत यूसुफ। वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्नन نفس لأمارة بالسوء إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إن إنك اليوم لدينا مكين أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं कुछ अपने नफ्स की बिरात नहीं कर रहा हूँ, नफ्स तो बदी पर उकसाता ही है इल्ला ये कि किसी पर मेरे रब की रहमत हो, बेशक मेरा रब बड़ा गफूर और रहीम है। बात है यूसुफ अलैहिस्सलाम की, जिनको नाहक जेल में बंद कर दिया गया, लेकिन बादशाह ने एक ख्वाब देखा और जब ख्वाब की ताबीर मालूम करने का वक्त आया तो लोगों ने कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम से पूछा जाए जो कि ख्वाबों की ताबीर का इल्म रखते हैं। और उन्होंने बादशाह ने जब बुलाया यूसुफ अलैहिस्सलाम को तो उन्होंने जेल से निकलने से इनकार कर दिया और कहा कि पहले मेरे किरदार को क्लियर किया जाए, क्योंकि पहले ये बताया जाए कि क्या मैं कसूरवार था या नहीं था। और जब ये बात क्लियर हो गई और मिस्र की बीवी ने कहा कि ये मैं ही थी जिसने उसको रिझाने की कोशिश की थी, बेशक वो पाक साफ था, तो फिर उसके जवाब में यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो बात कही वो नहायत ही उम्दा बात कही। और आपने वजह ये बयान की कि मेरा मकसद ये नहीं था कि मैं ये साबित करूं कि मैं कितना नेक हूं, बल्कि मेरा मकसद ये था कि जो अजीज़ मिस्र है जिसके घर में मैं रहता हूँ उस पर यह बात वाजे हो जाए कि मैंने उस घर की औरतों के ऊपर कोई नज़र बुरी नहीं डाली थी। गोया कि फिर इसके बाद उन्होंने कहा और मैं ये भी जानता हूँ कि मैं कुछ अपने नफ्स की बरात नहीं कर रहा, यानी मैं ये नहीं बता रहा कि मैं बड़ा नेक था, नफ्स तो बदी पर उकसाता ही है इल्ला ये कि किसी पर मेरे रब की रहमत हो जाए, बेशक मेरा रब बड़ा गफूर रहीम है। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसा शख्स भी अपने तमाम जो तकवा है, जो नेकी है, जो एहसान है, उसका क्रेडिट अल्लाह सुबहानहु तआला को दे रहे हैं कि ये कौन सा ऐसा इंसान है कि जो नहीं बहकता, बुराई नहीं करता, या उसका रफ्स तंग नहीं बढ़ जाता, या किसी ने कहीं कोई इन्वॉल्व करे तो इन्वॉल्व नहीं हो जाता। ये अल्लाह ये कि किसी पर अल्लाह की रहमत हो जाए और अल्लाह उसे उस माशरे के अंदर से बचा ले, उन बुराइयों के अंदर से बचा ले, अल्लाह ताला ऐन उस बुराई में जाते जाते उसको नसीहत हासिल हो जाए और वह पीछे हो जाए, ये सिवाय अल्लाह के कोई नहीं कर सकता। और ये बड़े ही काम की बात है, जब अपने अंदर गुरूर नफ्स आने लगे, अपनी बड़ाई आने लगे नेकियां करने के बाद, बुराई से बचने के बाद, या अपना मुकाबला किसी बुरे लोगों से करने के बाद लगे कि हम कितने नेक लोग हैं, हम तो इतने अच्छे हुआ करते थे, या आजकल के नौजवान बड़े वैसे हो गए, तो फौरन ये इंसान कहे कि अल्लाह की रहमत के सिवा कभी भी कोई बच नहीं सकता, क्योंकि शैतान उसके साथ है, नफ्स उसके साथ है, माहौल उसके साथ है, बुरे लोग उसके साथ हैं, उसी के अंदर से कैसे कुछ लोग जो हैं वो बचा लिए जाते हैं। तो ये अल्लाह का ख़ास करम है। इसी ने कहा गया है ना, फ़ला तो ज़क्कू अनफुसकुम हुवा अअलमु बिमन इत्तक़ा, तुम अपने आप को नेक ना कहा करो, मुत्तकी ना करो, अल्लाह को ही पता है कि तुम में से कौन कितना पाकीज़ है। इसी तरह नफ्स तीन तरह के हैं, नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा और नफ्स मुतमईना है। और हर नफ्स अपनी ज़ात में अम्मारा बिस्सू ही होता है, यानी हर नफ्स ऐसा होता है कि बड़े आराम से बुराई की तरफ चल पड़ता है, उसे आसान लगती है। लेकिन जब इंसान अल्लाह और आखरत के खौफ से इसके तकाजे पूरे ना करे, यानी नफ्स कह रहा था ये कर लो लेकिन आप डर जाते हैं, आप कहते हैं नहीं अल्लाह ताला ने मना किया है या ये बुराई है, तो फिर उसका नफ्स नफ्स लवामा बन जाता है, यानी वो बुरे कामों पर मलामत करने लगता है उसे, अगर वो हो जाए उससे तो उसे अंदर गिल्ट आता है जिसे हम कहते हैं, तो फिर वो मलामत करता है और फिर वो उनसे तौबा करने वाला बन जाता है। और जब वो तौबा करता है और अपने आप को पीछे करता है बुराइयों से, बचा बचा के चलता है, तो
تو آخر کار اس پریکٹس کے بعد وہ نفس مطمئنہ بن جاتا ہے کہ کرتے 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 اپنے آپ کو سنبھالتے سنبھالتے. اسی طرح نفس لوامہ جو ہے یہ برائی کرنے پر بھی ملامت کرتا ہے, اور اگر کوئی نیکی چھوٹ جائے تو یہ اس پر بھی ملامت کرتا ہے کہ کیوں نہیں کی تھی جب آپ کر سکتے تھے. تو اس لیے گناہ کی سے گناہ سے بچنے کی توفیق کا مل جانا اللہ کا فضل اور اس کی خاص رحمت سے ہی ممکن ہو پاتا ہے. اب اسی لیے آپ دیکھیں کہ یوسف علیہ السلام اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ اگرچہ میری صفائی عورتوں نے دے دی ہے, سب کو پتہ چل گیا, یہ بات سب پہ عیاں ہو گئی ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا تھا, لیکن پھر بھی میں اپنے نفس کو خود پاک نہیں کہہ رہا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں بہت نیک ہوں, بلکہ اصل بات یہ ہے کہ جب انسان اپنے آپ کو دیکھے تو اسے اپنی بہت سی وہ غلطیاں نظر آتی ہیں یا اللہ کے حق میں وہ کمیاں نظر آتی ہیں کہ اس کے بعد وہ اللہ کے آگے یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ شاید وہ متقی یا نیک ہے. پھر جو جتنا زیادہ متقی ہوتا ہے اس کو اتنی اپنی غلطیاں زیادہ نظر آتی ہیں, یعنی لوگ اسے سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا نیک آدمی ہے, لیکن اسے پتہ ہوتا ہے, یہی وجہ ہے کہ وہ غرور نفس میں اتنے آرام سے نہیں آ جاتا چاہے لوگ لاکھ تعریفیں کر لیں آپ کی, اسے خود پتہ ہوتا ہے کہ وہ کیا ہے. کیونکہ تقویٰ ایک نور ہے جس میں واضح طور پہ انسان کو اپنا اندر باہر حق کی روشنی میں نظر آتا ہے, کیونکہ میرٹ حق ہے, لوگ تھوڑی ہیں کہ ہم لوگوں کے مقابلے میں کتنے اچھے ہیں. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ یوسف علیہ السلام جو ہیں وہ محسن بھی ہیں, متقی بھی ہیں, صابر بھی ہیں, پھر بھی اپنے کردار کو اللہ کی رحمت کے ساتھ جوڑ رہے ہیں کہ میرے کردار کی حفاظت اللہ نے کی, اس کی رحمت ہو گئی کہ میں بچ گیا. اسی طرح نفس مطمئنہ کو پانے کے لیے, یعنی انسان مطمئن ہو کہ ساری برائیاں ہو رہی ہیں, میں اس کا حصہ نہیں بنوں گا تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, میں مطمئن ہوں, چاہے لوگ میرا مذاق اڑا لیں, چاہے کچھ بھی ہو جائے, وہ مطمئن رہتا ہے. اسی طرح وہ جو فتنے کے دور میں بھی فتنے میں پڑنے سے بچتا ہے اور وہ کام کرتا ہے جو حق پہ ہو, اور اس پہ مطمئن رہتا ہے کہ ساری دنیا سے مجھے لعنت ملامت بھی ہو جائے تو مجھے فرق نہیں پڑے گا. تو یاد رکھیے کہ نفس مطمئنہ کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنی پڑتی ہے, یہ کوئی پیدائشی نیک نہیں پیدا ہو جاتے لوگ, یہ کوئی ایسا نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام نے اپنی کتنی محنت کی, ساری زندگی اپنے آپ کو محنت میں لگایا. پھر صحابہ کرام کو دیکھیں جو رضی اللہ تک پہنچے, ساری زندگی اپنے نفس پہ کام کرتے رہے, اپنے آپ کو سدھارنے کے لیے محاسبے کرتے رہے. تو ایسے ہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے موت کے وقت آتی ہے, صدا آ جاتی ہے کہ ارجع الی ربک راضیہ مرضیہ, یہ ساری زندگی اللہ کی رضا کے لیے دوڑتے رہے, اپنے آپ کو بچاتے رہے کہ کوئی ناراضگی نہ ہو جائے, اللہ تعالیٰ سے دوری نہ ہو جائے. تو اسی لیے آپ دیکھیں کہ اس وقت میں جب اللہ تعالیٰ مدد کرے ایسے مواقع کے اوپر جب انسان کو اپنی کوئی صفائی پیش کرنے کی ضرورت تھی اور اللہ نے کر دی ہو, تو اللہ تعالیٰ سے انسان شکر گزار ہو اس کا اور آئندہ اپنے کردار کو بھی بچا کے رکھے. تو جتنے بھی شک والی جگہوں کے مواقع ہیں ان سے بچیں. بعض دفعہ انسان برا نہیں ہوتا لیکن وہ اپنے آپ کو کچھ ایسی ایکٹیویٹیز میں انوالو کر لیتا ہے جس سے وہ مشکوک ہو جاتا ہے لوگوں میں, یا اس کی عزت کے اوپر حرف آنے لگتا ہے. مثلا ایسے دوستوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے جو خود صحیح نہیں. اب آپ چاہے جتنے صحیح ہوں, اگر آپ ایسے مواقع پہ پائے جائیں گے یا آپ ایسی دوستیوں میں پائے جائیں گے, یا کچھ لوگ ہوتے ہیں ویسے بہت اچھے ہوں گے اگر آپ سامنے ملیں, بڑے مہذب آپ کو نظر آئیں گے, لیکن اگر آپ ان کو سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں, حیرانی ہوتی ہے ان کی پوسٹ پڑھ کے کہ حیا سے آری ہوگی, ان کی تصویر آپ لگی دیکھ لیں تو آپ سوچتے ہیں کہ یہ شخص یہ دو رخہ کیسے ہے کہ یہ فیس بک کے اوپر بالکل کچھ اور ہے, اور جب اس کو آپ ظاہر میں دیکھیں تو بالکل کچھ اور ہے. تو ان چیزوں سے بھی بچیں جو انسان کے کردار کو کہیں سے بھی آلودہ کرتی ہوں, کیونکہ پھر ہم قسمیں نہیں کھا سکتے کسی کے سامنے کہ ہم کہیں ہم یہ ہیں یا وہ ہیں. ایک چیز ہے نا, آپ یا تو ادھر ہیں یا ادھر ہیں. تو اپنی جو گفتگو ہوتی ہے انسان کی, یا اس کا جو لکھ کے آپ نے پوسٹ ڈالی ہے, یہ پوسٹ آپ کی ذات کا حصہ ہے, اس کی ذمہ داری قبول کریں. اگر آپ اس قسم کی پوسٹ ڈالتے ہیں کہ جو جس میں فحاشی بھی نظر آتی ہے الفاظ کے اندر, یا جس کے اندر ایک رخ آپ کا سمجھ میں آتا ہے کہ آپ کون ہیں, آپ کی سوچ بھی پڑھی جا سکتی ہے, تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے آپ کو ایک مہذب انسان بنائیں, اچھے انسان بنائیں. جب سے یہ ٹک ٹاک اور یہ شارٹ ریلز اور یہ سارا کچھ چلا ہے تو ایک عجیب سا کردار لوگوں کا بن گیا ہے کہ انہیں یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ کیا وہ دین کے نام پر ایسی ایسی باتیں ریلیں بنانے لگیں گے جس میں فضولیات قسم کی باتیں ہوں گی, عشق معاشقے کی باتیں چل رہی ہوں گی, نیچے سے کوئی ایک لائن ڈال دیں گے اس کے اندر سے جس سے لگے گا جیسے ہم بڑے دیندار سے لوگ ہیں. تو اللہ کے واسطے اپنے کردار کو اون کرتے ہوئے ایک مہذب اور سنجیدہ انسان بنے, چاہے لڑکے ہیں چاہے لڑکیاں. بادشاہ نے کہا کہ انہیں میرے پاس لاؤ تاکہ میں ان کو اپنے لیے مخصوص کر لوں. اب جب وہ جیل سے نکلے, اپنے آپ کو کلیئر کیا, لوگوں نے ان کی گواہی دے دی, تو بادشاہ نے کہا کہ ان کو میرے پاس لائیں کیونکہ اب ان کی وہ ضرورت ہے.
جب یوسف علیہ السلام نے اس سے گفتگو کی تو اس سے کہا، اب آپ ہمارے ہاں قدر و منزلت رکھتے ہیں اور آپ کی امانت پر پورا بھروسہ ہے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ ملک کے خزانے میرے سپرد کر دیجئے، میں حفاظت کرنے والا بھی ہوں اور علم رکھنے والا بھی ہوں۔ اب یہاں یہ بات آتی ہے کہ وہ خود سے، کیونکہ بادشاہ نے تو کہہ دیا کہ اب آپ ہمارے مقرب ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیں گے، کیونکہ کوئی بھی شخص جو کام کا ہوتا ہے، جس میں خیر ہوتی ہے، جو دوسروں کا خیر خواہ ہوتا ہے، وہ ایک دم پہچانا جاتا ہے۔ اب یہاں پہ یوسف علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ جب وہ لے کر آیا تھا وہی شخص جس سے ایک دفعہ پہلے کہا تھا کہ میرا ذکر بادشاہ سے کرنا، اور جب وہ تعبیر پوچھنے آیا تو آپ نے یہ نہیں بد اخلاقی کی کہ اچھا آ گئے، اب اتنے سالوں کے بعد تمہیں خیال آ گیا میرا، میں کیوں تعبیر بتاؤں، تم تو میرا کام تو کیا نہیں تھا۔ تو یہ ہے وہ محسن لوگ کہ جب ہر جگہ جس کے لیے جو بات کر سکتے تھے، جو اللہ نے سکھایا تھا وہ بتا دیا ان کو، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی خیر جو تھی وہ دوسروں تک بھی کیسے پہنچا دی۔ اب کہتے ہیں کہ آپ ایسا کریں کہ اگر آپ مجھے کوئی پوزیشن دینا ہی چاہ رہے ہیں تو آپ مجھے خزانوں کا کے سپورٹ کر دیں، خزانہ میرے سپورٹ کریں، فائنانس منسٹر مجھے بنا دیں۔ کیوں بنا دیں؟ تاکہ میں اس کی جو مجھے خواب سے نظر آ رہی ہیں چیزیں، میں اس کے مطابق پلاننگ کر سکوں۔ اس سے پتہ چلا کہ عہدہ مانگنا خود سے نہیں چاہیے، کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں نا جو لالچ میں آپ مانگ رہے ہوتے ہیں کہ مجھے کرسی مل جائے تو مجھے وزیر اعظم کر دیں، تو مجھے صدر کر دیں، چاہے اس کا دھیلا بھی جو ہے وہ فیض نہ پہنچتا ہو اس کرسی پہ آنے کا، بلکہ الٹا ملک کو نقصان ہو جاتا ہو۔ تو یہ ہے وہ چیز کہ یوسف علیہ السلام نے اس وقت یہ بات کہی جب وہ یہ جان گئے تھے کہ ادھر کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو اس کی پلاننگ کر سکے، کسی کو بات ہی نہیں سمجھ میں آ رہی تھی، بڑوں بڑوں نے کہہ دیا ہمیں تو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا یہ خواب کیا خواب ہے۔ تو اس وجہ سے آپ کیونکہ پہچانتے تھے، لہٰذا ایسی جگہ پہ اپنے آپ کو آفر کیا جا سکتا ہے جہاں آپ دیکھیں کہ کوئی دوسرا نہیں ہے جو اس سچویشن کو سنبھال سکے۔ اس طرح ہم نے سرزمین میں یوسف علیہ السلام کے لیے اقتدار کی راہ ہموار کی، وہ مختار تھا کہ اس میں جہاں چاہے اپنی جگہ بنا لے۔ ہم اپنی رحمت سے جس کو چاہتے ہیں نوازتے ہیں، اور محسنین کا اجر ہمارے ہاں کبھی مارا نہیں جاتا۔ سبحان اللہ، کیا اللہ کی تدبیریں ہوتی ہیں۔ ہمیں تو لگتا ہے مصیبت پڑ گئی، مشکل پڑ گئی، کہاں مارے گئے، پتہ نہیں کون سے گناہ آڑے آ گئے، اور آپ یہاں دیکھیں کیا خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کیسے اس کی راہ بنا دی۔ اللہ جب اذن ہو جائے اللہ کا تو جیلوں سے بھی نکلتا ہے اور انسان، اور کیسے نکلتا ہے؟ اس عزت کے ساتھ۔ کل تک جہاں شاہ مصر تھا جس پوزیشن پہ، آج یہ غلام کے طور پر آئے ہیں اور آج وہ خود اس جگہ کے شاہ بن چکے ہیں، اس بادشاہ پہ آ گئے۔ تو ساری بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، اور پھر سارا اختیار اس کے ہاتھ میں آ گیا، کوئی اور ہے ہی نہیں جو اس پورے ملک کو چلا سکے۔ تو اللہ اپنی رحمت سے، لفظ بہت امپورٹنٹ ہے، اپنی رحمت سے اللہ جس کو چاہتا ہے محسنین کو اجر دیتا ہے، لہٰذا اللہ سے اس کی رحمت کا سوال کرتے رہیں۔ اب یوسف علیہ السلام جو تھے وہ کون سی ایسی نیکی تھی کہ اب کہ ان کو یہ مقام مل گیا؟ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ کردار سمجھنے کی ضرورت ہے کہ حالات کیسے بھی ہوں، جب وہ اپنے ماں باپ کے گھر تھے تب بھی نیک تھے، محسن تھے، جب انہوں نے ہر موقع پہ صبر کیا، ہر موقع پر محسن بن کر دکھایا، ہر موقع پہ تقویٰ سے کام لیا، ہر موقع پہ اللہ سے ڈرتے رہے، حتیٰ کہ جب بھائیوں کے رویے ایسے ہو گئے تب صبر کیا، کنویں میں ڈالے گئے صبر کیا، غلام بنا کر بیچے گئے تو محسن بن کے وہاں پہنچے، عزیز مصر کے گھر میں رہے تو محسن اور متقی بن کے رہے، الزامات ان کے پر لگ رہے ہیں تب بھی محسن بنے ہوئے، تب بھی لوگوں کے لیے کوئی ایسی بات نہیں منہ سے نکالتے، جیل میں بیٹھے ہیں تو ساتھیوں نے کہا کہ ہم آپ کو محسن دیکھتے ہیں۔ گویا کہ جیسی بھی آزمائش تھی اس کے اندر صبر، تحمل، اخلاق، کردار کا جب مظاہرہ کیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی جو عزت جس طرح بحال کی وہ سب کے سامنے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جتنی مشقت ہوتی ہے اتنی ہی مقدار میں اللہ کی مدد بھی آتی، اور بے شک اللہ کی طرف سے صبر کی توفیق بھی اسی مقدار میں ملتی ہے جتنی بڑی آزمائش ہوتی ہے۔ ہم کہتے ہیں نا جب اللہ تعالیٰ وقت ڈالتا ہے تو پھر سہنا بھی سکھا دیتا ہے، پھر اس کی مدد بھی آ جاتی ہے، تو یہ بھی اللہ کی مدد ہوتی ہے کہ انسان کو اس میں گزارا کرنا آ جاتا ہے، دل آہستہ آہستہ صبر کی طرف آ جاتا ہے۔ اسی طرح صبر کی توفیق اس کو ملتی ہے جو صبر کرنا چاہتا ہے۔ ایک ہوتا ہے نا کہ آپ بے صبرے ہو رہے ہوں اور بس شکوے، گلے، ہر وقت کا رونا دھونا ہر وقت ہے، ایک ہوتا ہے کہ انسان صبر کرنا سیکھے کہ جو اگر میرے پر جو بھی حالات ہیں، جو صبر کرنا چاہتا ہے اللہ اس کو عطا کرتا ہے، اور صبر سے اجر ملتا ہے اور اچھے دن بھی بدل جاتے ہیں۔ گویا وہ جو ایک مشکل کا وقت ہوتا ہے اس کے اندر انسان اجر سمیٹ رہا ہوتا ہے، اور جب وہ مشکل کے دن گزرتے ہیں یوسف علیہ السلام کی طرح، جب ایک بادشاہت کے دن آتے ہیں تو انسان اس پہ شکر بھی کرتا ہے، گویا کہ صبر اور شکر دونوں کا اجر لیتا ہے۔ اور آخرت کا اجر ان لوگوں کے لیے زیادہ بہتر ہے جو ایمان لے آئے ہیں اور تقویٰ کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ ایمان اور تقویٰ آخرت میں ان کو فائدہ دے گا۔ تو یہ یاد رکھیں کہ دنیا کی جو بھی محرومیاں ہیں یا مشکلات ہیں سب ایک لمیٹڈ ٹائم کے لیے ہیں،
अगर कोई महरूमी है भी तो क़यामत में वो कंपनसेट कर दी जाएगी। जैसे आता है ना कि जिसकी अल्लाह ताला ने दो आंखें ले ली, अल्लाह उसके लिए जन्नत है। गोया अगर यहाँ तो कोई भी शख्स जिसको यहाँ कमी बेशी है, कोई महरूमी है, वो परेशान ना हो, सब्र से तकवा से ज़िंदगी गुजारे। किसी को आज मिला है तो किसी को कल मिल जाएगा, बस इतना ही फ़र्क है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई मिस्र आए और इसके यहाँ हाजिर हुए, उसने उन्हें पहचान लिया मगर वो इससे ना आशना थे। फिर जब उसने उनका सामान तैयार करवा दिया तो चलते वक्त उनसे कहा, अपने सौतेले भाई को मेरे पास भेज दो, मैं अपने सौतेले भाई को मेरे पास लाना देखते नहीं हूँ कि मैं किस तरह पैमाना भर के देता हूँ और कितना अच्छा मेहमान नवाज हूँ। अगर तुम उसे नहीं लाओगे तो मेरे पास तुम्हारे लिए कोई गल्ला नहीं है, बल्कि तुम मेरे करीब भी ना फटकना। अब हुआ ये कि हर तरफ कहत आ गया, हत्ता कि जो दूसरे इलाके के लोग थे, दूर दूर से लोग इधर आकर गल्ला लेने लगे, क्योंकि यहाँ पर आपकी प्लानिंग हुई भी थी सारी, आपने सारी डिवीज़न इस तरह से की हुई थी कि अपने इलाके की ज़रूरियात भी पूरी कर रहे थे और इर्द गिर्द के लोगों को भी गल्ला दे रहे थे। ये होती है असल हुकूमत, और ये होता है प्लानिंग के जोश, जिस अहल हो जब वो उसको वहाँ बिठाया जाता है तब मुल्क तरक्की करते हैं और मुश्किल से मुश्किल क्राइसिस से भी गुजर जाते हैं। अब जब इनके भाई लेने आए तो क्योंकि ये छोटे थे और भाई उस वक्त बड़े थे, लिहाजा ये बड़े होने की वजह से उनको पहचान गए, ये मेरे भाई हैं। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम तो इतने अरसे में बड़े बड़े नौजवान बन चुके थे अब बच्चे से, तो लिहाजा वो नहीं पहचाने कि ये हमारा भाई है। लिहाजा उन्होंने कहा कि जब भाई आए तो उन्होंने कहा तुम अपना और भी भाई लेके आना। ये वो सिस्टम था जैसे आपको याद हो कि एक कुछ ज़माने में राशन सिस्टम हुआ करता था, राशन कार्ड होता था कि जिसको दिखा कर आप लिया करते थे, राशन लेते थे। राशन मीन्स कि जैसे चीनी या कोई भी चीज़, जब कहीं क्राइसिस हो जाता है किसी चीज़ का तो फिर आप कहते हैं ना वो राशन बंदी कर दी जाती है कि जितने अफराद होंगे उनको इतना, मसलन अगर 7 अफराद हैं तो आप कहते हैं हम 1 किलो पर पर्सन आपको देंगे। तो इस तरह की बात थी। तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा कि भाई आपको अगर और मज़ीद राशन चाहिए तो आप अपने भाई को लाएं, यानी इतने आपके कार्ड पर इतने ही मिलेगा, आपको इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा कि हम कोशिश करेंगे कि वालिद साहब उसे भेजने पर राज़ी हो जाएं और हम ऐसा ज़रूर करेंगे। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने ग़ुलामों को इशारा किया कि इन लोगों ने गल्ले के एवज जो माल दिया है वो चुपके से इनके सामान में रखते हैं। ये यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस उम्मीद पर किया कि घर पहुँच कर वो अपना सामान वापस पाएंगे और पहचान जाएंगे और इस फयाजी पर एहसान मंद होंगे, और अजीब नहीं कि फिर दोबारा पलटेंगे। गोया अगर किसी को अपनी तरफ पलटाना हो, दुश्मन को भी, तो आपका रवैया क्या है, एहसान करना शुरू कर दें। तो अल्लाह सुब्हान व तआला का वादा सच्चा है कि जो तुम्हारा जानी दुश्मन भी होगा वो तुम्हारा दिली दोस्त बन जाएगा अगर तुम एहसान के रविश रखो। जब वो अपने बाप के पास गए तो कहा, अब्बा जान, आइंदा हमको गल्ला देने से इनकार कर दिया गया है, लिहाजा आप हमारे भाई को हमारे साथ भेज दीजिए ताकि हम गल्ला लेकर आएँ और इसकी हिफाजत के हम जिम्मेदार हैं। बाप ने जवाब दिया, क्या मैं उसके मामले में तुम पर वैसा भरोसा करूँ जैसा इससे पहले इसके भाई के मामले में कर चुका हूँ। अल्लाह ही बेहतर मुहाफिज है और वो सबसे बढ़कर रहम फरमाने वाला है, क्योंकि ये दो भाई जो थे सगे थे और बाकी सारे सौतेले थे। लिहाजा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई को लाने के लिए कहा कि आप उनको लाएंगे तो आपको गल्ला मिलेगा वरना नहीं मिलेगा। क्या खूबसूरत जवाब है बाप का भी कि फल्लाहु खैरुन हाफिज़ा व हुवा अरहमुर रहीमीन, कि बेशक मैं जितनी मर्जी एहतियात कर लूँ, जितना मर्जी कर लूँ, अल्लाह ही सबसे बेहतर मुहाफिज है और वही रहम करने वाला है। फिर जब उन्होंने अपना सामान खोला तो देखा कि उनका माल भी उन्हें वापस कर दिया गया। ये देखकर वो पुकार उठे कि अब्बा जान, और हमें क्या चाहिए, देखें ये हमारा माल भी हमें वापस दे दिया गया, बस अब हम जाएंगे और अपने अहलोयाल के लिए रसद लेकर आएंगे, अपने भाई की हिफाजत भी करेंगे, अपने भाई की हिफाजत भी करेंगे और एक ऊँट गल्ला और ज़्यादा ले आएंगे, इतने गल्ले का इजाफा आसानी के साथ हो जाएगा। उनके बाप ने कहा कि मैं इसको हरगिज़ तुम्हारे साथ ना भेजूंगा जब तक कि तुम अल्लाह के नाम से मुझको पैमान ना दो कि इसे मेरे पास ज़रूर वापस लेकर आओगे, इल्ला कि कहीं तुम घेर लिया जाओ। जब उन्होंने उसको अपने अपने पैमान दे दिए तो उसने कहा, देखो हमारे इस कौल पर अल्लाह निगेबान है। फिर उसने कहा, मेरे बच्चों, मिस्र के दारुल सल्तनत में एक दरवाजे से दाखिल ना होना बल्कि मुख्तलिफ दरवाज़ों से जाना, मगर मैं अल्लाह के मशीयत से तुमको नहीं बचा सकता, हुक्म उसके सिवा किसी का भी नहीं चलता है, इसी पर मैंने भरोसा किया और जिसको भी भरोसा करना हो उसी पर करना चाहिए। और वाकया ये हुआ कि जब वो अपने बाप की हिदायत के मुताबिक शहर में मुतफरिक दरवाज़ों से दाखिल हुए तो उसकी ये एहतियाती तदबीर अल्लाह की मशीयत के मुकाबले में कुछ काम ना आई। हाँ, बस याकूब के दिल में जो एक खटक थी उसे दूर करने के लिए उसने अपनी सी कोशिश कर ली, बेशक वो हमारी दी हुई तालीम से साहिब इल्म था, मगर अक्सर लोग मामले की हकीकत को नहीं जानते हैं। अंदाज देखें, हमारी दी हुई तालीम से बहरामंद था। तो जिसको जो इल्म मिला है वो क्या है, अल्लाह सुबहान तआला ने जो उसको इल्म दिया वो उसी के देन है, लिहाजा कोई अकड़ ना हो,
कोई ऐसे, और डरता रहे कहीं मुझसे ही हम चला ना जाए ये वाला। ये जो सब्र होता है, ये जो बर्दाश्त होता है, ये जो हिकमत होती है, अल्लाह पे भरोसा करने की एक ताकत होती है, ये सब अल्लाह के इज़्ज़त से आती है। अब इसमें ये बात आ रही है कि वालिद हैं और कह रहे हैं कि क्योंकि माशाल्लाह 11 बेटे थे, फिर एक साथ जब अगर निकलें कहीं से, ख़ास तौर पे जिस तरह शहर के दरवाजे थे, जैसे आपने देखा होगा ये लाहौर में मोची दरवाज़ा और ये दरवाज़ा, ये पहले ऐसे ही हुआ करता था कि शहर के दरवाजे होते थे और किसी दूसरे शहर जाना हो तो उससे एंटर होते थे। तो लिहाजा उन्होंने एक तदबीर के तौर पर कहा कि इकट्ठे दाखिल ना हो जाना, या जैसे आप कहते हैं बार दफ़ा नज़र लग जाएगी, या कोई दुश्मनी ना समझ ले एकदम से इतने नौजवान क्यों आ रहे हैं इकट्ठे। तो लिहाजा आपने एक तदबीर की। अब नज़र लगना बरहक है, ये बात समझ लेनी चाहिए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक नज़र बद आदमी को अल्लाह के हुक्म से दीवाना कर देती है, हत्ता कि बसा औकात ऐसा होता है कि वो ऊंची जगह पर चढ़ता है फिर वहाँ से गिर जाता है। ये बहुत ये तजर्बा किया गया कि आप देखें कि कुछ लोग बड़े अच्छे होते हैं, बड़े ज़हीन होते हैं, बड़ा अच्छा कारोबार कर रहे होते हैं, और फिर अचानक उनको ऐसी नज़र लग जाती है कि वो जब जवान की डेथ हो गई, आप सुनते हैं कोई बता रहा था ऐसे ही कि किसी का एक ही बेटा था, बहुत अच्छा कारोबार माशाल्लाह वो था, आर्किटेक्ट था और अपना एक प्रोजेक्ट देख रहा था और ऊपर गया और वहाँ से गिर गया। अब जाहिर बात है ना वो दीवाना था, ना किसी ने धक्का दिया, ना कुछ भी हुआ। तो क्या होता है बाज़ दफ़ा, ये ऐसी चीज़ नज़र लग जाती है कि ये इंसान को जैसे आता है ना कि वो ऊँट को, यानी ऊँट क्या होता है, बड़ा ताकतवर और खड़ी चीज़ होता है, तो नज़र बद वो चीज़ है जो खड़े ऊँट को हांडी में बंद करवा देती है, यानी हत्ता कि वो थोड़ी देर पहले खड़ा होता है और उसके बाद वो पकड़ा होता है हांडी में, वो ऐसी उसको नज़र लगती है। तो ये इससे, और ख़ास तौर पर हम देखें कि नज़र लगने में जो फैक्टर्स हैं उनको भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि एक तो सुबह शाम की दुआओं का अहतमाम ना करना, ठीक है, फिर इसी तरह से शयातीन को जो दावत देती हैं चीज़ें उनका अहतमाम करना, जैसे म्यूज़िक है, फहाशी है, कोई ना कोई ऐसी चीज़ें, तस्वीरें हैं, फिर सोशल मीडिया पे अपनी तस्वीरें डालते रहना, हर हर मौके को दूसरों से शेयर करके हसद और नज़र का मौके फराहम करते रहना। तो ये सब चीज़ों से ही बचना चाहिए, क्योंकि किसी को हमसे कोई गर्ज नहीं है हम क्या खाते हैं, हमने होटल में क्या खाया था, हम कहाँ गए थे, कितने मुल्क घूमे थे, हमने कितने उम्रे कर लिए, किसी को कोई गर्ज नहीं है हमसे, सिवाय इसके कि हम अपनी तस्वीरें दिखा दिखा के दूसरे को हसरत में डाल देते हैं, हत्ता कि उसी के मुंह से कोई बात निकल जाती है या उसी की कोई नज़र लग जाती है। इसी तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नज़र लगने से अल्लाह की पनाह मांगो, क्योंकि नज़र लग जाना बरहक है। आपने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनों और इंसानों की नज़रें बस से पनाह मांगा करते थे, जिनों की भी लग जाती है, अपनी ज़ाती भी लग जाती है, अपने प्यारों की भी लग जाती है, यानी ज़रूरी नहीं कि कोई दुश्मनी हो, अपनी आप को खुद भी लग जाती है, यहाँ तक कि मौजतैन फलक नास नाजिल हो गई, जब ये नाजिल हुई तो आपने इन्हें पढ़ना शुरू कर दिया और इनके अलावा सब कुछ आपने तर्क कर दिया था, लिहाजा सुबह शाम की दुआओं में आप देखें कि ये पढ़ा जाता है। इसी तरह आपने ये नमाज के बाद भी पढ़ने का हुक्म दिया है कि शयातीन जिन और इंसानों से पनाह मांगी जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई अपने भाई में या उसकी ज़ात में या उसके माल में कोई चीज़ देखे जो उसे पसंद आए तो उसे बरकत की दुआ दे, क्योंकि नज़र लग जाना बरहक है। तो इसका ये सलीका भी सीख लेना चाहिए कि जब किसी की कोई चीज़ अच्छी लगे, मतलब किसी को कोई जहानत अच्छी लगे, किसी का काम अच्छा लगे, किसी की कोई बात अच्छी लगे, किसी का घर अच्छा लगे, कोई भी चीज़ अच्छी लगे तो कहना चाहिए बारक अल्लाहु फीक, अल्लाह आपको इसमें बरकत दे। और जब अपनी बात की जाए, यानी अपनी कोई चीज़ अच्छी हो और उसको बयान किया जाए तो कहा जाए माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्ला, यानी मेरा कोई कमाल नहीं है, ये अल्लाह ताला ने जो चाहा वो अता कर दिया है, बेशक मेरी तो कोई कुव्वत नहीं है। तो ये दो बातें अपने लिए माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्ला कि अल्लाह ने मुझे दीन का इल्म अता कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह कि मैंने हिफ्ज़ कर लिया, तो अपने लिए माशा अल्लाह और दूसरे के लिए बारक अल्लाह कि अल्लाह आपको बरकत से नवाजे। नज़र लग जाए तो इलाज के लिए दुआएं भी पढ़नी चाहिए और इन चीज़ों का अहतमाम करना चाहिए जो कुरान ने खुद बताया कि तुमने क्यों ना कहा माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्ला। अब ये किसको कहा था, वो जो बाग में दाखिल हुआ था सूरह कहफ में जिसके बाग का जिक्र आता है, तो उसे कहा था कि खुद उसी को कहा जा रहा था कि अगर तुम्हें अपना माल, अपना बाग, अपनी नफरी अच्छी लग ही रही थी, दिल में एक बात आ गई थी, तो तुमने क्यों ना कहा कि माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्ला, कि जो अल्लाह ने चाहा वो अता किया, मेरी कोई कुव्वत नहीं थी। तो इसलिए ये चीज़ लाजिम कर लें। हमारे यहाँ इसमें बहुत ज़्यादा बदएहतियाती की जाती है, बैठकर हम खाम खाम बढ़ा चढ़ा के दूसरे की नेमतों की तारीफ़ें करना शुरू होते हैं, तो मुबालगे से काम लेता शुरू कर देते हैं, आप तो ये और आप तो वो और आपका घर तो ये, ना उसमें माशाल्लाह होता है, ना उसके अंदर जो है बारकल्ला होता है। तो ये है हसद करने वालों की अलामत कि जब वो आपको दुआ नहीं देते और आपको खाम खाम आपकी बातों को चढ़ाते रहते हैं, तो इससे बचना चाहिए।
क्योंकि ये एक तरह से डांट है, तंबीह है कि क्यों नहीं कहा तुमने कि माशा अल्लाह ला कुव्वत। तो गोया कि एक हुक्म दिया जा रहा है कि जब भी ऐसी कोई चीज़ आए तो उसमें माशा अल्लाह बारक अल्लाह कहना लाजिम है। अब ये लोग यूसुफ़ के हुजूर पहुँचे तो उसने अपने भाई को अपने पास अलग बुला लिया और उसे बता दिया कि मैं तुम्हारा वही भाई हूँ जो खो गया था, अब तू इन बातों का गम ना करना जो ये लोग करते रहे हैं। अब अगली दफ़ा भाई आ गया साथ, भाई को चुपके से बता दिया कि मैं यूसुफ़ हूँ और साथ ही कहने लगे गम ना करना जो ये लोग करते रहे हैं उसके ऊपर। इतनी खूबसूरत काउंसलिंग है ये कि फला तब तइस बिमा कानू या मलून, जो पीछे गुजर गया गम ना करो उसका, जो हो गया सो हो गया, वो गुजर गया। तो इसलिए ये असल बात है कि माफ़ करने से, यानी जो कभी किसी के साथ कोई ज़्यादती हो जाए और अगर मौका मिल जाए, आपको इख्तियार मिल जाए, तो माफ़ करने से माजी तो नहीं बदलता है, हाँ मुस्तकबिल ज़रूर खूबसूरत हो जाता है। क्योंकि माजी आप जब आप किसी एक दूसरे को माफ़ कर देते हैं तो आप एक दूसरे के दोस्त बन जाते हैं, फिर आप एक बेहतर मुस्तकबिल गुजार सकते हैं। इसलिए माफ़ करना सुकून का बायस बनता है। और सब सोचें मनफी जितनी दिल में है वो निकाल दें, अगर मुत्तकी बनना है, अगर मोहसिन बनना है। फिर इसी तरह बाद में रवैया अपना अच्छा रखें एक दूसरे के साथ, यानी ये ना हो कि ये वही है जिसने मुझे 40 साल पहले दुख दिया था, नहीं वो 40 साल गुजर गए, अब की बात करें, अब रवैये दुरुस्त करने की कोशिश करें। इसी तरह कुरान शिफा है, कुरान से दिल के अंदर ये वसत आती है, कुरान से ये इंसान को हिकमत मिलती है। फिर दुनिया की हैसियत याद रखें कि मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। अगर इस दुनिया में कुछ हमारे हाथ से चला गया, गुम गया, नहीं मिला, कितना गम करेंगे? इतना जितना मच्छर का पर गिर जाए तो उसके ऊपर कितना गम होता है हमें। तो इसीलिए असल बात यह है कि जो भी बात हो, चाहे गम आया है, चाहे तकलीफ आई है, कुछ भी आया, आखिरत में अजल लेने की अगर फिक्र से होगा तो आप देखें कि बहुत जल्दी दिल सुकून में आ जाएगा। इस मुश्किल का भी मुझे अजर मिलेगा, इस सब्र का भी मुझे अजर मिलेगा, इस महरूमी का भी अजर मिलेगा। लिहाजा तो सहाबा किराम की अगर हम मिसाल देखें तो वो कितनी दफ़ा थे जो वो अपनी दुनिया के जाने पर गमजदा थे और रो रहे होते थे बैठे हुए, और कितना वो आखरत के लिए आंसू बहाते थे। ये है फ़र्क हमारा और उनका कि दुनिया तो है ही जाने के लिए, यहाँ तो है ही इम्तिहान, यहाँ तो एक गम जाएगा तो दूसरा आएगा, एक मुश्किल हटेगी तो दूसरी मुश्किल आएगी, एक इंसान तकलीफ दे के अभी हटेगा तो दूसरे से कोई और कुछ पहुँच जाएगी, कभी हम किसी को देंगे कभी कोई हमें देगा। तो ये तो दुनिया इसी तरह की है, लिहाजा आगे चलना, आगे बढ़ना और माफ़ करते चले जाना, अफू दरगुजर करना, ये एक मोमिन की शान है। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम इन भाइयों का सामान लदवाने लगा तो उसने अपने भाई के सामान में अपना प्याला रख दिया। फिर एक पुकारने वाले ने पुकार कर कहा कि ए काफिले वालों, तुम लोग चोर हो। उन्होंने पलट कर पूछा, तुम्हारी क्या चीज़ खो गई? सरकारी मुलाजमों ने कहा कि बादशाह का पैमाना हमको नहीं मिल रहा है। और उनके हवलदार ने कहा, जो शख्स ला कर देगा उसके लिए एक एक ऊँट इनाम है, इसका मैं जिम्मा लेता हूँ। इन भाइयों ने कहा, अल्लाह की कसम तुम लोग खूब जानते हो कि हम इस मुल्क में फसाद करने नहीं आए हैं और हम चोरियाँ करने वाले लोग भी नहीं हैं। उन्होंने कहा, अच्छा अगर तुम्हारी बात झूठी निकली तो चोर की क्या सज़ा? उन्होंने उस कहा कि इसकी सज़ा यह है कि जिसके सामान से वो चीज़ निकले वो आप ही अपनी सज़ा में वापस वहाँ रख लिया जाए। हमारे यहाँ तो ऐसे जालिमों को सज़ा देने का यही तरीका है। ये एक और अल्लाह की तदबीर थी, क्योंकि मिस्र के अंदर ये सज़ा नहीं थी चोरी की कि जिसने चोरी की हो उसी को आप रख लें, क्योंकि अब डिफरेंट काफले डिफरेंट इलाकों से आए हुए थे, अब इसका हर जगह का अपना अपना एक रूल था। तो ये है कि उनमें से खुद उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ तो ऐसा होता है कि जो अगर किसी की चोरी पकड़ी जाए तो उसे रोक लिया जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि बाहर के मुल्कों में अगर चोर पकड़ा जाए तो वो आपको पाकिस्तान तो नहीं भेज देते, वहीं अपनी जेल में रखते हैं, वहीं अपने कानून के मुताबिक उसको सजा देते हैं। तब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई से पहले उनकी खुर्जियों की तलाशी लेना शुरू की, फिर अपने भाई की खुर्जी से गुमशुदा चीज़ बरामद कर ली। इस तरह हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम की तायीद अपनी तदबीर से की, हाईलाइट कर लें। हालात ये जो कुछ बनते हैं ये अल्लाह की तदबीर हमारे हक में हो रही होती है, गोया अल्लाह ताला ही आइडिया देते हैं, फिर उसके ऊपर हमें अमल करवाते हैं, फिर उसका नतीजा आता है। इसका काम ये नहीं था कि बादशाह के दीन यानी मिस्र के शाही कानून में अपने भाई को पकड़ता, इल्ला ये कि अल्लाह ही ऐसा चाहे, हम जिसके दर्जे चाहते हैं बुलंद कर देते हैं। और इल्म रखने वाला एक ऐसा है जो हर साहिब इल्म से बालातर है, कोई कितना ही अकलमंद क्यों ना हो जाए, हर साहिब इल्म के ऊपर एक और इल्म वाला होता है, फिर उससे एक और इल्म वाला होता है, हत्ता कि अल्लाह सुबहान तआला जो है वो सबसे ज़्यादा अलीम है। यानी उनको वो बातें भी पता होती हैं कि यहाँ पर अगर किसी को मुश्किल में डाल रहे हैं तो क्यों डाल रहे हैं। अब इंसान सोचता है ना कि एक भाई है, पहले वो मुश्किल से निकला, अब दूसरा भाई आया है गल्ला लेने आया है, जो शरीफ है, कुछ उसने कुछ नहीं किया, लेकिन अचानक से अनाउंस हो जाए कि ये चोर है,
जैसे कि पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम पे मुश्किल आई, अब दूसरे भाई पे मुश्किल आ गई। देखने में तो लगता है कि ये क्या मुश्किलात हैं भाई, हमारे साथ क्यों ऐसा होता है। अल्लाह सुब्हानहु तआला क्या कह रहे हैं, हमने उसकी बचत की तदबीर कर दी। हमें वो अकल में बचत कहीं से नहीं लगती, हमें कभी खैर नज़र नहीं आती। इसलिए जो शख्स तवक्कुल करता है अल्लाह पर और वो कहता है हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुआ, मुझे पक्का यकीन है कि मैंने अगर मेरी ज़िंदगी का ये सारे मामलात, ये दिन रात, ये सारी चीज़ें अगर वो कंट्रोल कर रहा है, फिर मुझे परवाही कोई नहीं है, फिर बिल्कुल ठीक कर रहा है, जो हो रहा है बिल्कुल ठीक हो रहा है। जैसे हज़रत हाजरा ने कहा था कि अगर अल्लाह का हुक्म आ गया है कि हमें सहरा में छोड़ दिया जाए, फिर परवाही नहीं है, फिर अल्लाह हमें कभी ज़ाया नहीं करेगा, फिर ठीक ही कह रहे होंगे जो भी कह रहे हैं, हमें नहीं समझ आ रहा, ये अलग बात है। कितना इंसान मुतमईन हो जाए अगर उसे ये बात समझ में आ जाए कि जिसके हाथों में हमारी बाग है, जो हमारी प्लानिंग दिन रात कर रहा है, हमारे आराम, हमारे सुकून, हमारी जहन्नुम से बचाने की, हमें सब देने की जो प्लानिंग कर रहा है, वो कभी ऐसा हो सकता है कि कभी हमें बीमार करे तो उसमें हमारी खैर ना हो, कभी हमें मुश्किल में डाले उसमें हमारी खैर ना हो, और उसमें उससे बड़ी खैर ना हो जितनी हमें नज़र भी नहीं आ रही, अभी तो पोशीदा जितनी है वो तो अलग रही। इन भाइयों ने कहा कि ये चोरी करे तो कुछ बईद की बात भी नहीं, इससे पहले इसका भाई भी चोरी कर चुका है। बदअखलाक लोग क्या होते हैं, फौरन ताना देने का कोई मौका नहीं जाने देते। यूसुफ अलैहिस्सलाम उनकी बात सुनकर पी गया, हकीकत उन पर नहीं खोली, बस ज़ेरे लब इतना कहकर रह गया कि बड़े ही बुरे हो तुम लोग, मेरे मुंह पर जो मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हो उसकी हकीकत अल्लाह ही खूब जानता है। उन्होंने कहा कि ए सरदार जी इकतदार, अभी चोर कह रहे थे और अब क्या कह रहे हैं, उसी यूसुफ अलैहिस्सलाम को कह रहे हैं ए सरदार जी इकतदार, इसका बाप बहुत बूढ़ा आदमी है और इसकी जगह आप हम में से किसी को रख लीजिए, हम आपको बड़ा ही नेक नफ्स इंसान पाते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह की पनाह, दूसरे किसी शख्स को हम कैसे रख सकते हैं, जिसके पास हमने अपना माल पाया है उसको छोड़कर दूसरे को रखेंगे वो तो हम फिर जालिम हो जाएंगे। जब वो यूसुफ से मायूस हो गए तो एक गोशे में जाकर आपस में मशवरा करने लगे। इनमें जो सबसे बड़ा था वो बोला, तुम जानते नहीं हो कि तुम्हारे वालिद तुमसे अल्लाह के नाम पर क्या अहदो पैमान ले चुके हैं, और इससे पहले यूसुफ के मामले में जो ज्यादती तुम कर चुके हो वो भी तुमको मालूम है। अब मैं तो यहाँ से नहीं जाऊँगा जब तक कि मेरे वालिद मुझे इजाज़त ना दें, या फिर अल्लाह ही मेरे हक़ में कोई फ़ैसला फरमाए कि वो सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला है। तुम जाकर अपने वालिद से कहो, अब्बा जान आपके साहबजादे ने चोरी की है और हमने इसे चोरी करते हुए नहीं देखा है, जो कुछ हमें मालूम है बस हम वही बयान कर रहे हैं और गैब की निगबानी तो हम कर नहीं सकते। अब बदअखलाकी का आप जुमले देखें कि उनसे जाके कहो आपके साहबजादे ने चोरी की है। अमूमन आप ये अखलाक रहे देखते हैं घरों के अंदर भी, मसलन जब भाई को ले जाना था तो कहा हमारे भाई को हमारे साथ भेज दें, जब मफाद था, जब चोरी की बात आई तो आपके साहबजादे ने चोरी की है। अमूमन आप देखें कि जब बच्चे कोई गलत काम करते हैं या बिगड़ जाते हैं, कुछ होता है तो फौरन एक दूसरे का नाम लेके उस औलाद को, वैसे होता है हमारी औलाद, हमारा फ़ख्र, हमारा बेटा, और बस ये तो हम पे गया है, हम पे, हम ही ये हैं, हम ही उससे पहचाने जाते हैं। लेकिन ज़रा सी ऊँच नीच हो जाए किसी बच्चे की तरबियत के अंदर या उसके किरदार के अंदर तो फौरन कहा जाता है ये जो तुमने अपने बेटे को बिगाड़ा हुआ है, ये जो तुम्हारा बेटा है ना, ये जो नाम रोशन कर रहा है, यानी फौरन दूसरे के ऊपर रख कर बात कर देना, तो ये है वो बदअखलाकी जिससे बचने की ज़रूरत है। बाप ने यह दास्तान सुनकर कहा कि दरअसल तुम्हारे नफ्स ने तुम्हारे लिए एक और बड़ी बात को सहल कर दिया, यानी तुमने बड़े ही आराम से आके कह दिया कि दूसरा भाई भी गुम गया, दूसरा भाई भी रख लिया उन्होंने, अच्छा इस पर भी सब्र करूंगा और बाखूबी करूंगा, क्या बईद है कि अल्लाह इन सब को मुझसे ला मिलाएगा, वो सब कुछ जानता है और उसके सब काम हिकमत पर मबनी होते हैं। हाईलाइट करें सुभान अल्लाह, इतने क्रिटिकल मौके पे कि दूसरा बेटा भी हाथ से चला गया है, वो जो पहले को रोते रहते थे आज वो भी गया जो दूसरा था एक में, उसके बावजूद को ये कहे कि मैं अच्छा सब्र करूंगा, मैं अल्लाह से उम्मीद रखूंगा, मेरी उम्मीद नहीं जाएगी अल्लाह से और मुझे ये पक्का यकीन है कि उसके फैसले हिकमत पर मबनी है। ये हैं वो जुमले, ये हैं वो सोचें, इंसान जो कहता है वही उसके सामने आ जाता है। ये जो कहा गया है ना कि सब्र जो है वो पहली चोट पर है, यानी जो आपने पहली सोच पर रिएक्शन शो किया होता है बेसिकली वो आप देखते हैं, और आप ये देख लें पूरी अम्बिया की लाइफ उठाकर देख लें साहबा किराम की। जब आप गारे सौर में थे तो अब दुश्मन बिल्कुल सामने पहुंच चुका था कि आपको देख सकता था, लेकिन अल्लाह ने तदबीर की कि उसने नहीं देखा, तो आपने फौरन पहला जुमला उस क्रिटिकल मौके पे क्या कहा, जैसे होते ना हम कहते हैं ओह मारे गए अब नहीं बचेंगे, हम ये जुमले बोलते हैं, आपने क्या कहा ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, गम ही ना करो अल्लाह हमारे साथ है हम बच जाएंगे, फिर क्या हुआ बच गए।
ये है वो जुमले, ये है वो बातें, ये हैं वो सोचें जो कुरान बनाता है कि जब आपको लग भी रहा हो ना कि बिल्कुल मारे गए, अब कुछ नहीं हो सकता, डूब गए, वसाइल भी नहीं है, कुछ नहीं है, उस वक्त ये बात कहो कि अल्लाह के फैसले हिकमत मबनी है। उस वक्त ये कहो कि हस्बी अल्लाह। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये कलमा किस वक्त कहा था? उस वक्त नहीं कहा था जब सारे बचत के सामान थे, उस वक्त कहा था जब आग में फेंक रहे थे उनको, उन्होंने कहा मैं आग में चला भी जाऊं तो मुझे पता है कि मेरे लिए अल्लाह काफ़ी हो जाएगा, मुझे इसकी परवाह नहीं है क्योंकि अल्लाह बचाने पे कादिर है। तो जैसी सोच थी वैसा काम हुआ, हत्ता कि आग ने अपना काम नहीं किया जो करना था और अल्लाह सुबहान तआला का हुक्म आ गया। तो जैसा अल्लाह से गुमान करेंगे, जैसा अल्लाह से ताल्लुक रखेंगे, जैसा अल्लाह ताला को देखना चाहेंगे, आपको अल्लाह वैसा ही नज़र आएगा। आपको लगेगा कि वो हकीम है, आपको हिकमत नज़र आना शुरू हो जाएगी। फिर वो उनकी तरफ से मुँह फेर कर बैठ गया। अब कैसे? अपनी औलाद से। किससे कहते हैं? बाज़ दफ़ा गम ऐसे होते हैं जो अपनों से मिले होते हैं, इंसान किससे शिकवा करे, क्या करे? ना ख़ानदान में जाके कह सकते थे कि औलाद ऐसी है और ऐसे गम पहुँचा रही है, ना किसी और से कहा, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह से कहा। और फिर इसी तरह उनकी तरफ से मुँह फेर कर बैठ गया और कहने लगा कि हाय यूसुफ़। वो दिल ही दिल में गम से घुटा जा रहा था और उसकी आँखें सफ़ेद पड़ गई थी। बेटों ने कहा कि खुदारा आप तो बस यूसुफ ही को याद किए चले जाते हैं। नौबत ही आ गई कि उसके गम में अपने आप को भुला देंगे या अपनी जान को हलाक कर देंगे। उसने कहा मैं अपनी परेशानी और गम की और उसके मैं अपने गम की फरियाद उसने कहा कि मैं अपनी परेशानी और गम की फरियाद अल्लाह के सिवा किसी से नहीं करता हूँ। सुभान अल्लाह। मार्क करें, इन नमाश को बसरी बहुजनी इल्लाह, मैं किसी से कुछ नहीं कह रहा, क्यों हुआ मामला, कैसे हुआ, मैं कोई इसका जवाब नहीं, कोई किसी से बात नहीं, मैं सिवाय अल्लाह के अपनी फरियाद किसी से नहीं करता। ये है करने का काम। जब फरियाद अल्लाह से की जाए तो इंसान अपनी बात जिसको बता रहा होता है वो उसको ठीक करने पे कादर है, लेकिन हम जब सारे जज्बात लोगों के आगे रो चुके होते हैं, बता बता के हलकान हो चुके होते हैं, तो अल्लाह के पास बताने के लिए कोई जज्बा ही नहीं बचता, फिर हमारी दुआओं में कोई असर ही नहीं होता। और अल्लाह से जैसा मैं वाकिफ हूँ तुम नहीं हो, ये वाकफियत का मामला है। असल में वही बात है, मार्फत का मामला है। जो अल्लाह को जैसा देखता है, जैसा उसकी ज़िंदगी में है, उसे वैसे ही गुमान आएगा। मेरे बच्चों जाकर यूसुफ और उसके भाई की कुछ तो टो लगाओ, इतने बरसों बाद भी 20 साल 30 साल 40 साल गुजर जाए और कोई उम्मीद रखे कि वो मेरा बेटा होगा अभी, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। उसकी रहमत से तो मायूस बस काफिर ही हुआ करते हैं, हाईलाइट कर लें। इतने बरसों बाद भी उम्मीद है कि मेरा बेटा मिल जाएगा, क्योंकि उम्मीद मैंने अल्लाह से लगाई है, किसी इंसान से नहीं लगाई। हम इंसानों से उम्मीदें लगा के अल्लाह से शिकवे कर रहे होते हैं कि मेरा काम नहीं हुआ, तो बात सारी है आपने जिससे उम्मीद लगाई है वहीं से रखें। अगर अल्लाह से लगाई होती तो अल्लाह ताला पूरी कर देता। तो ये है हमारा बुनियादी फ़र्क कि हमें डिप्रेशन क्यों होता है, हमें मायूसी क्यों होती है, हम क्यों ये समझ बैठते हैं कि ये सब कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि हमारा सारी उम्मीदें या तो अपने आप से होती हैं, अपने माल से होती हैं, अपने अहदे से होती हैं, अपने रिश्तेदारों से होती हैं, बहन भाइयों से होती हैं, अल्लाह से तो कोई उम्मीद हमें होती ही नहीं है। जैसे हम मांग भी रहे होते हैं तो हम तो उन्हीं का सोच के मांग रहे होते हैं कि यही काम आएंगे कल को। जब ये लोग मिस्र जाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम की पेशी में दाखिल हुए तो उन्होंने अर्ज किया कि ए सरदारा सरदार बा इख्तदार, हम और हमारे अहलो अयाल सख्त मुसीबत में मुबतला हैं और हम कुछ हकीर सी पूंजी लेकर आए हैं, आप हमें भरपूर गल्ला इनायत फरमा दीजिए और हमको खैरात दे दें, अल्लाह खैरात करने वालों को जजा देता है। ये सुनकर यूसुफ अलैहिस्सलाम से रहा ना गया। उसने कहा तुम्हें कुछ ये भी मालूम है कि तुमने यूसुफ और उसके भाई के साथ क्या किया था जबकि तुम नादान थे? अब गौर से सुने ये बात। एक वो शख्स है जिसने इतने बरसों ज्यादती आपने उसकी तरफ से जो हुई वो भुगती है और ना हक जेलें काटी हैं, ना हक आप गुलाम बने हैं, अपने वालदैन से दूर रहे हैं, और इतने बरसों के साथ बाद वो अचानक मोहताज हो के आपके सामने आ जाए, आपको इख्तियार मिल जाए सब कुछ, तो क्या उसके साथ रवैया होना चाहिए? अब यहाँ ये नहीं कह रहे कि तुमने मेरे साथ ये किया ये किया, कह रहे तुम्हें याद है जब तुम नादान थे, गोया के उसे कह रहे हैं कि ये नादानी में सब कुछ हुआ। वो चौंक कर बोले हैं क्या तुम यूसुफ हो? उसने कहा कि हाँ मैं यूसुफ हूँ और ये मेरा भाई है, अल्लाह ने हम पर एहसान फरमाया, हकीकत यह है कि अगर कोई तकवा और सब्र से काम ले तो अल्लाह के ऐसे नेक लोगों का अजर मारा नहीं जाता है। उन्होंने कहा कि अल्लाह बाखुदा तुमको अल्लाह ने हम पर फजीलत बख्शी और वाकई हम खताकार थे। उसने जवाब दिया कि आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं है, अल्लाह तुम्हें माफ़ करे, वो सबसे बढ़कर रहम फरमाने वाला है। हाईलाइट कर लें, इतने बरसों तकलीफें सहकर एक जुमला नहीं कि तुमने मेरे साथ क्या किया और मैं कहां कहां से गुजरा, कुछ नहीं कहा, बस इतना पता है कि सब्र और तकवा करने वालों को अल्लाह ताला अजर देता है, आखिरकार वो वक्त आ ही जाता है। और फिर जब क्या फरमाया, जब उन्होंने अपनी खता मान ली
तो गोया जब किसी को एहसास हो जाए, जब कोई अपना रवैया बदल ले, जब कोई आपकी तरफ बढ़ना चाहे नरमी के साथ, तो फिर क्या हमारा होना चाहिए कि आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं है। अब इससे साबित हुआ कि जब अल्लाह इंसान को किसी तकलीफ से निजात दे तो फिर वो गुज़िश्ता मसाइब का जिक्र करने के बजाय सिर्फ अल्लाह के एहसान को याद रखे। फिर इसी तरह से ये भी है कि अब जो उसे मिल रहा है उस पर शुक्र अदा करे कि शुक्र है वो वक्त गुजर गया, शुक्र है अल्लाह ने मुझे ये बादशाहत दे दी, शुक्र है मेरे भाइयों को अकल आ गई, शुक्र है उनको ये बात समझ में आ गई, शुक्र है उन्होंने तस्लीम कर लिया। फिर इसी तरह से फरमाया कि जाओ मेरी ये कमीज़ लेकर जाओ और मेरे वालिद के मुँह पर डाल दो और उनकी बीनाई पलट आएगी और अपने सब अहलोयाल को मेरे पास ले आओ। जब यह काफिला मिस्र से रवाना हुआ तो उनके बाप ने कनान में कहा, मैं यूसुफ़ की खुशबू महसूस कर रहा हूँ, अब तुम लोग ये ना कहने लगना कि मैं बुढ़ापे में सठिया गया हूँ। घर के लोग बोले, अल्लाह की कसम आप अभी तक अपने उसी पुराने खप्त में पड़े हुए हैं। वो आप देखें कि जब जिन लोगों से आपको मोहब्बत होती है, जिन लोगों से आपका एक कल्बी ताल्लुक होता है, अब कहने को 11 बेटे भी अपनी औलाद हैं, लेकिन ये बात सच है कि जो दीन में अच्छा है उसकी मोहब्बत लोगों के दिलों में रासिख कर दी जाती है। इसी तरह वो औलाद जो मोहसिन हो, जो मुत्तकी हो, जो दीनदार हो, माँ बाप के लिए भी वही आंखों की ठंडक होती है, वरना सारी औलादें एक जैसी ही होती हैं। ठीक है आप उनके पर खर्च एक जैसा करते हैं, जिस बात आपके सबके लिए अच्छे होते हैं, लेकिन आंखों की ठंडक इसी लिए है ना, रब्बना हब लना मिन अज़वाजना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत अयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। अब वो कौन से लोग हैं जिनकी आंखों की ठंडक बनेगी, वो वही होते हैं जो मोहसिन बन के ज़िंदगी गुजारते हैं और दीनदार होते हैं, असल वही आंखों की ठंडक आखरत में भी होंगे। लिहाजा जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मकाम है वो उनकी इसी क्वालिटी की वजह से, इन्हीं सिफात की वजह से था। इसीलिए आप देखिए यहाँ जो आ रहा है ना कि आज तुम पर कोई गिरफ्त नहीं है, क्योंकि ये मुत्तकीन की सिफत है कि माफ़ कर दिया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने गुस्से को पी लिया हालांकि वो नाफिस करने पर कादिर था, तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसे सब के सामने बुलाएंगे और इख्तियार देंगे कि जो हूर तुम चाहो उसे पसंद कर लो। गोया हमारे जज्बात पर भी अल्लाह ताला ने अजर रखा है कि इनको डायरेक्शन में अगर रखेंगे, गुस्से को पी जाएंगे, जो कि हमें लगता है ये तो हमारा ज़ाती मामला है, मेरा और मेरे भाई का मामला है, मैं गुस्से से बोलूँ या बदअखलाकी से बोलूँ, कि तकवा ये है कि हमारा कोई मामला ज़ाती नहीं है, नेवर एवर, हमारा हर कॉल हर फेल या तो हमें जन्नत के करीब करता है या उससे दूर कर रहा होता है। इसीलिए तकवा ऐसी चीज़ है जो इंसान को गुनाहों से बचाता है, सब्र तकालीफ पर सब्र करवा लेता है, इंसान को मुसीबत से निकलवा लेता है, उस मुश्किल में जिसमें इंसान गिरफ्तार होता है बेसब्रा नहीं होने देता। तो ये है मोहसिन बनने का अजर है, अल्लाह हम सबको तकवा और एहसान की रविश अता फरमाए। जी फलम्मा जा अल्बशीर अल्काहु अला वजहिही फर्तद्द बसीरा قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم। फिर जब खुशखबरी लाने वाला आया तो इसने यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ याकूब अलैहिस्सलाम के मुँह पर डाल दी और जगह जगह उसकी बीनाई वापस आ गई। तब उसने कहा कि मैं तुमसे कहता नहीं था, मैं अल्लाह की तरफ से वो कुछ जानता हूँ जो तुम नहीं जानते हो। सब बोल उठे कि अब्बा जान आप हमारे गुनाहों की बख्शिश के लिए दुआ कीजिए, वाकई हम खताकार थे। उसने कहा मैं अपने रब से तुम्हारे लिए माफ़ी की दरख्वास्त करूँगा, वो बड़ा ही माफ़ करने वाला और रहीम है। गोया कि जब कोई माफ़ी मांगे तो उसको एक प्रोटोकॉल दे के माफ़ करना चाहिए, कि फ़ौरन कहना चाहिए कि अल्लाह भी आपको माफ़ करे, मैंने आपको माफ़ किया, अल्लाह रहम करने वाला है। फिर जब ये लोग यूसुफ़ के पास पहुँचे तो उसने अपने वालदैन को अपने साथ बिठा लिया और अपने सब कुनबे वालों से कहा चलो अब शहर में चलो, अल्लाह ने चाहा तो अम और चैन से रहोगे। गोया कि अब सारी फैमिली जो थी, जो जुदाई उनके दरमियान में हुई थी, दोबारा से अल्लाह ने उनको रीयूनाइट कर दिया और फिर से वो नेमत उनको अता कर दी। अब सोचिए वो एक कमीज़ थी जो जिसकी वजह से वो जुदाई हो गई, वो जो जिस पर झूठा खून लगा के लाए थे कि जी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भेड़िया खा गया, एक वो कमीज़ थी जिसने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बेकसूर बता दिया था जब उसने कहा था कि देखें कमीज़ पीछे से फटी है कि आगे से थी, एक वो कमीज़ है जिसने याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई को जो है वो वापस ले आया था। तो अल्लाह सुभान व तआला जो है मुख्तलिफ़ हालात के मुख्तलिफ़ हालात से इंसान को गुजार के उसको मुख्तलिफ़ तरीके से तैयार करते हैं,
یعنی کبھی انسان کسی مقام کے لیے تیار ہوتا ہے, کبھی کسی حالات کے لیے. اس لیے ہم کہتے ہیں نا کہ جو وقت آنے والا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ پہلے سے اس کی تیاری انسان کو کرواتے ہیں, اس کا صبر, اس کے تمام حوصلے. جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا کیے گئے, پھر مشکلات سے گزرے, کبھی دادا تو کبھی چچا تو کبھی کہیں کبھی کہیں, کیونکہ تاکہ وہ ایموشنلی طور پر اسٹرانگ ہو سکیں, کیونکہ آگے انہیں کفار مکہ کی اذیتوں کو سہنا تھا, لہٰذا بچپن سے ان کے اندر وہ ایموشنلی اسٹیبلٹی آ چکی تھی. اور یہ ایموشنلی اسٹیبل ہونا بہت بڑی طاقت ہوتا ہے. عموماً آپ دیکھیں کہ لوگ طاقتور جسمانی طور پر تو ہوتے ہیں لیکن ایموشنلی بہت ویک ہوتے ہیں. یہ بدلے لینا, انتقام لینا, ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ لیگ پلنگ کرتے رہنا, یہ سب ایموشنلی ویک ہونے کی علامت ہے. یا غصہ زیادہ کرنا, یا چیخنا چلانا, یا بد اخلاقی کرنا. ہمیشہ غصہ اس کو آتا ہے جو جتنا زیادہ کمزور ہوتا ہے اس کو اتنا زیادہ غصہ زیادہ آتا ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ جو لوگ چیخ کے بات کرتے ہیں, شاؤٹ کرتے ہیں, وہ لوگ ہوتے ہیں جو اندرونی طور پر بہت ویک ہوتے ہیں, تو وہ ایک سہارا لیتے ہیں اپنی ویکنیس کو کور کرنے کے لیے. اسی لیے جو لوگ ایموشنلی طور پر اسٹیبل ہوتے ہیں, اسٹرانگ ہوتے ہیں, وہ بڑے سے بڑے حالات کے اندر بھی بہت آرام سے اسٹیبل ہو کے بات کریں گے, بڑے تحمل سے بات کریں گے. انہیں پتہ ہے کہ وہ معاملے کو یا کسی کو بات سمجھانے کے قابل ہیں, انہیں چیخنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح یہی چیز پیرنٹنگ میں سیکھیں کہ بات کرنے کا انداز بچے سے کیا ہونا چاہیے. آپ کا چیخنا یہ بتا رہا ہے کہ آپ ویک ہیں اور آپ اس وقت اس کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنی ویکنیس کو چھپاتے ہوئے. تو اگر آپ ایموشنلی اس وقت تھوڑی دیر ٹھہر جائیں, اپنے جذبات کو تھوڑا سا سیٹل کر لیں, پھر اس کے بعد بات کرنا شروع کریں تاکہ آپ آرام سے بات کر کے اپنا مدعا سمجھا سکیں دوسرے کو. اسی طرح بعض مردوں میں عادت ہوتی ہے, وہ بہت ہائپر ہوتے ہیں, وہ چھوٹی سی بات نہیں ہوگی کہ ایک دم چیخ کے بات کرنے کی ان کو عادت ہوگی, ایک دم سے فیصلے سنانے کی عادت ہو جائے گی. یہ سب وہ چیزیں ہیں جو انسٹیبل, جو آپ ایموشنلی ہیں, آپ ایموشنلی ویک ہیں, تو اس وجہ سے ہے. تو اپنے آپ کو ایموشنلی بھی ایک انٹیلیجنس اس کی سیکھنی چاہیے کہ کس موقع پر کیسے بیہیو کرنا چاہیے, اور یہ قرآن اور سیرت نبی پڑھنے سے بہت آسانی سے سیکھا جا سکتا ہے. شہر میں داخل ہونے کے بعد اس نے اپنے والدین کو اٹھا کر اپنے پاس تخت پر بٹھایا اور سب اس کے آگے بے اختیار سجدے میں جھک گئے. یوسف علیہ السلام نے کہا, ابا جان, یہ تعبیر ہے میرے اس خواب کی جو میں نے پہلے دیکھا تھا, میرے رب نے اسے حقیقت بنا دیا. کیسے ہر بات میں اپنے رب کو یاد رکھتے ہیں کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسے سچ کروایا. اب ہوتا یہ ہے کہ جب ہم کوئی خواب دیکھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں بہت اچھا خواب ہے, اچھا, ہمارے جو یعقوب علیہ السلام تھے انہوں نے بھی کہا کہ یہ نبوت کا طرف اشارہ ہے, یہ جو آ رہا ہے, لیکن اس کے باوجود ہم پھر کیا کرتے ہیں, ہم اگلے دن انتظار کرتے ہیں اب وہ خواب پورا ہوگا. اچھا, اب پتہ چلتا ہے کہ خواب بہت اچھا تھا, نبوت کا اشارہ بھی تھا, اور پتہ چلا بالکل الٹا ہو رہا ہے, کنویں میں ڈال دیے گئے, جیلوں میں ڈال دیے گئے. اب وہ کہاں گیا وہ خواب سارا, وہ تو بات کچھ اور ہو رہی تھی اور یہ تو معاملہ ہی کچھ اور جا رہا ہے. تو یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض خوابوں کی تعبیر 40 سال, 50 سال, 60 سال بعد نظر آتی ہے. تو اس لیے یہ جو خواب ہوتے ہیں یہ انسان کی رہنمائی کا ذریعہ ضرور ہوتے ہیں, لیکن یہ بھی یاد رہے کہ یہ کب پورا ہوگا, کس طرح پورا ہوگا, اس کا بھی اپنا ایک پروسیس ہے. اس لیے ہمیشہ جو خواب ہیں اس کی اچھی تعبیر لینی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے اس میں مدد مانگنی چاہیے, اور کسی ایسے سے بیان نہیں کرنا چاہیے کہ جو حسد کرنے والا ہو. اب یہاں پہ دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں, کیا کیا خوبصورتی سے بیان کرتے ہیں جب سب آ گئے اور خواب پورا ہو گیا. کہتے ہیں کہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے مجھے قید خانے سے نکالا اور آپ لوگوں کو صحرا سے لا کر مجھ سے ملا دیا, حالانکہ شیطان میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان میں فساد ڈال چکا تھا. واقعہ یہ ہے کہ میرا رب غیر محسوس تدبیروں سے اپنی مشیت پوری کرتا ہے, بے شک وہ علیم اور حکیم ہے. اے میرے رب, تو نے مجھے حکومت بخشی اور مجھ کو باتوں کی تہ تک پہنچنا سکھا دیا. زمین و آسمان کے بنانے والے تو ہی دنیا اور آخرت میں میرا سرپرست ہے. میرا خاتمہ اسلام پر کر اور انجام کار میں مجھے صالحین سے ملا دینا. فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اب یہ وہ بات ہے کہ خود جتنے بھی محسن ہیں, خود جتنے بھی متقی ہیں, جتنے بھی اچھے ہیں, لیکن اللہ سے دعا کر رہے ہیں. دنیا میں بادشاہت کا ملنا کوئی ایسا بڑا کمال نہیں تھا جس کی انہوں نے حرص کی ہو یا لالچ کی ہو یا اس کی وجہ سے ان کے مزاج میں کوئی فرق آیا ہو, بلکہ وہ پہلے بھی محسن تھے, جیل میں بھی محسن تھے, اس کرسی کو ملنے کے بعد بھی محسن تھے, اپنے باپ کے گھر بھی محسن تھے, ہر ایک کے لیے محسن تھے, حتیٰ کہ بھائی جب ملے اتنے برسوں کے بعد جنہوں نے ظلم کیا ان کے لیے بھی محسن بن کر ان کو ویلکم کیا, حالانکہ جس اختیار کے ساتھ وہ تھے, جس مقام پر تھے, اس میں کوئی ایک تانہ نہیں, کوئی ایک لفظ نہیں, کوئی ایک شرمندہ کرنے کی بات نہیں,
कोई जलील करने की बात नहीं। इसी तरह कोई अपने बाप की हमदर्दी लेने के लिए, मोहब्बत लेने के लिए रोना धोना नहीं। जब आपको पता भी हो ना आप लाडले, तो कोई ये नहीं कि आपको पता है कि मैं कितना मुश्किल में रहा हूँ और आपको अंदाज़ा भी नहीं है कि मैं ये और मैं वो। क्यों? क्योंकि वालदैन पहले ही दुखी होते हैं किसी बात से। जब हम इस किस्म की बातें करते हैं या बहन भाइयों के अंदर कोई लड़ाई झगड़ा देखते हैं तो वालदैन और दुखी हो जाते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि सब इत्तफाक और इत्तेहाद से रहें, और अगर कोई ज्यादती कर रहा है तो वो सेटल डाउन हो जाए उनके दरमियान में। तो समझदार औलादें ये होती हैं कि वो अपने ऐसे मामलात को खुद सेटल करती हैं और इस तरह की चीज़ें, दरारें अपने माँ बाप तक नहीं लेके जाते, ताकि वो एक पुरसकून ज़िंदगी गुजारें एक बुढ़ापे के साथ। अब यहाँ पर भी आप देखें कि इसमें जो जितनी नेकी है उसके बावजूद उनकी जो ख्वाहिश है वो क्या है कि ए अल्लाह ताला मुझे नेकों के साथ बस मिला देना और मेरा खात्मा इस्लाम पे कर देना। ये है वो फिक्र या ये है वो ख्वाहिश जो हर मुसलमान की होनी चाहिए। वो जिसको जो कुछ भी मिला है आज, ये सब एक इम्तिहान है हमारी ज़िंदगी में आने वाले उतार चढ़ाव, अच्छाई बुराई, तंगी खुशी खुशहालियाँ, ये तो सब एक रोलर कोस्टर है जिसमें हम बैठे हुए हैं और ये बस ज़िंदगी चलती चली जाती है। देखना ये है कि जिस वक्त मेरे पर जो वक्त था, मैं उसमें मेरा किरदार क्या था। मैं उस वक्त तंग दिल थी, मैं उस वक्त ताना देने वाली थी, मैं उस वक्त माफ़ करने वाली थी, दरगुजर करने वाली थी, क्या किरदार था। तो असल फोकस अपनी आप पर रखेंगे तो आपका जो वक्त भी गुजरेगा आपको कम से कम एक इत्मीनान होगा कि मेरा जो वक्त भी गुजरा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मोहसिन बन के गुजारा, मुत्तकी बन के गुजारा, अल्लाह की हिदायत के मुताबिक गुजारा। तो ये असल वो चीज़ है कि इंसान हमेशा अपने दुश्मन के लिए, अपने मुखालिफ के लिए उसके ऊपर वाला अमल करने वाला हो कि जो उससे बढ़कर भलाई और खैर पर मबनी हो। तो इसलिए ये थे वो यूसुफ अलैहिस्सलाम कि उन्होंने किसी किस्म की कोई ऐसी बात नहीं की कि जिससे ये अंदाज़ा हो कि शायद उन्हें अपनी बड़ी ज़ोम था इस बात पे कि देखा ना कल मेरे साथ जिन्होंने किया था, आज देखा फिर मैं बादशाह बन गया। तो ये जो एक स्टाइल या ये बात गुफ्तगू के अंदर थोड़ा सा एक आ जाता है, इससे ही बचने की ज़रूरत है। क्योंकि आप देखें कि दुनिया जब इंसान के हाथ से जाती है ना तो वो फ़कीर होता है, लेकिन जब दुनिया दिल से निकल जाती है तो फिर वो वली अल्लाह हो जाता है। फिर ये चीज़ होती है कि इंसान को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरे साथ कौन क्या कर रहा है, उसे इतना फ़र्क पड़ता है मेरा अल्लाह से क्या ताल्लुक था, मुझे उसके आगे कैसे सुरखरू होना है। तो इसलिए दुनिया में नेक सोहबत का मिल जाना, ईमान का मिल जाना, अफू दरगुजर की सलाहियत का मिल जाना, गुस्से को पी जाने की सलाहियत मिल जाना, नेकी में आगे बढ़ते रहने की सलाहियत मिल जाना, ये सब अल्लाह की रहमत और उसके फजल से मुमकिन है। लिहाजा उससे उसकी रहमत और फजल का सवाल करते रहना चाहिए। क्योंकि घर कब टूटते हैं? जब यही तंग दिलियाँ आ जाती हैं, जब यह अफू दरगुजर उठता है, जब एहसान उठ जाता है, जब मोहसिन नहीं बनते। कोई भी जो फसाद है दुनिया में आप देखें, उसकी वजह यह है कि जब हम अल्लाह के रिश्ते को छोड़ते हैं तो फिर वो फसाद की तरफ जाता है। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किस्सा गैब की खबरों में से है जो हम तुम पर वही कर रहे हैं, वरना तुम उस वक्त मौजूद नहीं थे जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आपस में इत्तफाक करके साजिश की थी, मगर तुम खा कितना ही चाहो उनमें से अक्सर लोग मान कर देने वाले नहीं हैं। अब ये किन की बात है? क्योंकि कुछ लोग थे जो आए थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में पूछने के लिए, और अल्लाह ताला ने ये पूरा किस्सा आपकी ज़बान पर जारी करवा दिया। वो ये चेक करने आए थे कि आप अगर नबी होंगे तो आपको पता होगा अगर आप पे वाकई वही आती थी, और अगर नहीं होगा तो आपको इस ज़माने की खबर नहीं होगी। लिहाजा ये सब कुछ बताने के बाद भी फरमाया जा रहा है कि जो ईमान नहीं लाना चाहता, वो सब कुछ भी आप उसे बता दें तो वो नहीं लाएगा, हालांकि तुम इस खदमत पर उनसे कोई उजरत भी नहीं मांगते हो। ये तो एक नसीहत है जो दुनिया वालों के लिए आम है। यानी इतना बड़ा पैकेज, इतनी बड़ी ऑफ़र, ये सारी दुनिया के लिए आम है। क्योंकि आप देखें ना, कुछ चीज़ें होती हैं जैसे मसलन कोई प्लॉट है बहुत अच्छी जगह पे है तो आप कहते हैं वो हर एक के लिए नहीं है, जो अफोर्ड कर सकता है सिर्फ उसी के लिए होगा। तो ये जो जन्नत है, ये जो अल्लाह सुभान व तआला की तरफ जाने का रास्ता है, ये एक ऐसी ऑफ़र है कि जो चाहे ये रास्ता इख्तियार कर ले। हर एक को ये है, अल्लाह ने हर एक को सलाहियत दी है, अल्लाह ने हर एक को मौके दिए हैं, अल्लाह ताला का हर एक से एक पर्सनल कनेक्शन बन सकता है कि आप ले लें, क़ुर्बत जाके हासिल कर लें आप। कोई ऐसा VIP प्रोटोकॉल नहीं है कि जिसमें जाके आपके और अल्लाह के दरमियान में हायल हो। ज़मीन और आसमानों में कितनी ही निशानियाँ ऐसी हैं जिन पर से ये लोग गुजरते रहते हैं और ज़रा तवज्जो नहीं करते। इनमें से अक्सर अल्लाह को मानते हैं मगर इस तरह के उसके साथ दूसरों को शरीक भी ठहराते हैं। क्या ये मुतमईन है कि अल्लाह के अजाब की कोई बला इन्हें दबोच न लेगी या बेखबरी में क़यामत की घड़ी इन पर नहीं आएगी? तुम इनसे साफ कह दो कि मेरा रास्ता तो ये है कि मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ और मैं खुद भी पूरी रोशनी में अपना रास्ता देख रहा हूँ और मेरे साथी भी, और अल्लाह पाक है और शिर्क करने वालों से मेरा कोई वास्ता नहीं है। गोया कि जब हम इस तरह कुरान पढ़ते हैं तो एकदम रोशनी मिलना शुरू हो जाए, एकदम होप आती है,
हाँ वाकई बात तो यही है कि अल्लाह का तो हर फैसला हिकमत पर मबनी है, तो मुझे गम करने की क्या ज़रूरत है। दुआएं ज़रूर मांगें, अल्लाह ताला कोशिश ज़रूर करें, तदबीर ज़रूर करें, लेकिन फिर जो फैसला हो उस पर दिल इतना मुतमईन हो कि अगर मेरा मेरा सारा फैसला अल्लाह के हाथ में, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरे मेरे हवाले नहीं कर दिया गया, शुक्र है मेरे ऊपर ये बोझ नहीं आ गया, अल्लाह ने सारा मामला अपने हिसाब से ही रखा हुआ है, खुद ही चला रहा है, खुद ही देखे क्या करना है, मेरी तकदीर में भलाई खैर जो है बस अल्लाह खुद ही लिख दे। अब वो किस तरह लिखी हुई है ये अल्लाह को बता, क्योंकि बाज़ दफ़ा आप अपने घर में बैठे हुए यूसुफ होते हैं, लेकिन वही यूसुफ जब कैद काटता है, जेल काटता है और कुएं में डाला जाता है और फिर अल्लाह के रास्ते में जैसी तदबीर अल्लाह ने उसके लिए की है उस पर राज़ी रहता है, तो फिर जब वो आता है तो फिर वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम होता है। तो बाज़ दफ़ा ये जो फासला है यूसुफ से हज़रत यूसुफ बनने का, ये जेलों से और कुएं से और बाज़ दफ़ा एक लंबे रूट से होकर आता है, लेकिन हमें उस वक्त याद नहीं रहता कि हमारी ये वही दुआ है जो हमने कभी मांगी थी कि अल्लाह मुझे भी मोहसिनीन में से कर दे, मुत्तकीन से कर दे, लेकिन वो मोहसिन बनने मुत्तकी बनने का रास्ता क्योंकि वहाँ से आता है, लिहाजा उस लॉन्ग रूट को भी याद रखें कि अगर अल्लाह ने वो लिखा है तो आखिर उसका अंजाम जो है वो बेहतरीन ही होगा। अब इसी में ये बात कहते हैं और शिर्क करने वालों से मेरा कोई वास्ता नहीं है। अब शिर्क से बचो क्योंकि शिर्क की आहट चूंटी की आहट से भी ज़्यादा हल्की है। ये बात याद रखें कि शिर्क की आहट चूंटी की आहट से ज़्यादा हल्की है। अब चूंटी की आहट पता चलती है जब चल रही हो। सहाबा ने अर्ज़ किया कि हम इसे कैसे बच सकते हैं। आपने दुआ सिखाई कि अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका अन नुश्रिका बिका शैअन नअलमुहु व नस्तग़फिरुका लिमा ला नअलमुहु, कि अल्लाह मैं पनाह मांगता हूँ इस बात से कि मैं शिर्क करूँ एक ऐसी चीज़ के साथ जिसका मुझे पता है, और मैं इस्तग़फार करता हूँ उस चीज़ के लिए कि जिसमें मैंने शिर्क किया और मुझे नहीं पता कि मैंने शिर्क किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी ने फरमाया कि तुम मुझे मेरी हद से ना बढ़ाना, क्योंकि इंसान बाज़ दफ़ा मोहब्बत में शिर्क की तरफ निकल जाता है और बाज़ दफ़ा मोहताजी में शिर्क की तरफ निकल जाता है, तो दोनों ही हालतें ऐसी होती हैं जो इंसान की जज्बाती कैफियात जितनी ऐसी हैं कि उसमें अपने आप को बांध के रखना बहुत अहम है। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमसे पहले हमने जो पैगंबर भेजे थे वो सब भी इंसान थे और इन्हीं बस्तियों के रहने वालों में से थे, और उन्हीं की तरह हम वही भेजते रहे हैं, फिर क्या ये लोग ज़मीन में चले फिरे नहीं हैं कि इन कौमों का अंजाम उन्हें नज़र ना आता हो जो इनसे पहले गुजर चुकी हैं। यकीनन आखरत का घर उन्हीं लोगों के लिए और ज़्यादा बेहतर है जिन्होंने पैगंबरों की बात मानकर तकवा की रविश इख्तियार की। क्या अब भी तुम लोग नहीं समझोगे? हाईलाइट कर लें, आखरत का घर किसके लिए है, क्लियर होना चाहिए ये बात। ये उनके लिए है जिन्होंने अल्लाह रसूल की बात मानकर तकवा की रविश इख्तियार की, यानी अपने आमाल तकवा वाले किए, गोया फिर फैसला आमाल पर ही हो रहा है, क्योंकि मुत्तकी बनना पड़ता है। ये खुद ब खुद कोई टैग नहीं है जो हम अपने साथ लगा लें कि जी हम इस्लाम का कलमा पढ़ते हैं इसलिए हम मुत्तकी ऑटो पे हो जाएंगे। ये लम्हे लम्हे में कमाना पड़ता है, जहाँ अल्लाह की रज़ा कमानी पड़ती है वहाँ उसकी नाराज़गी से बचना पड़ता है और हर लम्हे में अपना हिसाब और मुहासबा करना पड़ता है। पहले पैगंबरों के साथ भी यही होता रहा है कि वो मुद्दत नसीहत करते रहे और लोगों ने सुनकर नहीं दिया, यहाँ तक कि जब पैगंबर लोगों से मायूस हो गए और लोगों ने यह भी समझ लिया कि उनसे झूठ बोला गया था, तो यकीनन हमारी मदद पैगंबरों को पहुँच गई। फिर जब ऐसा मौका आ जाता है तो हमारा कायदा ये है कि जिसे हम चाहते हैं बचा लेते हैं और मुजरिम पर से तो हमारा अजाब टाला नहीं जाता है। अगले लोगों के इन किस्सों में अक्ल और होश रखने वालों के लिए इबरत है। ये जो कुछ कुरान में बयान किया जा रहा है ये बनावटी बातें नहीं हैं, बल्कि जो किताबें हैं उससे पहले आई हुई हैं उन्हीं की तस्दीक है और हर चीज़ की तफसील और ईमान लाने वालों के लिए हिदायत और रहमत है। गोया ये सिर्फ कोई कहानियाँ नहीं है, किस्सा नहीं है, ये वो बात है जो हर कौम ने जो भी काम किया अगली कौम को ऐसे ही किस्सा सुना के उसको डराया गया कि आपके ऊपर ये वक्त ना आ जाए, कहीं आपका रवैया देखें, हर किस्से में देखें इसमें मेरा किरदार कौन सा है। जैसे आप होते हैं एक स्क्रिप्ट लिखा हुआ होता है, तो जब आप कोई ड्रामा देख रहे होते हैं तो आप उसमें किसी ना किसी किरदार को अपने साथ रिलेट कर रहे होते हैं। वैसे अगर आप सास हैं तो आप सास के किरदार को अपने साथ लेने लगती हैं, आप बहू हैं तो आप बहू के किरदार को अपने साथ रिलेट करते हैं। अब हर किस्से के अंदर देखें कि इसमें जो जो किरदार था, भाइयों का किरदार है, यूसुफ का किरदार है, बाप का किरदार है, या इसी तरह अजीज़ मिस्र का किरदार है, उसकी बीवी का किरदार है, मैं किस किरदार के किरदार से मैच करती हूँ और उसका फिर अंजाम क्या है, मेरा रवैया किस से मैच कर। तो इस तरह इंसान जो है वो सबक सीखता है और फिर ये जान सकता है कि मैं अभी मुझे कहाँ इस्लाह की ज़रूरत है। सूरतुर रात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
الف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون الف لام ميم را یہ کتاب الہی کی آیات ہیں جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے وہ عین حق ہے مگر تمہاری قوم کے اکثر لوگ مان نہیں رہے ہیں وہ اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں کو ایسے سہاروں کے بغیر قائم کیا ہے جو تم کو نظر آتے ہوں پھر وہ اپنے تخت سلطنت پر جلوہ فرما ہوا اور اس نے آفتاب اور مہتاب کو ایک قانون کا پابند بنا دیا ہے بلا یہاں پہ توحید کو سمجھنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت کو سمجھنے کے لیے جو مثالیں ہیں آسمان کو بغیر کسی سہاروں کے ستون کے بنایا اب دیکھیں جتنی بڑی کوئی بلڈنگ ہوتی ہے اس پہ اتنے زیادہ ستون بنانے پڑتے ہیں کیونکہ اس کا لوڈ بیئرنگ کرنے کے لیے بنایا جاتا ہے آسمان اتنا بڑا ہے کہ پوری دنیا پہ چھایا ہوا ہے لیکن اس میں کوئی ستون نظر نہیں آتا اس میں کوئی سہارا نظر نہیں آتا پھر اسی طرح اس نے قانون بنایا ہے سورج کا چاند کا اب یہ کہاں سے ریگولیٹ ہو رہے ہوتے ہیں کہ اب شام ہو جانی چاہیے اتنے بج کے اتنے منٹ پہ مغرب ہونی چاہیے اتنے بجے فجر ہونی چاہیے پھر کون ہے جو اس کو نکال رہا ہے کون ہے جو اس کو ڈوب جاتا ہے کیسے ہو رہا ہے سارا تو یہ ہے وہ قانون جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا اور یہ تمام کائنات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مطیع فرما بردار ہے حتیٰ کہ ایک لمحے کے لیے بھی آگے پیچھے نہیں ہوتا جو اس کو کہا گیا یہ اسی وقت کرتے ہیں اس سارے نظام کی ہر چیز ایک وقت مقرر تک کے لیے چل رہی ہے اور اللہ ہی سارے کام کے تدبیر فرما رہا ہے وہ نشانیاں کھول کھول کر بیان کرتا ہے شاید کہ تم اپنے رب کی ملاقات کا یقین کر لو کیونکہ یقین ہی تو اصل نہیں آتا جس کو آخرت میں ملاقات کا یقین ہو ملنے کا ہو تو وہ یاد جب اچھے کام کرتا ہے تو اس کا دل خوش ہوتا ہے کہ چلو ہم اللہ سے جب ملیں گے تو پھر ہم یہ بتائیں گے یہ بات کریں گے اسی طرح جو شخص برا کر رہا ہوتا ہے وہ بھی اللہ سے ملنے کا اگر یقین کر لے تو اس کے اندر ایک خوف پیدا ہوتا ہے جو اسے برائی سے روکنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے اور وہی ہے جس نے یہ زمین پھیلا رکھی ہے اس نے پہاڑوں کے کھونٹے گاڑ رکھے ہیں اور دریا بہا دیے ہیں اسی طرح اسی نے ہر طرح کے پھلوں کے جوڑے پیدا کیے اور وہی دن پر رات طاری کرتا ہے ان ساری چیزوں میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں یعنی پھلوں کے جوڑے کیسے کام کر رہے ہیں پھر پہاڑ کیسے کر رہے ہیں جس کو نشانیاں نظر آتی ہیں وہ غور و فکر کرتا ہے کیسے یہ سب کچھ ہوتا ہے اور دیکھو کہ زمین میں الگ الگ خطے پائے جاتے ہیں جو ایک دوسرے سے متصل واقع انگور کے باغ ہیں کھیتیاں ہیں کھجور کے درخت ہیں جن میں سے کچھ اکیرے ہیں اور کچھ دورے ہیں اور سب کو ایک ہی پانی سیراب کرتا ہے مگر مزے میں ہم کسی کو بہتر بنا دیتے ہیں اور کسی کو کم تر ان سب چیزوں میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں ہم کتنا غور کرتے ہیں اس کے اوپر کہ ایک ہی زمین ہوتی ہے ایک ہی طرح کا پانی ہے اس کا ٹیسٹ بھی ایک جیسا ہے رنگ بھی ایک جیسا ہے اور کہا کہ سارے خطے متصل ہوتے ہیں یعنی آپ دیکھیں نا کہ جیسے کھیت اگے ہوئے ہوتے ہیں تو کیسا ہوتا ہے کہ یہاں پہ انگور کا کھیت ہے یہاں پہ ساتھ ہی مالٹے کا شروع ہو جاتا ہے ساتھ ہی گندم کا کھیت شروع ہو جاتا ہے ساتھ ہی چاول لگے ہوئے ہوتے ہیں اب کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ کوئی خاص خطہ ہے جہاں جا کے چاول اگانے ہوتے ہیں کوئی خاص دنیا میں خطے ہیں جہاں جا کے گندم لگانی ہے پھر ہر ایک کا کہا گیا کہ اس میں سے کچھ اکیرے اور کچھ دوہرے ہیں جیسے آپ دیکھیں پپیتا دو لگاتے ہیں تو پھر ہو جاتا ہے پھر اسی طرح کچھ گچھوں کی شکل میں نکلتے ہیں کچھ بیلوں کی شکل میں نکلتے ہیں کچھ زمین کے اندر نکلتے ہیں ہر ایک کی پیکنگ مٹیریل اس کا سب کیسے الگ الگ ہے پھر اسی طرح فرمایا گیا کہ اب اسی پر نشانیوں پر غور عقل سے جو کام لیتے ہیں وہ ہی غور کرتے ہیں لہٰذا یہ حیران کن چیز ہوتی ہے کہ یہ جو غلہ کا اگنا یعنی ہم تو عادی ہو جاتے ہیں نا کہ آج ہم کہتے ہیں ہاں بس سبزی بنا لو ذرا سبزی کے اپنے اوپر غور کریں یعنی آپ دیکھیں ہر اناج کے اندر اس کا ٹیسٹ پیکنگ میں ساتھ آتا ہے ٹھیک ہے مثلا چاول کا ٹیسٹ آپ ڈالتے ہیں جیسے ہم کہتے ہیں نا بہت اچھی بریانی بنائی ہے بھائی کس نے بنائی ہے تو بتائیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چاول بھیجا تھا جس کے اپنے اندر چاول کا ٹیسٹ اتنا اچھا بنا ہوا تھا کہ ہم نے تو صرف اوپر سے پانی اور نمک مرچ ڈالنا ہوتا ہے ٹیسٹ کہاں سے آتا ہے وہ اس چاول کے اپنے اندر پیکنگ میں آیا ہے بھائی ٹھیک ہے جیسے آپ دیکھتے ہیں نا پیکنگ یہ جو شان مسالے اور دیگر ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اس کے اندر پیک میں ایک ڈالو تو سارا کچھ ہے
اسی طرح جتنے بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی چیزیں ہیں اس کے اندر پیکنگ کے اندر, یعنی ایک پیکنگ خوبصورت کلرفل سیف, اینڈ دین اس کے اندر سارے انگریڈینٹس یعنی وائٹمنس ساری وہ چیزیں انرجی سب کچھ وہ ہے, پھر اسی کے اندر بیماریوں سے بچانے کی صلاحیت, یعنی آپ کہتے ہیں کوئی کسی بیماری میں کام آتا ہے, کوئی کسی بیماری میں کام کرتا ہے, اور ساتھ اس کے ٹیسٹ جو لذت دیتا ہے اس کا وہ بھی اس کے اندر پیک کر دیا گیا. امرود کا ٹیسٹ کہاں سے آتا ہے, ہم تو ڈالتے نہیں ہیں, امرود کے اندر امرود کا ٹیسٹ ہے, چاول کے اندر چاول کا ٹیسٹ ہے, گندم کے اندر گندم کا ٹیسٹ ہے, اور وہ خود بخود اس کے اندر ڈلا ہوا ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ بار بار نشانیوں کو کیوں دکھاتے ہیں کہ جب ہم اس پہ غور کرتے ہیں نا تو پھر اللہ تعالیٰ کی قربت محسوس ہوتی ہے, اس کی محبت محسوس ہوتی ہے, پھر آپ اسے ون ٹو ون پہ محسوس کر سکتے ہیں کہ کیا اعلیٰ چیز بنا کے دی ہے نا. جیسے کوئی بھی آپ اچھی ڈش کھاتے ہیں تو ایک دم دھیان بنانے والے پہ جاتا ہے کیا اچھا بنایا اس نے. تو اسی طرح جتنے بھی یہ چیزیں ہیں اس پہ دھیان اللہ کی طرف جائے کہ کیا خوبصورت ہمیں انعام دے دیا, اور ہمیں وہ بنانا نہیں پڑا اس کے اندر سے کچھ بھی. یعنی آپ دیکھیں نا, آپ سبزی تو نہیں خود بناتے, پھل تو آپ خود نہیں بنا رہے, اناج تو آپ خود نہیں بنا رہے اس میں سے. اور اب اگر تمہیں تعجب کرنا ہے تو تعجب کے قابل لوگوں کا یہ قول ہے کہ جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہم نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب سے کفر کیا, یہ وہ لوگ ہیں جن کی گردنوں میں توق پڑے ہوئے ہیں, اور یہ جہنم ہی ہیں اور جہنم میں ہی ہمیشہ رہیں گے. یہ لوگ بھلائی سے پہلے برائی کے لیے جلدی مچا رہے ہیں, حالانکہ ان سے پہلے جو لوگ اس روش پر چلے ہیں ان پر اللہ کے عذاب کی عبرتناک مثالیں گزر چکی ہیں. حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب لوگوں کی زیادتیوں کے باوجود ان کے ساتھ چشم پوشی سے کام لیتا ہے, اور یہ بھی حقیقت ہے کہ تیرا رب سخت سزا دینے والا بھی ہے. یعنی اصل ایمان کس چیز کا نام ہے, کہ خوف اور امید کا نام ہے. اپنے گناہوں سے خوف بھی آئے لیکن اللہ کی رحمت سے امید بھی ہونی چاہیے. تو اسی لیے اصل یہ بات ہے کہ انسان یہ دیکھے کہ اللہ سبحانہ وتعالی میری کتنی زیادتیوں سے درگزر کرنے والا ہے, لیکن اس کو یہ نہ سمجھے کہ پہلے بھی تو نہیں پکڑے گئے تھے نا اس لیے اب بھی نہیں پکڑے جائیں گے, اسے جو مرضی کر لو. نہیں, اللہ سبحانہ وتعالی بعض دفعہ ڈھیل کیوں دیتے ہیں, تاکہ انسان توبہ کر لے اور اس راستے سے پلٹ آئے. یہ لوگ جنہوں نے تمہاری بات ماننے سے انکار کر دیا ہے کہتے ہیں کہ اس شخص پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری, یہ تم تو محض خبردار کر دینے والے ہو, اور ہر قوم کے لیے ایک رہنما ہے. اللہ ایک ایک حاملہ کے پیٹ سے واقف ہے, جو کچھ اس میں بنتا ہے اسے بھی وہ جانتا ہے. ایک ایک کتنے ہیں جانور, کتنے ہیں انسان, کتنی ہیں جن کے بچے ہوتے ہیں, اور ایک ایک کا پتہ ہوتا ہے کس کے یہاں کیا کب ہے, اور جو کچھ اس میں کمی یا بیشی ہوتی ہے اس سے بھی وہ باخبر رہتا ہے. ہر چیز کے لیے اس کے ہاں ایک مقدار مقرر ہے, وہ پوشیدہ اور ظاہر ہر چیز کا عالم ہے, وہ بزرگ ہے اور ہر حال میں بارتر رہنے والا ہے. تم میں سے کوئی شخص خاص زور سے بات کرے یا آہستہ کرے, کوئی رات کی تاریکی میں چھپا ہو یا دن کی روشنی میں چل رہا ہو, اس کے لیے سب یکساں ہیں. ہر شخص کے آگے اور پیچھے اس کے مقرر کیے ہوئے نگران لگے ہوئے ہیں جو اللہ کے اس حکم سے اس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ اللہ کسی قوم کے حال کو نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنے اوصاف نہ بدل دے, اور جب اللہ کسی قوم کی شامت لانے کا فیصلہ کر لے تو پھر وہ کسی کے ٹالے نہیں ڈال سکتی ہے, اور نہ اللہ کے مقابلے میں ایسی قوم کا کوئی حامی و مددگار ہو سکتا ہے. بہت اہم بات, کتنی خوبصورت بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے ابھی کہا کہ ہم نے آپ کو اناج دیا, کھانے کی آپ کی چیزوں کو کیٹر کیا, اسی طرح اللہ نے آگے پیچھے ہماری حفاظت کا سامان کیا ہوا ہے تاکہ ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچے, کیونکہ بہت ساری چیزیں اندیکھی ہیں اس دنیا کے اندر جو کام کر رہی ہیں, جیسے شیاطین ہیں, جنات ہیں, اور بہت ساری فورسز ہیں جو کام کر رہی ہیں جو ہماری آنکھ سے نہیں نظر آتی ہیں, لیکن ہماری ان سے بچت ہو جاتی ہے. کیسے ہو جاتی ہے اس ساری چیزوں سے؟ تو اصل بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نگران کیے ہیں. ایک حدیث میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہر انسان کے ساتھ حفاظت کرنے والے فرشتے مقرر ہیں جو اس کی حفاظت کرتے رہتے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی دیوار نہ گر جائے, کہیں وہ گڑھے میں ہی نہ گر جائے. البتہ جب حکم الہی کسی کو مصیبت میں مبتلا کرنے کے لیے نافذ ہو جاتا ہے تو محافظ فرشتے ہٹ جاتے ہیں. اب ان فرشتوں کا کام صرف دنیاوی مصائب سے حفاظت کرنا نہیں ہے, بلکہ فرشتے ہی انسانوں کو گناہوں سے بچانے کی بھی کوشش کرتے رہتے ہیں. بالکل ایسا ہے جیسے جب آپ برائی کرنے لگتے ہیں تو اندر سے ایک آواز آتی ہے, نہیں کرنا چاہیے, ویسے یہ گناہ ہے. ایک آتی ہے آواز, پھر ہم اس کو کہہ دیتے ہیں نہیں وہ اچھا ابھی تو کر لیں, پھر ہم جواب دیتے ہیں اس کا نا, کیونکہ ادھر سے شیطان ایک وسپر کر رہا ہوتا ہے, ادھر سے فرشتہ وسپر کر رہا ہوتا ہے. فرشتہ کہہ رہا ہوتا ہے نہیں کرنا چاہیے, میرا خیال ہے ایسے یہ غلط ہو جائے گا. تو یہ جو انسان کے اندر ایک کانشیس بیدار ہو جاتا ہے وہ یہی فرشتے کی حفاظت اور مدد ہے کہ انسان کو یہ بات یاد دلائی جاتی ہے کہ یہ غلط ہے. اسی طرح فرشتے مومنین کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے رہتے ہیں, جیسے سحری کے اوقات میں جب ہم سحری کھانا شروع ہو جاتے ہیں تو فرشتے ہمارے لیے دعائیں شروع کر دیتے ہیں, اس سے پہلے آپ خود کر رہے ہوتے ہیں. حضرت کعب احبار فرماتے ہیں
कि अगर इंसान से ये हिफाजत का पहरा हटा दिया जाए तो जिन्नात उनकी ज़िंदगी वबाल कर दें इंसानों की। इसीलिए जो असकार हैं सुबह शाम के, इसको बताया गया है कि अगर आपको इस दुनिया में सेफ़ रहना है तो फिर आप उसका सहारा लेना पड़ेगा। जैसे आप कहते हैं ना कि आपको अगर पानी में उतरना है, पानी के तह में जाना है, तो क्या उसके लिए कोई सेफ्टी लेनी पड़ती है? आपको किसी फैक्ट्री में जहाँ पे काम हो रहा होता है उसके अपने को रूल रेगुलेशन होते हैं कि यहाँ पे ड्रेसिंग आपकी क्या होगी, आपने क्या क्या पहनना है ताकि आप सेफ रह सकें। तो बिल्कुल इसी तरह, जैसे अगर आप वो नहीं करेंगे, मेजर नहीं लेंगे, तो आप डूब जाएंगे। अगर आप ये कहें कि फलां भी तो जा रहा था, वो तो नहीं मरा, तो वो इसलिए नहीं था क्योंकि वो मेजर्स के साथ जा रहा था, अपनी पूरी प्रोटोकॉल के साथ जा रहा था, लिहाजा अगर आप वो करेंगे तो आप सर्वाइव कर जाएंगे। बिल्कुल इसी तरह दुनिया के अनदर जितनी ताकतें, जितने अनदेखी मखलूक है, अगर हम उसको उसके साथ गुजारा कर रहे हैं, वो उसी सूरत में सेफली मुमकिन है जब हम सुबह शाम के असकार पढ़ते हों, अल्लाह की मदद लेते हों। जैसे कहा आयतुल कुर्सी पढ़ो तो आयतुल कुर्सी के वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ें, इसी तरह असकार करें ताकि हम उस दुनिया में सेफ गुजारा करें। वरना फिर क्या होता है, कभी हम बीमार होते हैं, हमें लगता है किसी ने हमें हम पे रूहानी जादू हो गया, फलाना कोई कहता है हमें रूहानी असरात महसूस हो रहे हैं, हमें शयातीन महसूस हो रहे हैं। ये क्यों हो रहा है? इसलिए क्योंकि आपको जो प्रोटेक्शन लेने को किया गया था, आपने जब नहीं किया तो वो आपके दुनिया में एंटर होना शुरू हो जाते हैं, वो खामखा आपसे उलझने लगते हैं, खामखा आपके घर में या आपकी चीज़ों के अंदर उनका मुदाखलत होना शुरू हो जाती है। तो इसलिए ये बड़ी बात है कि ये जो अल्लाह ताला की रहमत है हमारे साथ कि उसने हमें प्रोटेक्ट किया हुआ है, इसीलिए किया हुआ है ताकि हमारा ईमान सेफ रहे, हमारी रूह सेफ रहे, हमारा जिस्म सेफ रहे। इसीलिए वसवसे भी कहाँ से आते हैं, उन्हीं को ज़्यादा आते हैं जो इस अस्कार से दूर हो जाते हैं। वही है जो तुम्हारे सामने बिजलियाँ चमकाता है जिन्हें देखकर तुम्हें अंदेशे भी लाहक होते हैं और उम्मीदें भी हो जाती हैं। वही है जो पानी से लदे हुए बादलों को उठाता है, बादलों की गरज उसकी हमद के साथ उसकी पाकी बयान करती है। गोया जब बादल गरजते हैं तो हर चीज़ अल्लाह की पाकी बयान कर रही है। तो और ये इसी तरह जैसे आप सुबह को देखें, ख़ास चढ़िया होती है ना जो तहज्जुद में ख़ास स्टाइल से बोलती है, आम चढ़िया नहीं होती, वो एक बोलेगी और फिर खामोश हो जाएगी, फिर एक बोलेगी, तो वो बहुत ही खूबसूरत थी। यानी जितने भी परिंदे हैं या जितनी भी चीज़ें हैं कायनात की, वो अल्लाह की हमद बयान कर रही हैं और फरिश्ते उसकी हैबत से लरजे हुए उसकी तस्बीह करते रहते हैं। वो कड़कती हुई बिजलियों को भेजता है और बसा औकात उन्हें जिस पर चाहता है ऐन इस हालत में गिरा देता है जबकि लोग अल्लाह के बारे में झगड़ रहे होते हैं। फिर वाकई उसकी चाल बड़ी ज़बरदस्त है। गोया ये जितनी कायनात है ये अल्लाह की ताबेदार है। अगर एक इशारा हो तो ये सूरज हमें जला के रखते, एक अल्लाह का इशारा हो तो ये आसमान सारे के सारे जो बादल उठाया पानी है ये नीचे गिराए और सारी दुनिया तबाह हो जाए। ये जो सारा कंट्रोल है, ये जो सारा अल्लाह ताला ने लोगों के लिए हमारे लिए फ़ायदे किए हुए हैं, ये उसी सूरत में है कि जब हम उसके मुती फरमा बरदार हैं तो अल्लाह ने इस कायनात को मुसख़र किया हुआ है तमाम इंसानों के लिए। उसी को पुकारना बरहक है। रही वो दूसरी हस्तियाँ जिन्हें इसको छोड़ कर ये लोग पुकारते हैं, वो उनकी दुआओं का कोई जवाब नहीं दे सकते। उन्हें पुकारना तो ऐसा है जैसे कोई शख्स पानी की तरफ हाथ फैलाकर उससे दरख्वास्त करे कि तुम मेरे मुंह की तरफ आ जाओ, हालांकि पानी उस तक पहुंचने वाला नहीं है। बस इसी तरह काफरों की दुआएं भी कुछ नहीं है मगर सिर्फ एक तीर बहदफ हैं। वो तो अल्लाह ही है जिसको ज़मीन और आसमान की हर चीज़ तवन और करहन सजदा कर रही है और सब चीज़ों के साए सुबह शाम उसके आगे झुकते रहते हैं। तो ये है वो चीज़ कि हर चीज़ अल्लाह को पहचानती है, उसके आगे झुकती है, उसकी तस्बीह करती है, उसे सजदा करती है, हत्ता कि जो चीज़ें खुद झुक नहीं सकती झुकती हैं वो क्या करती हैं, उनके साए सजदा कर रहे होते हैं। इनसे पूछो कि आसमान और ज़मीन का रब कौन है, कहो कि अल्लाह, फिर इसे कहो कि जब हकीकत ये है तो क्या तुमने उसे छोड़कर ऐसे माबूदों को अपना कारसाज ठहरा लिया है जो खुद अपने लिए भी किसी नफ़ा और नुकसान का इख्तियार नहीं रखते हैं। कहो क्या अंधा और आंखों वाला बराबर हुआ करता है, क्या रोशनी और तारीकियाँ यकसा होती हैं, और अगर ऐसा नहीं तो क्या इनके ठहराए हुए शरीकों ने भी अल्लाह की तरह कुछ पैदा किया है कि उसकी वजह से उन पर तख्लीक का मामला मुश्तबा हो गया है। कहो हर चीज़ का खालिक सिर्फ अल्लाह है और वो यकता है और सब पर गालिब है। ये है वो तौहीद जो हम पढ़ रहे हैं कि कुल अल्लाहु खालिकु कुल्लि शैइन व हुवल वाहिदुल कहार। यानी जितनी अभी कुदरत बताई है, चाहे वो फलों को देख लो, सब्जी को देख लो, बादलों को उठाना देख लो, पानी का नीचे आना देख लो, कहा कोई है इसको तख्लीक करने वाला कोई और जो है इसके अलावा के जो ये सारे काम कर सकता हो। अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया और हर नदी नाला अपने ज़र्फ़ के मुताबिक उसे लेकर चल निकला। फिर जब सैलाब उठा तो सतह पर झाग भी आ गए और ऐसे ही झाग उन धातों पर से भी उठते हैं जिन्हें जेवर और बर्तन वगैरह बनाने के लिए लोग पिघलाया करते हैं।
اسی مثال سے اللہ حق اور باطل کے معاملے کو واضح کرتا ہے، جو جھاگ ہے وہ اڑ جایا کرتا ہے اور جو چیز انسانوں کے لیے نفع مند ہے وہ زمین میں ٹھہر جاتی ہے۔ اس طرح اللہ مثالوں سے اپنی بات سمجھاتا ہے کہ جب بھی جو بارش ہوتی ہے تو جس کا جتنا ظرف ہوتا ہے وہ اتنا ہی لیتا ہے۔ مثلا اگر سمندر ہے تو وہ اتنا پانی جمع کرتا ہے، نالی ہے تو وہ اتنا کرتی ہے، کوئی نالا ہے تو اتنا کرے گا، کوئی دریا ہے تو وہ اتنا کرے گا۔ اسی طرح انسان بھی اپنے ظرف کے مطابق جو بھی اس کو ملتی ہیں تعلیمات وہ لے لیتا ہے، جتنی نشانیاں اس کو پتہ چلتی ہیں۔ اور پھر جو اصل چیز ہوتی ہے، یعنی کہ جب آپ دیکھیں بارش زیادہ ہو جائے تو پانی جب ایک جگہ جمع ہونے لگتا ہے نا تو وہ جھاگ سے بنتے ہیں اس کے اوپر، اور پھر کیا ہوتا ہے جو اصل چیز ہوتی ہے وہ نیچے بیٹھ جاتی ہے، اوپر کے جھاگ تھوڑی دیر بعد اڑ جاتے ہیں، وہ اصل نہیں ہوتے۔ تو اسی طرح جو انسان کی اصل ہے وہ بیٹھ جاتی ہے اور جو اوپر کی چیز ہوتی ہے، ناخالص چیزیں ہوتی ہیں، وہ اوپر سے چھٹ جاتی ہیں جب انسان پہ آزمائشیں آتی ہیں۔ تو جو سچا انسان ہوگا وہ آپ کو نظر آ جائے گا، اور جو خامخواہ ایسے ہوگا یا نفاق کے ساتھ ہوگا، اس کے اوپر جتنا مرضی اس نے اپنا آپ ایک پوز کیا ہو چیزوں کو، اس کی خالص پن جو ہوتا ہے وہ اس وقت کھل کے سامنے آ جاتا ہے۔ جی لِلَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمُ الْحُسْنَى وَالَّذِينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُ لَوْ أَنَّ لَهُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ أُولَئِكَ لَهُمْ سُوءُ الْحِسَابِ وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمِهَادُ۔ جن لوگوں نے اپنے رب کی دعوت کو قبول کر لیا ان کے لیے بھلائی ہے، اور جنہوں نے اسے قبول نہیں کیا وہ اگر زمین کی ساری دولت کے بھی مالک ہوں اور اتنی ہی اور فراہم کر لیں تو وہ اللہ کی پکڑ سے بچنے کے لیے اس سب کو فدیے میں دے ڈالنے پر تیار ہو جائیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن سے بری طرح حساب لیا جائے گا، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے جو کہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ وہ یا دو ہی راستے ہیں، یا تو مان لیں یا نہ مانیں۔ اب ہم کہتے ہیں ہم تو مانے ہوئے ہیں، ماننا وہ ماننا ہے کہ جس میں صرف کلمہ گو ہونا یا اتفاقاً کسی اسلامی گھر میں پیدا ہو جانا مراد نہیں ہے، بلکہ مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس موقع پر جو کرنے کا حکم دیا ہے اسے مان لینا، اس کے مطابق زندگی گزارنا ہوگی۔ بھلا یہ کس طرح ممکن ہے کہ وہ شخص جو تمہارے رب کی اس کتاب کو جو اس نے تم پر نازل کی ہے حق جانتا ہے، اور وہ شخص جو اس حقیقت کی طرف سے اندھا ہے، دونوں یکساں کیسے ہو سکتے ہیں؟ نصیحت تو دانش مند لوگ ہی قبول کیا کرتے ہیں، اور ان کا طرز عمل یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے ساتھ اپنے عہد کو پورا کرتے ہیں اور اسے مضبوط باندھنے کے بعد توڑ نہیں ڈالتے ہیں۔ ان کی روش یہ ہوتی ہے کہ اللہ نے جن جن روابط کو برقرار رکھنے کا حکم دیا ہے انہیں برقرار رکھتے ہیں، اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں، اور اس بات کا خوف رکھتے ہیں کہ کہیں ان سے بری طرح حساب نہ لیا جائے۔ اور ان کا حال تو یہ ہوتا ہے کہ اپنے رب کی رضا کے لیے صبر سے کام لیتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اور ہمارے دیے ہوئے رزق سے اعلانیہ اور پوشیدہ خرچ کرتے رہتے ہیں، برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں، اور آخرت گھر انہی لوگوں کے لیے ہے۔ اب یہاں جو بات آ رہی ہے کہ دانش مند وہ لوگ ہیں جو اس دین کی دعوت کو قبول کر لیتے ہیں اور جو نازل کیا گیا ہے اسے حق مان کر عمل کر لیتے ہیں۔ اب صرف حق ماننا نہیں، عمل کرتے ہیں۔ کیا عمل کرتے ہیں؟ یہ سارے عمل کرتے ہیں۔ رشتہ داریوں کو جوڑنے کا حکم جن کو دیا گیا ہے ان کو رشتہ داریوں کو جوڑتے ہیں، اسی طرح سے جو کچھ اللہ تعالیٰ نے جس بات سے حساب لینے کا کہا ہے اس کے حساب سے ڈرتے ہیں۔ اب اسی طرح اللہ کے لیے رضا حاصل کرنے کے لیے صبر کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اور اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ جو کچھ آج ہم کریں گے اس کا بدل ہمیں دیا جائے گا، لہٰذا وہ حق کو پہچان کر، اس کے انجام کو جان کر اسی کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک ایک مومن دوسرے مومن کے لیے عمارت کی طرح ہے کہ اس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو قوت دیتا ہے۔ آپ نے اپنی دونوں انگلیوں کو ایک دوسرے میں داخل کر کے اس کی وضاحت کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ قطع رحمی کیا ہے؟ کہ رشتوں کو کاٹ دینا، رشتوں کو توڑ دینا، ان سے تعلق ختم کر لینا، چاہے وہ کسی بھی وجہ سے ہو۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اچھا انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی اس لیے ہم کبھی ان کی شکل نہیں دیکھیں گے، یا فلانے نے میرے بیٹی کا رشتہ نہیں لیا اس لیے ہم اس کی شکل نہیں دیکھیں گے، اس لیے قطع تعلق کیا، یا طلاق ہو گئی۔ بعض دفعہ دو بہن بھائیوں کے بچوں میں طلاق ہو جاتی ہے تو آپس میں شکلیں دیکھنا گوارا نہیں کرتے۔ بھئی ایک تقدیر ہے، جو ہو گئی سو ہو گئی، اور کسی کے پیچھے آپ اپنا رشتہ کیوں گنواتے ہیں؟ ایک بچوں کا رشتہ اپنا رشتہ ہے، لیکن آپ کا بہن بھائیوں کا رشتہ اپنا رشتہ ہے، آپ بہن بھائی کیوں چھوڑتے ہیں؟ ایک تقدیر میں نہیں تھا ان کا ملنا، کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اور کسی پہ اچھا نصیب لکھ دے گا۔ یہی وہ بات ہے کہ تقدیر پر ایمان لانا ایمان کا حصہ کیوں رکھا گیا؟
कि अगर हम ये चाहें कि सारी भलाइयाँ हम खुद समेट लें, हम कादर हैं कि हम जिससे अपने बच्चों की शादी करें तो वो ज़रूर उनको चाहिए कि वो खुश रहें, नहीं, अगर उनकी तकदीर में कोई आजमाइश लिखी होगी तो वो उन्हें देखनी पड़ेगी। फिर इसी तरह से कतर रहमी करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा, कितनी बड़ी बात है ये। और हम कितने बड़े बड़े फैसले चुका देते हैं, मेरे जनाजे पे ना आना, मुझे कंधा ना देना, फला ना करना। फिर इसी तरह उसूल बना लिया जाए कि मुझे फ़ायदा देने वाला बनना है हर एक के लिए, चाहे मेरे साथ जो जैसा भी हो। फिर हर एक के लिए लिस्ट बनाए, रिश्तेदारों के लिस्ट बनाए कि मैं किसको क्या फ़ायदा दे सकती हूँ, इसको माल से फ़ायदा दे सकती हूँ, इसकी दिलजोई करके फ़ायदा दे सकती हूँ, इसको मिल के फ़ायदा दे सकती हूँ, इसको दूर से फ़ायदा दे सकती हूँ। तो जब जहाँ से जो भी खैर आप इसको पहुँचा सकते हैं उसको पहुँचाएं, अपनों के लिए खैर बने, गैरों के लिए खैर बने, क्योंकि खैर उन्नास मन उन्नास, क्योंकि असल नफ़ा बंद इंसान है ही वो जो हर एक के लिए खैर बन जाता हो। तो इसलिए ये सोचने की ज़रूरत है कि अल्लाह सुबहानहु तआला जिनको मौक़े देते हैं नेकी के, वो किनको देते हैं, जिनके अपने अंदर कोई गट्स होते हैं, जो अपने आप में खुद उस नेकी को लेने के काबिल हो जाते हैं। लिहाजा यही वो लोग हैं जो बुराई को भलाई से दफ़ा करते हैं। एक सिफत इनमें ये पाई जाती है, आखरत का घर इन्हीं लोगों के लिए है। वो कैसे दूर करते हैं, इसीलिए फरमाया गया है कि तुम अपने तर्ज अमल को लोगों के तर्ज अमल का ताबे ना बना कर रखो। ये कहना गलत है कि अगर कोई भलाई करेगा तो हम भलाई करेंगे और अगर लोग जुल्म करेंगे तो हम भी जुल्म करेंगे। तुम अपने नफ्स को एक कायदे का पाबंद बनाओ, अगर लोग नेकी करें तो तुम नेकी करो और अगर लोग तुमसे बदसलूकी करें तो तुम उन पर जुल्म ना करो। ये एक उसूल है। इसी तरह से जो सब्र है वो उससे भलाई आता है कि बुराई के जवाब में आप भलाई उस वक्त कर सकते हैं जब आपके अंदर सब्र हो। तो ये एक ये भी सब्र की कसम है कि इंसान किसी की दी हुई तकलीफ पर सब्र का मुजाहिरा करते हुए अपना अखलाक अच्छा रखे। यानी सब्र जो है वो कई तरह से होता है, कई मौके पे होता है। कभी आप किसी नेमत पर सब्र करते हैं कि नेमत नहीं मिली तो आप सब्र कर रहे हैं, कभी तकलीफ़ों पे सब्र कर रहे हैं, कभी उन रिश्तों पे सब्र कर रहे हैं जो जिनको छोड़ना आपको अलाउ ही नहीं है कि आप कर सकते हैं। तो ये जो सब्र की जितनी भी किस्में होती हैं, ये याद रखें कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। लिहाजा अपने आप को एक उसूल का पाबंद बनाएं कि मुझे खैर का रास्ता अपनाना है। हज़रत उमर का ये कौल है कि जो शख्स तुम्हारे मामले में तुमसे मामला करते हुए अल्लाह से नहीं डरता, उसको सज़ा देने की बेहतरीन सूरत यह है कि उसके साथ मामला करते हुए तुम अल्लाह से डर कर मामला करो। यानी तुम जवाब में उसके साथ वो सब कुछ ना करो तो इंशाल्लाह ये चीज़ आपके लिए लौट कर, खैर जो आप किसी के लिए करते हैं वो लौट के आपकी तरफ ज़रूर आती है। अब उन लोगों के लिए आखिरत का घर है, कैसा घर है वो, यानी ऐसे बाग हैं जो उनके अबदी क़यामगाह होंगे, वो खुद भी इनमें दाखिल होंगे और उनके आबाव अजदाद और उनकी बीवियों और उनकी औलाद में से जो जो साले हैं वो भी उनके साथ वहाँ जाएंगे। मलाइका हर तरफ से उनके इस्तकबाल के लिए आएंगे और उनसे कहेंगे कि तुम पर सलामती है, तुमने दुनिया में जिस तरह सब्र से काम लिया था, ये है वो सब्र, उसकी बदौलत आज तुम इसके मुस्तहिक हुए हो। बस क्या ही खूब है ये आखरत का घर। रहे वो लोग जो अल्लाह के अहद को मजबूत बांध लेने के बाद तोड़ डालते हैं और जो इन रबतों को काटते हैं जिन्हें अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है, और जो ज़मीन में फसाद फैलाते हैं वो लानत के मुस्तहिक हैं और उनके लिए आखरत में बहुत बुरा ठिकाना है। दो किरदार बिल्कुल आमने सामने हैं, दोनों का अमल के मुताबिक अंजाम भी बिल्कुल अलग अलग है। इसीलिए फरमाया गया कि जो खुद नेक होंगे और जिनकी बीवियाँ नेक होंगी, फिर जिनकी औलादें नेक होंगी, उन सब को जन्नत में जो है वो मिला दिया जाएगा। तो लेकिन उसके लिए ये नहीं है कि कोई किसी के ख़ानदान से है तो वो कहे कि अच्छा मेरे वालिद नेक है तो मेरी बीवी और बच्चों को भी एंट्री दे दी जाए, ऐसा नहीं है। बल्कि हर एक के लिए अलग बात आती है कि जो जो उनमें से नेक होगा तो जन्नतों में उनको मिला दिया जाएगा आपस में। अल्लाह हम सबको अपने प्यारों के साथ जन्नत और फिरदौस अता फरमाए। अल्लाह जिसको चाहता है रिस्क की फराकी बख्श देता है और जिसे चाहता है नपातुल्लाह रिस्क देता है। ये लोग दुनियावी ज़िंदगी में मगन हैं, हालांकि दुनिया की ज़िंदगी आखरत के मुकाबले में एक मताए कलील के सिवा कुछ नहीं है। क्योंकि जितनी ज़िंदगी गुजर गई आप देखें तो वो भी क्या थी, गुजर ही गई ना, क्या बचा उसके अंदर से। पुरानी कौन सी ऐसी चीज़ है कि जब से आप पैदा हुए हैं बस वो आपके पास चल रही है। वक्त गुजरता है, चीज़ें ज़ाहिर हो जाती हैं, फिर कुछ आ जाती हैं, फिर चली जाती हैं, हत्ता कि हम खुद ही चले जाते हैं। और अमूमन आप देखें कि जिस वक्त इंसान के जाने का वक्त आता है, यानी इंसान दुनिया में कितनी भी हिर्स कर ले, लालच कर ले, जमा जोड़ कर ले, एक के 16 बना ले, जो मर्जी कर ले, आप ज़रा पिछले अपने सारे बुज़ुर्गों को देख लें, इस वक्त भी जो आपके घर में बुज़ुर्ग हैं उनको देख लें, उनके पास इस वक्त क्या है। अगर आज आँख बंद होती है उन बुज़ुर्गों की तो उनके कमरे में मेरे ख्याल है उनके 4 जोड़ों के सिवा और 2 चप्पल के सिवा कुछ नहीं होता जो इंसान कहे कि अब इनके पास इस उम्र में अब बस यही है।
क्योंकि कोई बच्चों के साथ रह रहा होता है, कोई किसी के साथ रह रहा होता है, तो कितना सामान रह गया होता है उसके पास जो उसका ज़ाती सामान होता है। और सारी ज़िंदगी जोड़ इसलिए रहे थे, जमा इसलिए कर रहे थे कि शायद पता नहीं हमारी कितनी लंबी ज़िंदगी है, पता नहीं हम कितने जितना इसको इस्तेमाल करेंगे। लेकिन एक उम्र के बाद इंसान खुद ही रियलाइज़ कर लेता है कि इंसान जितना भी जोड़ ले वो दो रोटी से ज़्यादा नहीं खा सकता, वो बल्कि उम्र के साथ साथ तो वो भी कम हो जाती है, खाना ही तो ख़त्म हो जाता है, जो जोड़ा था इंटरेस्ट ही ख़त्म हो जाता है, फिर वो घर किसी और के हवाले होने लगते हैं, कोई और आ जाता है, कोई और मामलात को संभाल लेता है, हमें तो वैसे ही बेदखल कर दिया जाता है उन सारे मामलात के अंदर से। तो ये वो हकीकत अल्लाह ताला बार बार दिखाते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी बड़ी कलील है, इसके अंदर जो सारी मेहनत है वो आगे जाने के लिए करें। ये लोग जिन्होंने रिसालत मुहम्मदी को मानने से इनकार कर दिया है कहते हैं कि उस शख्स पर उसके रब की तरफ से कोई निशानी क्यों ना उतरी, कहो कि अल्लाह जिसे चाहता है गुमराह कर देता है और वो अपनी तरफ से आने का और वो अपनी तरफ आने का रास्ता उसी को दिखाता है जो उसकी तरफ रुजू करे। हाईलाइट कर लें, अप्लाई करेंगे, रुजू करेंगे, दुआ करेंगे, उस तरफ जाएंगे, बड़ी तलब से कहेंगे, तब रास्ता मिलेगा उसकी तरफ जाने का। ऐसे घर बैठे ही नहीं हो जाएगा कि खुद ब खुद पहले हिदायत मिले फिर हम जाएंगे। और ऐसे ही वो लोग हैं, और ऐसे ही लोग हैं वो जिन्होंने इस नबी की दावत को मान लिया है और उनके दिलों को अल्लाह की याद से इत्मीनान नसीब होता है। खबरदार रहो, अल्लाह की याद ही वो चीज़ है जिससे दिलों को इत्मीनान नसीब हुआ करता है। फिर जिन लोगों ने दावत हक को माना और नेक अमल किए वो खुश नसीब हैं और उनके लिए अच्छा अंजाम है। हाईलाइट कर लें, आज डिप्रेशन का इलाज क्या है, आज हम गमजदा रहने वालों का इलाज क्या है, यही इलाज है। हमारी ज़िंदगी में कौन सा खला है कि जिसकी वजह से हम गमजदा रहते हैं, उदास रहते हैं, वो यही खला है कि हम अल्लाह के ज़िक्र से दूर हैं, हम अल्लाह की किताब से दूर हैं, हम इन मजालिस से दूर हैं, जिसकी वजह से हमारे अंदर दुनिया दुनिया जितनी भी जमा कर लें हमें वो खुशी नहीं दे पाती है जो हमें चाहिए होती है। फिर ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी शान से हमने तुमको रसूल बनाकर भेजा है एक ऐसी कौम में जिससे पहले बहुत सी कौमें गुजर चुकी हैं, ताकि तुम उन लोगों को पैगाम सुनाओ जो हमने तुम पर नाजिल किया है, इस हाल में कि ये अपने नहायत मेहरबान रब के काफिर बने हुए हैं। इनसे कहो कि वही मेरा रब है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, उसी पर मैंने भरोसा किया और वही मेरा मलजा व मावा है। और क्या हो जाता अगर कोई ऐसा कुरान उतार दिया जाता जिसके ज़ोर से पहाड़ चलने लगते, या ज़मीन शक हो जाती, या मुर्दे कब्रों से निकल कर बोलने लगते। इस तरह की निशानियाँ दिखा देना कुछ मुश्किल नहीं है, बल्कि सारा इख्तियार ही अल्लाह के हाथ में है। फिर क्या अहले ईमान अभी तक कुफार के तलब के जवाब में किसी निशानी के ज़हूर की आस लगाए बैठे हैं, और वो ये जानकर मायूस नहीं हो गए कि अगर अल्लाह चाहता तो सारे इंसानों को हिदायत दे देता। जिन लोगों ने अल्लाह के साथ कुफर का रवैया अख्तियार कर रखा है, उन पर उनके करतूतों की वजह से कोई ना कोई आफत आती रहती है, अल्लाह की तरफ से नहीं, किस वजह से, उनके अपने आमाल की वजह से कुछ ना कुछ आया रहता है, और या उनके घर के करीब कहीं नाजिल होती है। ये सिलसिला चलता रहेगा यहाँ तक कि अल्लाह का वादा आन पूरा होगा। यकीनन अल्लाह अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करता है। तुमसे पहले ही बहुत से रसूलों का मजाक उड़ाया जा चुका है, मगर मैंने हमेशा मुनकरीन को ढील दी और आखिरकार उनको पकड़ लिया। फिर देख लो कि मेरी सज़ा कैसी सख्त थी। तो गोया कि हर कौम को पिछली कौम से डराया गया कि उनका अंजाम देखो और वो वाले काम नहीं करने जो उन्होंने किए थे, क्योंकि अंजाम सेम ही होगा। इसी तरह कौन से लोग थे जिनकी बचत हो गई थी, कौन से लोग थे जो इसमें मुलव्वस नहीं हुए थे और उनका अंजाम क्या हुआ, ये सब बातें शऊरी तौर पे सोच समझ के फैसला करो ज़िंदगी में कैसे चलना है। फिर क्या वो जो एक एक मुतनफ़िस की कमाई पर नज़र रखता है, उसके मुकाबले में जसारतें की जा रही हैं कि लोगों ने उसके साथ शरीक ठहराए हुए हैं। एक एक मुतनफ़िस सांस लेने वाला, चाहे चूंटी है, चाहे मच्छर है, चाहे इंसान है, हर जानदार की कमाई पर नज़र है। कमाई क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, हर इंसान जो अमल करता है वो उसकी कमाई का है। यानी हम जो बोलते हैं, हम जो सोते हैं, हम जो जागते हैं, हम जो किसी के साथ अच्छा करते हैं, बुरा करते हैं, क्या क्या कर रहे हैं, क्या मामला हो रहा है, सारा दिन हम क्या कहाँ गुजार रहे हैं, गफलत में दिन है या किसी नेकी में है, ये कमाइयाँ हैं हमारी। अल्लाह की एक एक लम्हे की कमाई पर सबकी नज़र है कि कौन क्या कर रहा है। ऐ नबी, इनसे कहो कि अगर वाकई वो अल्लाह के अपनाए हुए शरीक हैं तो ज़रा इनके नाम लो कि वो कौन हैं। क्या तुम अल्लाह को एक नई बात की खबर दे रहे हो जिसे वो अपनी ज़मीन में नहीं जानता, या तुम लोग बस यूं ही जो मुँह में आता है कह डालते हो। हकीकत यह है कि जिन लोगों ने दावत हक को मानने से इनकार किया है, उनके लिए उनके मक्कारियाँ खुशनुमा बना दी गई हैं और वो राह रास्त से रोक दिए गए। फिर जिसको अल्लाह गुमराही में फेंक दे उसे कोई राह दिखाने वाला नहीं है, और ऐसे लोगों के लिए दुनिया की ज़िंदगी में ही अजाब है और आखिरत का अजाब वो तो इससे बहुत ज़्यादा सख्त है। कोई ऐसा नहीं है जो इन्हें अल्लाह से बचाने वाला हो,
متقی انسانوں کے نیچے جو جنت کا وعدہ کیا گیا ہے اس کی شان تو یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں, اس کے پھل دائمی ہیں اور اس کا سایہ لازوال ہے. یہ انجام ہے متقی لوگوں کا. اب منکرین حق کا انجام یہ ہے کہ ان کے لیے دوزخ کی آگ ہے. آمنے سامنے بات اس لیے رکھی جاتی ہے تاکہ فیصلہ کرنا آسان ہو جائے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جن لوگوں کو ہم نے پہلے کتاب دی تھی وہ اس کتاب سے جو ہم نے تم پر نازل کی ہے خوش ہیں, اور مختلف گروہوں میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اس کی بعض باتوں کو نہیں مانتے. تم صاف کہہ دو کہ مجھے تو صرف اللہ کی بندگی کا حکم دیا گیا ہے اور اس سے منع کیا گیا ہے کہ کسی کو اس کے ساتھ شریک ٹھہراؤں, لہٰذا میں اس کی طرف دعوت دیتا ہوں اور اسی کی طرف میرا رجوع ہے. اس ہدایت کے ساتھ ہم نے یہ فرمان عربی تم پر نازل کیا ہے. اب اگر تم نے اس علم کے باوجود جو تمہارے پاس آ چکا ہے لوگوں کی خواہشات کی پیروی کی تو اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی تمہارا حامی مددگار ہے اور نہ کوئی اس کی پکڑ سے تم کو بچانے والا ہے. ہائی لائٹ کر لیں, اس کتاب کے آنے کے بعد اگر خواہشات کی پیروی کی اپنی یا کسی اور کی تو پھر کیا ہوگا؟ راستہ گم, ٹوٹل گم. کیونکہ جو لوگ ہیں ان کی عقلیں بھی کم ہیں ہماری طرح, ہماری عقل بھی کم ہے ان کی بھی کم ہے, ان کو بھی خواہشات کے پیروکار ہیں ہم بھی خواہشات کے. تو گویا ہمیں اس سے نکلنے کے لیے یا اس دنیا سے سیفلی جانے کے لیے ایک میپ کی ضرورت ہے جو ہمیں صحیح ڈائریکشن بتائے. ہم اپنی رائے پہ نہ چلتے رہیں, قیاس پہ نہ چلتے رہیں, سوچوں پہ نہ چلتے رہیں. اسی طرح بعض لوگ کہیں, آپ نے سنا ہوگا لوگ کہتے ہیں ہم اس اسکول آف تھاٹ سے ہیں. یہ تھاٹس کیا ہوتی ہیں؟ یہ کون سا اسلام میں آپ نے کبھی یہ ٹرم سنی ہے اسکول آف تھاٹس؟ کیا دین تھاٹس پہ چل رہا ہے؟ یہ ان تھاٹس کا نتیجہ ہے کہ آپ کس تھاٹ کے ہیں اور ہم کس تھاٹ کے ہیں. تو اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ایک ایسی بات ہے جو دین کا علم نہیں رکھتا, وہ ایک ٹرمنالوجی بس بول دیتے ہیں لیکن یہ نہیں پتا ہوتا کہاں بولنے کی ضرورت ہے اس کو. تو دین جو ہے وہ ٹوٹلی انسان کی تھاٹس, اس کی رائے. کیونکہ آپ بار بار ایک آیت سنتے ہیں جس میں آتا ہے کہ یہ نہیں پیروی کر رہے مگر اپنے گمان کی, مگر اپنے قیاس کی, اپنی سوچوں کی, اپنی ڈگریوں سے جو عقل آ جاتی ہے تھوڑی بہت اس کے اوپر چل پڑتے ہیں کہ شاید یوں نہیں یوں ہوگا. تو یہ سرنڈر کرنا جو ہے نا, جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کی تعریف ہی اس بات پہ آتی ہے کہ اس نے اتنا عمدگی کے ساتھ سرنڈر کیا تھا اپنا آپ کہ اس کی اپنی عقل, اپنی تمام چیزیں, خواہشات, اپنا باپ, اپنی ماں, اپنا بچہ کچھ نظر نہیں آتا تھا اس کو. اس طرح سرنڈر ہوا ہوا تھا وہ. تب جا کے وہ ایک یکسو بنا, تب جا کے اسے سمجھ میں آیا کہ کہاں کس کی سننی ہوتی ہے اور کہاں کہاں کس کو کس طرح اٹینڈ کرنا ہوتا ہے. تو یہ سلیقہ بڑا ضروری ہے, کہاں اللہ کی بات ماننی ہوتی ہے اور کہاں دوسروں کو بھی کیٹر کرنا ہوتا ہے. دیکھیں کون سے ایسے معاملات ہیں جہاں ان کی چلے ان کی بھی سنیں. آپ کے کوئی اپنے ذاتی معاملات ہیں, کوئی پسند ناپسند ہے, آپ ضرور کریں, لیکن جہاں پہ اللہ کی بات آ جائے گی وہاں پر اپنی عقل کو بالکل سرنڈر پہ کر دیں کہ بس اب یہاں کچھ نہیں ہو سکتا, اب یہاں سوچنا نہیں ہے, کرنا ہے بس. تم سے پہلے بھی ہم بہت سے رسول بھیج چکے ہیں جن کو ہم نے بیوی بچوں والا ہی بنایا تھا, اور کسی رسول کی بھی طاقت نہ تھی کہ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی نشانی خود سے لے آتا. اب دیکھ لیں نبی کا کیا اختیار ہے, کیونکہ جب ہم غلو کرنے لگتے ہیں تو نبی کی پوزیشن کو کہاں سے کہاں لے جاتے ہیں. کیا کہا جا رہا ہے؟ کسی کو اختیار نہیں تھا کہ اپنی مرضی سے معجزات لے آئے. ہر دور کے لیے ایک کتاب ہے, اللہ جو کچھ چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جس چیز کو چاہتا ہے قائم رکھتا ہے. ام الکتاب اسی کے پاس ہے جہاں یہ ساری ہماری تقدیریں لکھی ہوئی ہیں, عمریں لکھی ہوئی ہیں, سارا کچھ جو اوریجنل کتاب ہے وہ اللہ کے پاس ہے. اسی طرح جتنی کتابیں آئیں وہ اس دور کے لیے آئیں, بعد میں وہ ختم ہو گئیں, پھر ایک قرآن آیا جو اس کو ساری چیزوں کو سم اپ کر رہا تھا. ابھی اللہ کے ہاتھ میں کس قرآن کو باقی رکھنا ہے, کس کو کس دور کے لیے کرنا ہے, کس نبی کے کس کب کیا تعلیمات ہوں گی. تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں کر سکتا یا یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم پہلے والے کو کیوں اسی پہ قائم کیوں نہ رہیں, اس میں کیا مسئلہ تھا اس کتاب میں. اس لیے کیونکہ اللہ کا جب حکم آ گیا کہ اب آپ اس کو مانیں گے تو اطاعت اسی کا نام ہے, بس اس کو مانیں گے. جب کہا کیونکہ یہ کتاب انہی کتابوں کی تصدیق کر رہی ہے, یعنی جیسے آپ کہتے ہیں نا ایک فائنل بک بنا دی ساری کتابوں کو جوڑ کے. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جس برے انجام کی دھمکی ہم ان لوگوں کو دے رہے ہیں اس کا کوئی حصہ خواہ ہم تمہارے سامنے جیتے جی لے آئیں یا اس کے ظہور میں آنے سے پہلے ہم تمہیں اٹھا لیں, بہرحال تمہارا کام صرف پیغام پہنچا دینا ہے اور حساب لینا ہمارا کام ہے. اس لیے لوگوں کے اوپر اس طرح سے نہ سوار ہو جائیں کہ ان سے حساب لیں کہ ابھی مانو نہیں تو تم جہنمی ہو, اگر تم نے نہ مانا تو بس پھر یہ اور یہ. بلکہ ہمارا کام ہے حکمت سے, محبت سے, خیرخواہی کے ساتھ لوگوں کو بتاتے رہنا. لیکن بتانا کیا ہے یہ سیکھنے کی ضرورت ہے, لہٰذا حکمت بھی سیکھیں اور علم بھی سیکھیں کہ بتانا کیا ہے. کیا یہ لوگ سوئے دیکھتے نہیں ہیں کہ ہم اس سرزمین پر چلے آ رہے ہیں اور اس کا دائرہ ہر طرف سے تنگ کرتے چلے آ رہے ہیں؟ اللہ حکومت کر رہا ہے, کوئی اس کے فیصلوں پر نظر ثانی کرنے والا نہیں ہے. فیصلہ اس کا ہے, آپ کو نظر ثانی کی کوشش نہ کریں آپ اپنی. جو فیصلہ اس کا ہوگا وہ ہمارے حق میں 100% خیر ہے.
और उसे हिसाब लेते कुछ देर नहीं लगती है, यानी जब वो किसी का हिसाब लेने पे आएगा तो कोई जवाब काम नहीं आएगा कि हम इसलिए नहीं इसलिए करते थे, दरअसल अब थोड़ा सा टाइम दे दें, वो ये हो गया था, इनसे पहले जो लोग हो गुजरे हैं वो भी बड़ी बड़ी चालें चल चुके हैं, मगर असल फैसला कि चाल तो पूरी की पूरी अल्लाह के हाथ में है, वो जानता है कि कौन क्या कुछ कमाई कर रहा है, और करीब मुनकरीन हक देख लेंगे कि अंजाम किसका बखैर होता है। बार बार कमाई की बात है, इसलिए ये सिर्फ ये चीज़ नहीं है कि अगर हम रोज़ा रख रहे हैं और नमाज पढ़ रहे हैं, आजकल तरावी पढ़ रहे हैं, तो हम समझें बहुत अच्छी कमाइयाँ कर रहे हैं। भाई, कमाई हर उस एक्शन का नाम है जो ईमान लाने के बाद इंसान करता है, वो चाहे आप गुस्से में कोई बात कर रहे हैं, आप नरमी में कर रहे हैं, आप दोस्ती में कर रहे हैं, आप घर वालों से कर रहे हैं, छुपके कर रहे हैं, दोस्तों से कर रहे हैं, चैटिंग में कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे कर रहे हैं, रात के अंधेरे में कर रहे हैं, जो भी आपका एक्शन है वो आपकी कमाई काउंट होगा और उसी का वजन होगा, और वो जिस पलड़े में जाएगा फिर वो उसके हिसाब से उसका रिजल्ट निकलेगा। इसलिए कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो हमारे हिसाब किताब से बाहर काउंट होती हो। हत्ता कि वो जो पहले आई थी ना बात, कि जब वो इंसान अपना नाम आमाल देखेगा तो वो कहेगा हाय कमबख्ती, यानी इतनी छोटी सी बात भी इसने नहीं छोड़ी। जैसे आप बाज़ दफ़ा कहते हैं ना, हाँ हाँ, सिर्फ हाँ कहा या आपने सिर्फ इशारा किया था, हत्ता कि वो मैं तो वैसे ही किया था, मैं तो मजाक कर रहा था, हत्ता कि वो बात भी इसके अंदर लिख ली गई। क्यों? ये है वो रवैया कि मोमिन कॉन्शियस ज़िंदगी क्यों गुजारता है, उसे पता है कि मेरी डॉक्यूमेंटेशन हो रही है, और अगर एक बार डॉक्यूमेंट में आ गई तो फिर मेरे लिए या तो वो वाल बन सकती है या निजात बन सकती है, तो मुझे बड़ा सोच समझ के देखना है कि लिखने में क्या आता है। आप देखें ना, जब ये डॉक्यूमेंट्स बनवाए जाते हैं सरकारी जो होते हैं, और कैसे एक एक लफ्ज़ की वैल्यू होती है उसमें, और बाकायदा उसकी एक लैंग्वेज होती है कि आप ये जुमला लिखेंगे तो ये मतलब है, और अगर यूँ लिखेंगे तो ये मतलब हो जाएगा। तो इसीलिए बड़े उसको नपे तुले अंदाज में किया जाता है कि आप एक जो बात लिखेंगे उसकी एक वज़न होगा। सेम इसी तरह हमारा जो ये डॉक्यूमेंट लिखा जा रहा है, जो हमारे साथ बैठे दो फरिश्ते मुस्तकिल लिख रहे हैं, फिर हमारे आज़ा उस पर गवाह हैं, फिर हम जहाँ जिस ज़मीन पर जो काम करते हैं वो गवाह है, फ़ज़ा गवाह है, लोग गवाह हैं, यानी इतने बेशुमार गवाहियाँ हैं, या तो हमारे हक़ में या हमारे ख़िलाफ़ हैं, तो ये सब कुछ क्या करेगा? ये एक नतीजे को जन्म देगा, ये हवा में कहीं नहीं जा रहा। ये मुनकरीन कहते हैं कि तुम अल्लाह के भेजे हुए नहीं हो, कहो मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह की गवाही काफ़ी है, और फिर हर उस शख्स की गवाही जो किताब आसमानी का इल्म रखता है। सबको पता है कि इस ये सारी गवाहियाँ जो दी जा रही हैं कुदरत में से हैं, इंसान के अपने हैं, और ये सारे आद समूह जितने लोग गुजरे, ये सब बातें हक हैं, सच हैं, ये कहानियाँ नहीं हैं, ये कोई फिल्मी बातें नहीं हो रही थी, ये वाकई ऐसा हुआ था। इसे दुआ करनी चाहिए कि अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, अल्लाह हमारा आसान हिसाब रखे। सूरतु इब्राहिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा। किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुख्रिजन्नासा मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूरि بِإِذْنِ رَبِّهِمْ إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ اللَّهِ الَّذِي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ بسم الله الرحمن الرحيم أَلِفْ لَامْ رَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ إِلَيْكَ لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ। अलिफ लाम रा, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये एक किताब है जिसको हमने तुम्हारी तरफ नाजिल किया है ताकि तुम लोगों को तारीकियों से निकाल कर रोशनी में लाओ, और उनके रब की तौफीक से उस अल्लाह के रास्ते पर जो ज़बरदस्त और अपनी ज़ात में आप महमूद है और ज़मीन और आसमान की सारी मौजूदात का मालिक है। अब किताब लाने का मकसद क्या बताया जा रहा है? इसलिए नाजिल की है ताकि इसके ज़रिए से लोग तारीकियों से नूर की तरफ आ जाएँ और इसी तरह रोशन ख्याली की तरफ आ जाएं। क्योंकि हम रोशन ख्याली किसे कहते हैं? दीन से दूर होने को, कि हम जितना दीन से दूर होंगे शायद हम उतने मॉडर्न और उतने रोशन ख्याल होंगे, जबकि ये बता रहा है कि यही वो किताब है जो इंसान के दिमाग को रोशन करती है, आइडियाज़ को रोशन करती है, उसको अदब सिखाती है, महज़ब इंसान बनाती है, उसे मॉडर्निज्म के साथ जीना आ जाता है कि कैसे आप एक अच्छे माशरे के साथ एक मोमिन के तौर पर जी सकते हैं, और ये उस अल्लाह का रास्ता दिखाती है जो आप ही अपनी ज़ात में महबूब है। सख्त तबाहकुन सज़ा है कबूल हक़ से इनकार करने वालों के लिए, जो दुनिया की ज़िंदगी को आखिरत पर तरजीह देते हैं, जो अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोक रहे हैं और चाहते हैं कि ये रास्ता उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक टेढ़ा हो जाए। ये लोग गुमराही हैं, बहुत दूर निकल गए हैं।
لہٰذا ایک ہے جو حق کو قبول کرتا ہے وہ تاریکی سے روشنیوں کی طرف آتا ہے, دوسرا کردار وہ ہے جو دو انہی تاریکیوں کے اندر خود بھی رہتا ہے اور دوسروں کو بھی لاتا ہے اور قبول حق سے انکار کی زندگی گزارتا ہے. لہٰذا وہ کیا راستہ ہے؟ جو گمراہی کا راستہ ہے. ہم نے اپنا پیغام دینے کے لیے جب کبھی کوئی رسول بھیجا ہے, اس نے اپنی قوم ہی کی زبان میں پیغام دیا ہے تاکہ وہ انہیں اچھی طرح سے کھول کر بات سمجھائے, پھر اللہ جسے چاہتا ہے بھٹکا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ہدایت بخش دیتا ہے, وہ بالا دست بھی ہے اور حکیم بھی ہے. ہم اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو بھی اپنی نشانیوں کے ساتھ بھیج چکے ہیں, اسے بھی ہم نے حکم دیا تھا کہ اپنی قوم کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لاؤ اور انہیں تاریخ الہی کے سبق آموز واقعات سنا کر نصیحت کرو. ان واقعات میں بہت نشانیاں ہیں ہر اس شخص کے لیے جو صبر اور شکر کرنے والا ہو, کیونکہ انسان کی زندگی میں یا تو صبر ہے یا شکر ہے, دو ہی ایسے مواقع گزر رہے ہوتے ہیں. یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اللہ کے اس احسان کو یاد رکھو جو ہم نے تم پر کیا, اس نے تم کو فرعون واروں سے چھڑایا جو تم کو تکلیف دے دیا کرتے تھے, تمہارے لڑکوں کو قتل کر دیتے اور تمہاری عورتوں کو زندہ بچا رکھتے تھے, اس میں تمہارے رب کی طرف سے بڑی آزمائش تھی. اور یاد کرو تمہارے رب نے خبردار کر دیا تھا کہ اگر شکر گزار بنو گے تو میں تم کو اور زیادہ دوں گا اور اگر کفران نعمت کرو گے تو میری سزا بہت سخت ہے. ہائی لائٹ کر لیں, شکر گزار بنیں گے تو زیادہ نعمت ہوگی اور اگر ناشکری کی تو اللہ کی سخت سزا بھی آئے گی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اگر تم کفر کرو اور زمین کے سارے رہنے والے بھی کافر ہو جائیں تو اللہ بے نیاز اور اپنی ذات میں آپ ہی محمود ہے, یعنی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اس کے لیے نماز پڑھیں, اس کے لیے روزہ رکھیں اور تراویوں پہ کھڑے ہوں. یہ انسان اپنے لیے کمائی کر رہا ہے, کیونکہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں کہ اس کی کوئی تعریف کرے گا تو اس کی کوئی تعریف ہوگی, بلکہ کیا مانگ کیا رہے ہوتے ہیں ہم ویسے ہر نماز میں کھڑے ہو کے, ایاک نعبد ویاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم, یعنی اپنے لیے ہی مانگ رہے ہیں, یا اللہ ہمیں بھلا کر دے, ہمارا رستہ سیدھا کر دے, ہمیں وہ چیز مل جائے. تو گویا کہ انسان کی جتنی عبادت ہے وہ اس کے اپنے ہی فائدے کی خیر سمیٹنے کے لیے ہے, نہ کہ اللہ کو نعوذ باللہ کو ضرورت ہو اس چیز کی. کیا تمہیں ان قوموں کے حالات نہیں پہنچے جو تم سے پہلے گزر چکی ہیں, قومیں نوح, عاد, سمود اور ان کے بعد آنے والی بہت سی قومیں جن کا شمار اللہ کو معلوم ہے, ان کے رسول جب ان کے پاس صاف صاف باتیں اور کھلی کھلی نشانیاں لیے ہوئے آئے تو انہوں نے اپنے منہ سے تو انہوں نے حیرت سے اپنے منہ میں ہاتھ دبا لی اور کہا کہ جس پیغام کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو ہم اس کو نہیں مانتے, اور جس چیز کی تم ہمیں دعوت دے رہے ہو اس کی طرف سے تو ہم سخت خلجان آمیز شک میں پڑے ہوئے ہیں. ان کے رسولوں نے کہا کیا اللہ کے بارے میں شک ہے جو آسمان و زمین کا خالق ہے اور تمہیں بلا رہا ہے تاکہ تمہارے قصور معاف کرے اور تم کو ایک مدت مقرر تک مہلت دے دے؟ انہوں نے جواب دیا تم کچھ نہیں ہو مگر ویسے ہی انسان ہو جیسے ہم ہیں, تم ہمیں ان ہستیوں کی بندگی سے روکنا چاہتے ہو جن کی بندگی باپ دادا سے ہوتی چلی آ رہی ہے, اچھا تو لاؤ اب کوئی صریح نشانی لے کر آؤ. گویا کہ نشانیاں دکھانے کے باوجود بھی جب اس سے پھر جاتے تھے تو اللہ نے پھر بھی ان کو مہلت دی, تو اسی لیے یہ بات بار بار کہی جا رہی ہے کہ اگر تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مانو گے تو مہلت کا وقت جو ہے وہ تمہارے لیے خیر ہے, ورنہ یہی مہلت جو ہے انسان کو جب ہوتا ہے نا, آدمی کہتا ہے لمبا ہو گیا ٹائم, لمبا ہو گیا, آپ کہتے ہیں کچھ نہیں ہوتا, ہمیں ایسا لگتا ہے. اسی لیے دیکھیں نا جب انسان جی رہا ہوتا ہے جتنی مرضی موتیں دیکھ لے, جتنا مرضی اپنے گھر کے اندر کسی کو جاتا دیکھ لے, جیتے جاتے لوگوں کو دیکھے, اس کے باوجود انسان کو کیا لگتا ہے اپنے لیے, نہیں میں ایسے ہی رہوں گا, میں نہیں جا سکتا ہوں, اور وہ ایک غفلت کی زندگی گزارتا رہتا ہے. جی قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا ان نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. ان کے رسولوں نے ان سے کہا کہ واقعی ہم کچھ نہیں ہیں مگر تم ہی جیسے انسان ہو, لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے نوازتا ہے, اور یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے کہ تمہیں کوئی سند لا کے دے سکیں, اور سند تو اللہ ہی کے اذن سے آ سکتی ہے, اور اللہ ہی پر اہل ایمان کو بھروسہ کرنا چاہیے, کیونکہ جب وہ یہ چیلنج کرتے تھے کہ ہم تمہاری کیوں مانیں, کیا سند ہے کہ آپ ہیں, کیونکہ دیکھنے میں تو آپ ہمارے ہی جیسے ہیں. یہ بالکل آج بھی آپ دیکھیں کہ جو نیک لوگ ہیں یا جو اولیاء اللہ ہوتے ہیں, ہوتے تو وہ انسان ہی ہیں, صرف ہمیں ان کے ساتھ رہنے سے یا ان کے اعمال سے یا ان کے
जो भी वो करते हैं, वो नेकी का हुक्म देते हैं, उससे पता चलता है कि ये नेक लोग हैं। इससे पता चलता है किसी को बुराई करता देखें तो आप कहते हैं ये बुरे लोग हैं। तो यही एक पहचान हो सकती है। बिल्कुल इसी तरह जो अंबिया अलैहिस्सलाम थे, वो इसी तरह उनके गली मोहल्लों में रहने वाले, बचपन से उनके दरमियान में रहने वाले थे। तो ये भी इंसान की आजमाइश बन जाती है कि उसके ऊपर ईमान लाए जिसको अल्लाह सुबहान तआला ने नबी बनाया और एक मकाम दिया। तो जो अल्लाह सुबहान तआला पर ईमान लाता है वो उसकी फिर हर बात को मानता है। यानी अगर अल्लाह ताला ये कह दें कि आज से ये शख्स नबी है जो आपके पड़ोस में ही रहता था 40 साल पहले तक, आपके आम तरह से रहता था, अब ये इंसान का ईमान जो है कि गैब जिसको वो अभी नहीं समझ पा रहा, या जन्नत नहीं देखी, जहन्नम नहीं देखी, नहीं पता वो क्या होगा, कैसे होगा, क्या मामला है, उस पर इतना कामिल यकीन हो जाना कि इंसान कहे कि अगर आपने कह दिया तो डन है कि ऐसा ही है। कि कब ऐसा हो जाता है, जैसे आप देखें ना जिन जिन रिश्तों के साथ आप रहते हैं तो उसमें रहते रहते आपको एक ट्रस्ट आना शुरू हो जाता है कि अगर ये कह रहा है तो ठीक कह रहा है, ये मेरे भले के लिए कह रहा है। मसलन घर में एक बाप की फिगर होती है, एक शौहर की फिगर होती है, तो कहने को हर इंसान अपने मफादात में जीता है, लेकिन आप उन लोगों पर ट्रस्ट करना शुरू हो जाते हैं कि आप कहते हैं नहीं ये हमेशा ही अगर हमारे नहीं करता है तो ज़रूर ये हमारे भले की बात होगी। इसी तरह अल्लाह सुबहान तआला के साथ भी ताल्लुक इस्तवार करने के बाद, कुर्बत होने के बाद, उसके करीब आने के बाद इंसान के अंदर वो चीज़ पैदा होती है जिसे हम मार्फत अपनी ज़बान में कहते हैं या तौहीद कहते हैं, कि फिर इंसान को समझ में आता है देखो फ़लाँ मौके पे अल्लाह ताला मेरे काम आए थे, देखो फ़लाँ मेरी दुआ कबूल हो गई थी, देखो वो मुश्किल नहीं हुई थी जब वो था। तो इंसान उस जब वाक़यात को सोचता है तब वो अपने आप को रियलाइज़ करवाता है। लेकिन जो शख्स अड़ी करना चाहे या हक से इनकार करना चाहे या जानते बूझते ना लेना चाहे तो फिर उसे रास्ता नहीं मिलता, वरना तो काफिर को भी रास्ता मिल जाता है। यही तो वजह होती है कि मुश्किल में वो भी किसी ना किसी को पुकार रहा होता है या शुक्राने के तौर पर सजदे में एकदम गिर जाता है, और हम क्यों ना अल्लाह पर भरोसा करें जबकि हमारी ज़िंदगी की राहों में उसी ने हमारी रहनुमाई की है। जो अज़ियतें तुम लोग हमें दे रहे हो इस पर हम सब्र करेंगे, और भरोसा करने वालों का भरोसा अल्लाह पर होना चाहिए। क्योंकि ये नहीं है कि अगर किसी ने ज़रा सी अज़ियतें दे दी, कोई मसला हो गया, कोई बात कह दी, फ़ौरन अपना रास्ता टर्न किया, वो तकवा का रास्ता छोड़ा और फिर उनके रास्ते पर चल पड़े। आखिरकार मुनकरीन ने अपने रसूलों से कह दिया कि या तो हम तुम्हें हमारी मिल्लत में वापस आना होगा आखिरकार मुनकरीन ने अपने रसूलों से कह दिया कि या तो तुम्हें हमारी मिल्लत में वापस आना होगा वरना हम तुम्हें अपने मुल्क से निकाल देंगे। तब उनके रब ने उन पर वही भेजी कि हम इन जालिमों को हलाक कर देंगे और इनके बाद तुम्हें ज़मीन में आबाद कर देंगे। ये इनाम है उसका जो मेरे हुजूर जवाबदही का खौफ रखता हो और मेरी वईद से डरता हो। उन्होंने फैसला चाहा था तो यूं उनका फैसला हुआ, और हर जब्बार दुश्मन हक ने मुंह की खाई। फिर इसके बाद आगे से उसके लिए जहन्नम है, वहाँ उसे कच का लहू का सा पानी पीने को दिया जाएगा जिसे वो ज़बरदस्ती हलक से उतारने की कोशिश करेगा और मुश्किल से उतार पाएगा। मौत हर तरफ से उस पर छा रही होगी मगर वो मरने नहीं पाएगा और आगे एक सख्त अजाब उसकी जान को लागू होगा। ये बात क्यों बताई जा रही है? पेपर आउट किया जा रहा है, इम्तिहान में पहले से बताया जा रहा है कि जिसने इनकार किया या जिसने दूसरी रविश की, इसलिए आपको पहले से बता रहे हैं कहीं आपके साथ ऐसा ना हो जाए। क्योंकि हमेशा यही अंजाम हुआ है कि जिसने भी कोई ऐसा काम किया जो खुद भी रुका और दूसरों को भी रोका, या कोई ऐसा बात की या सिचुएशन ऐसी बात लोग बना देते हैं ना दूसरों को तंग कर करके, मजाक उड़ा उड़ा के, तो फरमाया कि उनका अंजाम ये हुआ। कच लहू का सा पानी पीने को दिया जाएगा। अब जहन्नम है, गर्मी है, प्यास है, जब हलक बिल्कुल कांटे पड़ जाएंगे और पानी पीने की हाजत होगी तो जहन्नमियों के ज़ख्मों से जो पीप और खून निकल रहा होगा वो उनको पीने को दिया जाएगा, जो ना हलक से नीचे जा रहा होगा लेकिन प्यास की शिद्दत इतनी होगी जैसे आप कहते हैं ना कोई तर करने की चीज़ मिल जाए जिसमें कांटे पड़ रहे हों, जब तो वो उनको दिया जाएगा जिसको वो ना उतार नहीं सकेंगे। और फिर जब वो उतार नहीं सकेंगे, पी नहीं पाएंगे, तो फिर दोबारा से भागेंगे उससे, वहाँ से जब भागेंगे तो फिर वहाँ जहन्नम होगी, गोया फिर एक जिससे निकलने की कोई रास्ता नहीं है। ये अल्लाह सुबहान तआला ने ऐसे ही नहीं हमें इतनी रहनुमाई दे दी सिर्फ इस मुश्किल से बचाने के लिए कि कहीं कोई इस मुश्किल में फंस ना जाए, इतनी रहनुमाई की है और इतना बड़ा मैप दिया है कि आप डायरेक्शन अपनी सीधी रखें। ज़रा सी आपने इधर से उधर होने की कोशिश की तो आप किसी मुश्किल में आ सकते हैं। जिन लोगों ने अपने रब से कुफ्र किया उनके आमाल की मिसाल उस राख की सी है जिसे एक तूफानी दिन की आंधी ने उड़ा दिया हो, वो अपने किए गए कुछ भी फल नहीं पाएंगे। यानी ये जो कुफ्र के साथ आमाल हैं बहुत बड़े बड़े भी नजर आए, बड़ी नेकियां नजर आए, ये कैसे होंगे? जैसे आंधी में राख, जैसे आंधी चले तो कहाँ जाती है वो राख,
कोई कैसे समेट के लाओ राख, ला सकते, वजूद ही नहीं है उसका। यही परले दर्जे की गुमगुश्तगी है। क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह ने आसमान और ज़मीन की तख्लीक को हक पर कायम किया है, और वो चाहे तो तुम लोगों को ले जाए और एक नई खलकत तुम्हारी जगह ले आए। ऐसा करना उस पर कुछ दुश्वार नहीं है। नई काम करोगे, ये नई हक अदा करोगे, उम्मत में होने का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम चले जाएंगे, दुनिया में कोई और आ जाएगा। हाँ, हमसे हमारे हक के बारे में पूछा जाएगा कि हमने वो अदा किया नहीं किया। दुनिया में कितने गैर मुस्लिम लोग हैं और कितने अच्छे लोग हैं, यानी आप देखें फितरतन अच्छे लोग हैं, अपने अखलाक में इतने अच्छे लोग हैं, देख के दिल कटता है काश इनको कोई इस्लाम बता दे, ये इतने अच्छे लोग हैं। और जब इंसान ये सोचता है कि इनका अंजाम ये होगा कि सारे हमेशा की जहन्नुम में चले जाएंगे, तो अपने आप पे इंसान को कितनी मलामत आती है कि हम अपनी हांडी रोटी, अपने घर के आराम, अपने बच्चों के आराम और घूमने फिरने, हमें इससे फुर्सत नहीं है। हम ये करने आए थे कि इतने दुनिया जो है वो जहन्नुम में चली जाए और हम सिर्फ अपने घर संभालते रह जाए। कितने लोग हैं कि जो इसलिए कहा था ये बात कि ये जो दुनिया है अगली वाली अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद, ये हर फर्द काम करेगा तब जाके हम ये पैगाम आगे पहुंचा पाएंगे। और ये लोग जब इकट्ठे अल्लाह के सामने बेनकाब होंगे, तो इस वक्त इनमें से जो दुनिया में कमज़ोर थे वो उन लोगों से जो बड़े बने हुए थे कहेंगे, दुनिया में हम तुम्हारे ताबे थे, अब क्या तुम अल्लाह के अज़ाब से हमको बचाने के लिए कुछ कर सकते हो? वो जवाब देंगे, अगर अल्लाह ने हमें निजात की कोई राह दिखाई होती तो हम भी ज़रूर तुम्हें दिखा देते, अब तो यकसा है खाम हम जजा फजा करें या सब्र करें, बहरहाल हमारे बचने की अब कोई सूरत नहीं है। क्योंकि पहले तो जिनको बड़ा माना हुआ था समझ रहे थे ना ये बचा लेंगे हमें, ये हमारी सिफारिश कर लेंगे, फलां ये कर देगा, और जब फैसला चुका दिया जाएगा तो शैतान कहेगा, अब ज़रा इसका किरदार भी देख लें, क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ों में अपने आप को बरी ज़िम्मा करके कहते हैं बस वो मैं क्या करूँ, शैतान ने मुझे बहका दिया था। जब फैसला चुका दिया जाएगा तो शैतान कहेगा, हकीकत ये है कि अल्लाह ने जो वादे तुमसे किए थे वो सब सच्चे थे, और मैंने जितने वादे किए थे इनमें से मैंने कोई भी पूरा नहीं किया, मेरा तुम पर कोई जोर तो नहीं था, मैंने इसके सिवा कुछ नहीं किया कि अपने रास्ते की तरफ सिर्फ तुम्हें दावत दी थी, आइडिया दिया था, वसवसा डाला था, और तुमने मेरी दावत पर लब्बैक कह दिया। अब मुझे मलामत ना करो, अपने आप को मलामत करो, या ना यहाँ ना मैं तुम्हारी फरियाद रसी कर सकता हूँ और ना तुम मेरी। इससे पहले जो तुमने मुझे अल्लाह के साथ शरीक बना रखा था, मैं तो इससे बिल्कुल बरी जिम्मा हूँ। ऐसे जालिमों के लिए तो दर्दनाक सजा यकीनी है। वो या कैसे निकल जाएगा कि तुमने मुझे शरीक बनाया था अल्लाह के साथ, यानी तुम मेरी सुनते क्यों थे? अगर मैं कोई बात कह भी रहा था तो मेरे मानते क्यों थे? अगर तुम अल्लाह को मानते थे तो गोया उस दिन वो खुद एक दुश्मनी पे उतर आएगा, और उस दिन वो खुश हो इस बात पे हो रहा होगा कि जिसको मैंने अपने रास्ते पे चलाया उसको मैंने जन्नत से इसी तरह महरूम किया जैसे मैं खुद हुआ था। बाखिलाफ इसके जो लोग दुनिया में ईमान लाए हैं, अब दूसरा किरदार देख लें, क्योंकि बार बार ये क्यों दिखाया जाता है, अभी भी सोच लें, अभी भी रास्ता बदल लें। बाखिलाफ इसके जो लोग दुनिया में ईमान लाए जिन्होंने नेक अमल किए हैं, वो ऐसे बागों में दाखिल किए जाएंगे जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, वहाँ वो अपने रब के इज़्ज़त से हमेशा रहेंगे, और वहाँ उनका इस्तकबाल सलामती की मुबारकबाद से होगा। क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह ने कलमा तैयबा को किस चीज़ से मिसाल दी? इसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक अच्छी ज़ात का दरख्त हो जिसकी जड़ ज़मीन में गहरी और जबी हो, जैसे खजूर का दरख्त होता है, स्ट्रॉन्ग उसकी होती हैं जड़ें भी, इसी तरह मोमिन की जड़ भी जो है स्ट्रॉन्ग होती है। जब वो एक दफ़ा कह देता है कि रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तकाम, फिर वो सारी उम्र उसी रब के साथ वफा करता है और उसके ऊपर जम जाता है जो ज़िंदगी उसने उसको बताई है, और शाखें आसमान तक पहुंची होती हैं, हरान वो अपने रब के हुक्म से अपने फल दे रहा है। ये मिसालें अल्लाह इसलिए देता है कि लोग उनसे सबक हासिल करें। और जो कलमा खबीसा की मिसाल है वो एक बदज़ात दरख्त की सी है जो ज़मीन की सतह से उखाड़ फेंका जाता है, उसके लिए कोई इस्तेहकाम नहीं, जैसे जड़ी बूटियाँ खुद से उगाती हैं, खुद ही पे हवा चली फिर वो खुश्क हो गई उड़ गई, इधर कोई उसकी जड़ नहीं होती, कोई सबात नहीं होता। तो इसी तरह जो शख्स दीन पर जमता नहीं है वो कभी कुछ है तो कभी कुछ है, किसी के साथ कुछ है, यानी उसका कोई सबात नहीं, कोई वजूद नहीं, कोई एक अखलाक नहीं, हर एक के साथ जैसा दूसरा किया वैसे बदल गए। ईमान लाने वालों को अल्लाह कौल साबित की बुनियाद पर दुनिया और आखिरत दोनों में सबात अता करता है, हाईलाइट करें, क्योंकि दुनिया में उन्होंने एक सबात की ज़िंदगी गुजारी थी, लिहाजा जब कब्र में सवाल जवाब होते हैं तो वहाँ भी अल्लाह ताला उनको कौल साबित पर कायम रखता है कि उनका हिसाब आसान हो जाता है, और ज़ालिमों को अल्लाह भटका देता है। अल्लाह को इख्तियार है जो चाहे करे। तुमने देखा उन लोगों को जिन्होंने अल्लाह की नेमत पानी जिन्होंने अल्लाह की नेमत पाई और उसे कुफरान नेमत से बदल डाला और अपने साथ अपनी कौम को भी हलाकत के घर में झोंक दिया, यानी जहन्नुम जिसमें वो झुलसे जाएंगे और वो बदतरीन जाए करार है। यानी कुछ लोग वो होते हैं जो खुद भी जहन्नुम में जा रहे हैं और जो आमाल दूसरों को सिखा रहे हैं वो भी जाएंगे। इसी तरह देखें हम अपनी औलाद को कहाँ किस रस्ते पर लगा रहे हैं, क्योंकि रास्ता डायरेक्शन जो हम दिखाएंगे वो फिर सब एक उधर ही जाएंगे।
اور اللہ کے کچھ ہمسر تجویز کر لیے ہیں تاکہ وہ انہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دیں۔ ان سے کہو کہ اچھا مزے کر لو، آخر کار تمہیں پلٹ کر جہنم ہی میں جانا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے جو بندے ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دو، جو ایمان لائے ہیں کان کھول کے سنیں، کیا کہہ دو؟ نماز قائم کریں اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے کھلے اور چھپے اللہ کی راہ میں خرچ کریں، قبل اس کے وہ دن آ جائے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی اور نہ کوئی دوست نمازی ہو سکے گی۔ اسی لیے خرچ کرنے کی بات کیوں بار بار آتی ہے؟ کیونکہ صدقہ کرنا مال میں اضافے کا ذریعہ بنتا ہے۔ ایک ہوتا ہے نا، آپ انویسٹمنٹ کہاں کروں، صدقے کرنا شروع کر دیں، انویسٹمنٹ اللہ کے ساتھ آپ کی شروع ہو جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں جو آپ مجھے دیں گے میں اس کو کئی گنا کر کے آپ کو لوٹا دوں گا۔ یہ صرف آخرت کی بات نہیں، دنیا میں بھی یہی ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ۔ اور پھر اسی طرح سے انسان کے اپنے گناہوں کا کفارہ بن رہا ہوتا ہے، بیماریوں کا، آنے والی بلاؤں کا روکنے کا ذریعہ بن رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا اللہ کی راہ میں خرچ کریں، کیونکہ کوئی مہمان، کوئی دوست نوازی، کوئی خرید و فروخت، اس دن ڈیلنگ کوئی نہیں چل رہی ہوگی۔ اللہ وہی تو ہے جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور آسمان سے پانی برسایا، پھر اس کے ذریعے سے تمہاری رزق رسانی کے لیے طرح طرح کے پھل پیدا کر دیے ہیں، جس نے کشتی کو تمہارے لیے مسخر کیا کہ سمندر میں اس کے حکم سے چلے، اور دریاؤں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا، جس نے سورج اور چاند کو تمہارے لیے مسخر کر دیا کہ لگاتار چلے جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ جو ہوتا ہے نا، تمہارے لیے، تمہارے لیے، جسٹ فار یو، اونلی فار یو، ذرا سی اس کی فیلنگ کو ذرا آپ محسوس کریں نا تو آپ کے دل میں جو اللہ کی محبت آتی نا، آپ کہتے ہیں صرف میرے لیے، جی صرف آپ کے لیے آج صبح سورج نکلا تھا، آپ کے لیے اس کی ہم نے روشنی کے ٹیمپریچر کو کنٹرول کیا ہوا ہے تاکہ آپ کو تکلیف نہ ہو۔ اور ہر شخص اس کو ذاتی طور پہ لے، میرے لیے، بالکل میرے لیے۔ اور اسی طرح دریاؤں کو مسخر کر رکھا ہے، چاہے تو اگر طغیانی آئے نا، بالکل سات دریا ہوتے ہیں اور آپ دیکھیں سات لوگ گھر بنا کے رہ رہے ہوتے ہیں، اب پانی گزر رہا ہوتا ہے، کبھی کو کچھ نہیں کہہ رہا ہوتا الا یہ کہ اللہ کا حکم آ جائے ان کے لیے۔ اسی طرح رات اور دن کو آپ کے لیے صرف تمہارے لیے مسخر کیا ہوا ہے، آپ کو اچھی نیند آ جائے، آپ صبح اچھی فریش ہو کے اٹھ جائیں۔ وہ جس نے سب کچھ نہیں انہیں دیا، وہ جس نے وہ سب کچھ انہیں دیا جو تم نے مانگا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنا بھی چاہو تو کر نہیں سکتے۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی بے انصاف اور ناشکرا ہے، یعنی بہت کچھ وہ دیا جو تم نے نہیں مانگا، اور وہ بھی دیا جو تم نے مانگا۔ ہم روز بینائی مانگتے ہیں، سانس مانگتے ہیں، اپنی آنکھیں مانگتے ہیں کہ ہمیں نظر آنا چاہیے صبح اٹھ کے، ہم آنکھیں تو دیکھ بھی رہے ہوں، کتنا کچھ ہے جو بن مانگے دے رہا ہے وہ۔ یاد کرو وقت جب ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، رب اجعلنی ھذا بلدا آمنا واجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، دعا کی کہ اس شہر کو امن کا شہر بنا دے اور مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لے۔ کیوں، انہیں شرک کا کیا ڈر تھا، وہ تو توحید پر تھے۔ انسان کو کوئی پتہ نہیں ہوتا، انسان یہ ڈرتا رہے، اسی نے شرک سے پناہ مانگی گئی ہے، اللہ مجھے شرک سے بچا لینا، پھر اپنی اولاد تک کے لیے مانگا، صرف اپنی فکر نہیں کی، گویا ان کو تربیت بھی کی، تعلیم بھی دی، اور آنے نسلے والوں کی دعائیں بھی کر رہے ہیں نیکی کے لیے۔ اے رب، ان بتوں نے بہتوں کو گمراہی میں ڈال رکھا ہے، ممکن ہے کہ میری اولاد کو بھی یہ گمراہ کر دیں۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں نا کہ فتنے ہیں، تو آپ کو یہ خوف ہونا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو میری اولاد بھی اس کا حصہ بن جائے۔ یہ نہ سوچیں کہ شاید کوئی باہر کے لوگ، کسی اور کی اولادیں ہوتی ہیں جو نشے کرتی ہیں، جو گمراہ ہوتی ہیں، جو رستے بھٹکتی ہیں، ہم تو بڑے نیک لوگ ہیں۔ فکر رہے، کیونکہ یہ جو آندھیاں چلتی ہیں، یہ جو فتنے فسادوں کی، ہمیں نہیں پتا کہ کہاں سے وہ آ لے کسی بھی وقت انسان کو۔ لہٰذا ان میں سے جو میرے طریقے پر چلے وہ میرا ہے، اور جو میرے خلاف طریقہ اختیار کرے گا تو یقیناً درگزر کرنے والا اور مہربان ہے۔ اے ہمارے رب، میں نے ایک بے آب و گیا وادی میں اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے محترم گھر کے پاس لا بسایا ہے۔ اے ہمارے رب، یہ میں نے اس لیے کیا ہے کہ یہ لوگ یہاں نماز قائم کریں۔ اب جیسے آپ بات نہیں کرتے، کیونکہ ہم بعض زمانہ بڑے سرکاری سے ہو جاتے ہیں نماز دعاؤں کے اندر، بس ایک لگی بندی باندھی، توجہ ادھر ادھر ہی ہے، دل میں ہے، ہونی کوئی نہیں ہے، چلو دو سال سے مانگ رہے ہیں، ایک دفعہ اور مانگ لیتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں یہاں کیسی پیارے انداز میں، ایک اپنائیت کے انداز میں وہ بات کر رہے ہیں جو میری فیلنگ ہے۔ یا اللہ، آپ کو پتا ہے میں نے اپنا ایک اولاد کے حصے میں سے وہ آپ کے محترم گھر میں وہاں پہ چھوڑا ہے اس کو، آپ کو پتا ہے یہ بات؟ آپ کو پتا ہے کہ یہ میں نے کیوں کیا ہے؟ میں نے اس لیے کیا ہے کہ وہاں وہ نماز قائم کریں، لہٰذا تو لوگوں کے دلوں کو اس کا مشتاق بنا اور انہیں کھانے کو پھل دے دے، شاید کہ یہ شکر گزار بنے۔ اے رب، تو جانتا ہے کہ جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اور جو کچھ ہم ظاہر کرتے ہیں، اور واقعی اللہ سے کچھ بھی تو چھپا ہوا نہیں ہے، نہ زمین میں نہ آسمانوں میں۔ شکر اس اللہ کا جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے دے دیے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ بڑھاپے میں اولاد کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ تو اس لیے بڑھاپے میں اگر کبھی اولاد ملے تو اس پہ شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اسے ایوارڈ کرانے کے طریقے نہ سوچیں، بلکہ اللہ سے مانگیں کہ شکر الحمدللہ کہ جس نے ہمیں نعمت دی۔ حقیقت یہ ہے کہ میرا رب ضرور دعا سنتا ہے۔ اور کون کرتا رہتا ہے دعائیں؟
बेचैन नहीं हो जाता, बेसब्रा नहीं हो जाता, दुआएं करना नहीं छोड़ देता, वो जिसको यकीन होता है कि अल्लाह दुआ सुनता है। ऐ मेरे रब, मुझे नमाज कायम करना वाले बना दे और मेरी औलाद से भी ऐसे लोग उठा जो ये काम करें। ऐ हमारे रब, मेरी दुआ कबूल कर ले। ऐ हमारे रब, मुझे और मेरे वालदैन को, सब ईमान वालों को उस दिन माफ़ कर देना जबकि हिसाब कायम होगा। यह है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नरम दिली कि ना वो सिर्फ जब अपने लिए कोई नेमत मांगते थे तो अपनी औलाद के लिए और तमाम ईमान वालों के लिए वो चीज़ें मांगते थे, और इसीलिए उनकी दुआएं कबूल की गईं। आज हम उन्हीं की दुआ का नतीजा है। अब ये जालिम लोग जो कुछ कर रहे हैं, अल्लाह को तुम इससे गाफिल ना समझो। अल्लाह तो उन्हें टाल रहा है उस दिन के लिए जब हाल ये होगा कि आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, सर उठाए भागे चले जा रहे होंगे, नज़रें ऊपर जमी होंगी और दिल उड़े जा रहे होंगे। ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस दिन से तुम इन्हें डराओ जबकि अजाब उन्हें आ लेगा। उस वक्त ये जालिम कहेंगे कि ऐ हमारे रब, हमें थोड़ी सी मोहलत और दे दे, हम तेरी दावत को लब्बैक कहेंगे और रसूलों की पैरवी करेंगे। मगर उन्हें साफ जवाब दिया जाएगा कि क्या तुम वही लोग नहीं हो जो इससे पहले कस्में खा कर कहते थे कि हम पर तो कभी जवाल आना ही नहीं है, हालांकि तुम इन कौमों की बस्तियों में रह बस चुके थे जिन्होंने अपने ऊपर आप जुल्म किया था और देख चुके थे कि हमने उनसे क्या सलूक किया और उनकी मिसालें दे दे कर हम तुम्हें समझा चुके थे। उन्होंने अपनी अपनी सारी ही चालें चल देखी मगर उनकी हर चाल का तोड़ अल्लाह के पास था, अगरचे उनकी चालें ऐसी गजब की थी कि उनसे पहाड़ टल जाते। बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम हरगिज़ ये गुमान ना करो कि अल्लाह कभी अपने रसूलों से किए हुए वादों के खिलाफ करेगा। अल्लाह ज़बरदस्त है और इंतकाम लेने वाला है। डराओ उन्हें उस दिन से जबकि ज़मीन और आसमान बदल कर कुछ से कुछ कर दिए जाएंगे और सब के सब अल्लाह वाहिद क़हार के सामने बेनकाब हाजिर हो जाएंगे। मोहब्बत ही मोहब्बत है। बताओ इन्हें, डराओ इन्हें, बचाओ इन्हें। जैसे आप कहते हैं ना, बचा लो, किसी तरह बचा लो इनको, एक एक शख्स को बचा लो, एक एक इंसान को बचा लो। कोई ऐसा ना रहे कि जो इस्लाम में ना हो, कोई ऐसा नहीं रहे कि जो जहन्नम में जाने वाला हो। इंतहा है मोहब्बत की। अल्लाह हमें अपनी रहमत में शामिल फरमाए। जी وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ سَرَابِيلُهُمْ مِنْ قَطِرَانٍ وَتَغْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارُ لِيَجْزِيَ اللَّهُ كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب। उस रोज तुम मुजरिमों को देखोगे कि जंजीरों में हाथ पांव जकड़े हुए होंगे, तारकोल के लिबास पहने हुए होंगे और आग के शोले उनके चेहरों पर छाए जा रहे होंगे। और ये इसलिए होगा कि अल्लाह हर मुतनफ़िस को उसके किए का बदला देगा। अल्लाह को हिसाब लेते कुछ भी देर नहीं लगती है। तारकोल, आप देखें, ज़रा सा कतरा भी एक लग जाए उतरता नहीं है और इतना गर्म होता है कि वो चिमट जाता है और फिर उसके जो उसकी गर्मी अंदर उतरती चली जाती है। तो क्या चीज़ है कि जुर्म, यहाँ पर काफिर का लफ्ज़ नहीं है, यहाँ पे लफ्ज़ है कि जो जुर्म करने करेगा उसको फिर हाथ पांव जंजीरों से बांध के वो गरम गरम तारकोल का लिबास जो उसके साथ चिमट जाने वाला होगा और फिर उसके ऊपर आग से दहकाना उसको। कभी सड़क बनते हुए देखे ना कि कैसी वो उसके अंदर से आग होती है और फिर उसके साथ कैसा वो सख्त होकर चिमट जाता है कि फिर कभी सड़कों पर चाहे जो मर्जी आए सालों तक कभी वो उससे जुदा नहीं होता। और ये एक पैगाम है सब इंसानों के लिए और ये भेजा गया है इसलिए कि उनको इसके ज़रिए से ख़बरदार कर दिया जाए और वो जान लें कि हकीकत में अल्लाह बस एक ही है और जो अक़ल रखते हैं वो अब भी होश में आ जाएं। वली यज़क्कर उलुल अलबाब, शायद अक़ल ले लें, शायद वो इस अंजाम से बच जाएं, क्योंकि यही वो तौहीद का पैगाम है कि जो सबको देने की ज़रूरत है कि आज भी शिर्क से बाज आ जाए। शिर्क वही है जो अपनी ज़ात का है, माशरे का है, ख्वाहिशात का है या जिस जिस का जो भी है। इसलिए अपने अंदर ये तड़प पैदा कर लें कि मुझे दीन का सीखना और लोगों को सिखाना है। दुआ करें कि अल्लाह मुझसे मेरी नस्लों से दीन की खिदमत का काम ले ले, हमें वो सआदत अता फरमा कि हम नेकियाँ करने वाले और लोगों को कुफ्र से इस्लाम की तरफ लाने वाले हों। तो आप वाकई, अगर आप इस बात को समझ जाएँ तो आप देखें
इतना दुख होता है किसी गैर मुस्लिम को देख के कि या अल्लाह इसको कैसे समझाएं, इसको क्या अल्फाज हों, और फिर कितनी दफ़ा तो वो गैर मुस्लिम हमारी खदमत में मामूर होते हैं, स्वीपर्स होते हैं हमारी, कुछ ऐसी कुछ और ऐसे मुलाजिम होते हैं, वो बेचारे हमारी खदमत कर रहे हैं, इतना आगे झुके हुए हैं, और हम हैं कि इतने बेनियाज हैं कि हमें ये भी एहसास नहीं है कि हम इनकी आखरत की फ़िक्र कैसे करें, हम इनको किस तरह वो दावत दें, हम इन्हें वो बात ज़िंदगी में ज़रूर बता दें कि जो इनकी निजात का ज़रिया बन जाए। और सारे गैर मुस्लिमों के लिए दुआ करें, सारे गैर मुस्लिमों की दुआ क्या करें कि अल्लाह जो जहाँ है हर गैर मुस्लिम को इस्लाम की नेमत अता कर दे, कि अल्लाह हर किसी को जहन्नम से महफूज फरमा ले। क्योंकि ये भी याद रखें कि गफलत भी खुद एक खसारा है। एक तो हम कहते हैं ना गुनाह करना खसारा है, एक होता है गफलत में पड़े रहना, बस ऐश करते रहना, दिन गुजार देना, बस जो हो रहा है वह ठीक है, जो हो गया वो भी ठीक है, ना हुआ तो भी ठीक है। यानी इंसान खैर के कामों से जो पीछे होता है या खैर के काम सामने आ गए होते हैं लेकिन फिर उसमें गफलत बरतता है, अपने फ़ायदे के असबाब ना अपनाना भी खसारे में आता है। फिर इसी तरह नुकसान से अपना बचाव ना करना, पता है ऐसा नुकसान आएगा लेकिन फिर नहीं बचाना, फिर ख्वाहिशात के पीछे जाना, तो ये सब चीज़ें ऐसी हैं कि जो खसारे का बायस बनती हैं, सवाब से महरूमी का बायस बनती हैं। लिहाजा अपनी ज़िंदगी में ख़ुद देखें कि मैं कैसे ज़िंदगी में खैर लाऊं जो मेरे पलड़े भारी हो जाएं, किसी तरह कुछ मेरे पलड़े में भी आ जाए। हमई अमल मिसकाल अज़र्रतिन खैरन यरा हमई अमल मिसकाल अज़र्रतिन शर्रन यरा, यानी ये पक्का यकीन हो कि हर खैर तोल में आएगी और हर शर जो है वो मुझे देखना पड़ेगा, लिहाजा मैं हर शर से दूर हो जाऊँ, हर शर जो हो चुका उससे माफ़ी मांग लूँ, अल्लाह से तौबा कर लूँ और अपनी छोटी छोटी नेकियाँ जमा करना शुरू कर दूँ, चाहे वो किसी को मुस्कुरा के मिलना हो, चाहे अपने दिल को उसकी तरफ से साफ रखना हो, चाहे वो मुझे आगे बढ़कर सलाम करना हो। यानी कोई ऐसी नेकी ना हो जो मेरे हिस्से में ना आए, मैं वो सबसे पहल करने वाला हूँ, अस्साबिकून अस्साबिकून हूँ। या अल्लाह मुझे कबूल कर ले और मुझे नेकियों की तौफीक दे। आप अल्लाह से दुआ करें, आप देखें आपको ऐसी ऐसी नेकियां नज़र आना शुरू हो जाएंगी जो पहले आपको नज़र ही नहीं आती थी, हालांकि वो आप ही के साथ थी। छोटी छोटी बातों पे आपको अल्लाह की रज़ा और फिर दुआ साथ साथ करते जाएं, या अल्लाह मुझसे कबूल कर ले, या मैं किसी को चाय बना के दे रही हूँ, या अल्लाह मुझसे कबूल कर ले, या अल्लाह मुझसे मुझे अपने गुनाहों का कफारा करना, मेरे मुझसे कबूलियत कर लेना। यानी फिर हर छोटी बड़ी चीज़ सिर्फ अल्लाह के लिए खालिस हो जाए, या अल्लाह मुझे इसके बदले अपना दीदार दे देना। اللهم اني اعوذ بك من يوم السوء ومن ليله السوء ومن ساعه السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في الدار المقامه اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي واسرافي في امري وما انت اعلم به مني اللهم اغفر لي هزلي وجدي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي اے اللہ بے شک میں برے دن بری رات بری گھڑی बुरे दोस्त और क़याम की बुरी जगह से बुरे हमसाए से तेरी पनाह मांगती हूँ। ऐ अल्लाह बख्श दे मेरी ख़ताओं को, मेरी जहालत को, मेरे काम में मेरी ज़्यादती को और वो जिसके बारे में तू मुझसे ज़्यादा जानता है। ऐ अल्लाह हंसी मजाक में, संजीदगी में, भूल के और जान कर किए हुए मेरे तमाम गुनाहों को बख्श दे और मुझे एतराफ़ है कि ये सब खामियाँ मेरे अंदर हैं। آمين يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته